Good morning. જય શ્રી કૃષ્ણ બધાને. આજે ગેધરિંગ જોઈને બહુ ખુશી થાય છે કે ઘણા લોકો આજની રવિવારને પણ આવ્યા છે. ઘણી બધી જગ્યાએ ઘણા બધા પ્રસંગો ચાલી રહ્યા છે, છતાં પણ આજે આપણી એટલી બધી સંખ્યા બહુ અમને લોકોને પ્રોત્સાહન આપે છે. કેબીસી વિશે તો બધા જાણે છે કે કપોલ બિઝનેસ કાઉન્સિલ હિતેન્દ્રભાઈએ, વિનેશભાઈએ સ્ટાર્ટ કર્યું હતું ને હિતેન્દ્રભાઈએ પછી અમને આખું ઉપાડી લીધું હતું ને જે રીતે અત્યારે જઈ રહ્યું છે એને સારી ગતિ પકડી છે. આ કપોળભાઈઓને, કપોળભાઈઓમાં એક વસ્તુ હતી કે લોકોને આપણે ઉપર લાવવા, જે થોડી વચ્ચે ધીમી પડી ગઈ હતી. હવે પાછી આપણે એ રીતે કરવું છે કે બધા કપોળભાઈઓ ઉપર આવે, એકબીજાને હાથ પકડે અને બધાને ઉપર, બધાનો ગ્રો એક સાથે થાય એના માટે. તો હિતેન્દ્રભાઈ જે છે જેણે આખી લીડ લીધી છે, આઈ વિલ ઇન્વાઇટ હિમ to come on the stage and introduce little bit about KBC and then we'll introduce Jagdeep Kapoor ji and we'll carry on. Thank you. Aaj kitne aadmi aise hai jo first time aaye, zara please utne khali haath upar kare. First time aaye hue khali, iske pehle kabhi nahi aaye the. Acha, then there is need of some again introduction for baki log jo hamesha aate ho, thoda bear kar leve kyunki unhe sab pata hota hai. Ye Kapol Business Council ka janam aise hua. ગુજરાતી કોણ નથી એ હાથ ઉપર કરે. ઓહો, બધા ગુજરાતી છે, વેરી ગુડ. ને કદાચ આમાં કોર્પોરેટમાં ઘણી વખત અમે કોર્પોરેટમાં કંપનીના મેમ્બર્સને બી એલાઉડ કર્યા છે, કારણ કે કામ હવે નીચે નેક્સ્ટ લેવલે કરવાનું છે. જાતે ખેંચે તો બળદનું નાનું ખેતર થાય, ટ્રેક્ટર ન થઈએ આપણે. તો હવે કોમ્યુનિટીમાં એકબીજાને મદદ કરીએ. અને બે પાંદડે જે થયા હોય, વામનભાઈ આજે 84 વર્ષે આપણી સાથે છે એ આપણા માટે સૌભાગ્યની વાત છે. અને એમની 84 વર્ષે બ્રાન્ડ વિશે સાંભળવું છે. એમને 84 વર્ષે અહીંયા જે કંઈ નવું ચાલે છે, નવા સ્પીકર આવે છે, પોસિબલ એ દિવસે ત્યાં આગળ જો એ લોકો લોનાવાલા કે બહાર ન ગયા હોય તો એ ટાઈમ કાઢીને આપણે તે શીખવા માટે આવવાની ધગસ એ આજે 84 આપણે સમજવાનું છે કે આપણે બહુ થયું નહીં. મને બધું આવડે છે, ખોટી વાત છે. MBA બધા આપણે ડબલ ટીબલ છીએ અને મને બધું જ આવડે તો મને બધા ઓળખે છે. મારો ફેમસ ડાયલોગ છે કે અંધારામાં છોકરીને આંખ મારવી. એટલે મેં તો મારું કામ કરી લીધું, આગળ પહોંચ્યું કે નહીં એ તો જો, આગળ પહોંચ્યું કે નહીં એ તો જો. બધા મને ઓળખે છે, ઇટ્સ નોટ અ રાઈટ થિંગ. હવે અહીં આપણે સમાજમાં પૈસાવાળા પાસેથી પૈસા લાવી જેને જરૂરથી પહોંચાડ્યું, એક મીડિયેટરનું કામ કર્યું, પણ એ મીડિયેટર બધા જ છે ને કોમ્યુનિટીના લીડર બની જાય છે. અરે પૈસા કોઈએ આપ્યા, નામ બીજાનું થાય છે અને પછી એ રૂલ પોતાના બનાવતો થઈ જાય છે. હંમેશા ઘી અને વાટ બળે છે. કભી ભી દિયા જલાવગે તો વાટ બળે છે અને ઘી બળે છે. લોક ક્યાં બોલતે દિયા જલ રહે. તો જે ખરેખર બળે છે ને એનું નામ ક્યારેય નથી થતું, નામ બીજાનું થાય છે. તો નામની પાછળ ન પડતા આપણે આપણું કામ કરવાનું છે. પ્રકાશ થાય છે, બધાનો ફાયદો થાય છે એ જોવાનું છે. તો અહીં કોમ્યુનિટીમાં આપણે બીજાને કોઈ માંગવાવાળું જ ન રહે, કોઈને આપવું હોય પણ લાપવાળો ન મળે. મારી ઉમરગામ ફેક્ટરી છે, મારી બૈરીથી ભૂલમાં કંઈ વધારે બની જાય તો એનો અંદરથી આત્મા જાગે, કોકને આપી દઈએ. અરે પણ બહાર કોઈ લેવાવાળું જ નથી, તારે ટોપલીમાં જ નાખવાનું છે, સમજીને બીજી વાર બનાવજે. બહાર લેવાવાળો વર્ક નથી. તમે ઉમરગામમાં ફરો, તમને ભિખારી નહીં મળે. જો ઉમરગામમાં ભિખારી નથી, કોઈ લેવાલ નથી મફતમાં, ફ્રી મેં ભી લેને વાલા જબ કોઈ નહીં હૈ. તો હમ ક્યું ને એસા સમાજ કા ધક એસા બનાયે સમાજ કો કે આપકી દેને કી ચાહો લેકિન લેને વાલા આપકો મિલે નહીં. યે કૈસે કરોગે? પહેલે હમ નોલેજ દેંગે, સોફ્ટ સ્કિલ દેંગે, પ્લેટફોર્મ દેંગે, કનેક્શન દેંગે. હમ ભાઈ મિલકે સારે એક દૂસરે કે સેલ્સમેન બન જાતે હૈ, કઈ રેફરન્સ કરતે હૈ. યે BNI કા ઇનકા કોન્સેપ્ટ હૈ, હમારે ભાવેશભાઈ કા બહોત ફેવરેટ ચેપ્ટર હૈ. વો લે જાતે હૈ ઉધર ઓર આપસ મેં એક દૂસરે કા સેલ્સમેન બનો. આપ લોગ અપને સેલ્સમેન રખતે હો 25,000, 50,000, 5,00,000 રૂપિયા. અરે તુમ લોગ 5 કરોડ કે સેલ્સમેન હો, એક એક આદમી 5-5 કરોડ કે સેલ્સમેન હો. તુમારી જો કોન્ટેક્ટ લેવલ ઓર ચેરમેન તક ફોન કરને કી કેપેસિટી હૈ, ભાઈ મારો દોસ્તારને મોકલો, જરા મળી લેજો. બસ આપણું કામ છે ખાલી એને પ્લેટફોર્મ સુધી પહોંચાડવાનું. સર્વિસ ક્વોલિટી ડિલિવરી કન્વિન્સિંગ પાવર એનામાં હોવો જોઈએ. આપણે એને પ્લેટફોર્મ આપ્યું, જે પ્લેટફોર્મ મેળવતા લોકોને જમાનો નીકળે છે એને તૈયાર આપ્યો. અહીં સોફ્ટ સ્કિલમાં નેગોશિએશન, ટાઈમ મેનેજમેન્ટ, બેઝિક અમે ઘણા બધા કોર્સ કર્યા. આ લેવલ પછી આજે જે કોર્સ છે આપણો બ્રાન્ડ લેવલ, તમને
બ્રાન્ડ લેવલ એટલે તમને તમારી બ્રાન્ડને બધા ઓળખે. એ કેવી રીતે કરવું એના માટે હું બહુ જ નાની વસ્તુ છું. મોટા સુરત સામે નાના દીવડાનું આજે કોઈ કામ નથી. તો આજે આપણી સામે મોટા સુરત તરીકે આપણે કપૂર સાહેબ છે અને જે એમના વાઈફ પોતે સાંભળવા આવ્યા છે તો પછી આજે હું તો આવું ફર્સ્ટ ટાઈમ જોઉં છું. માણસે જગ જીતી લીધું, જેનો રાવણમાં બી એક કહ્યું હતું, આજે ખોટી રામાયણ નથી ખોલવી પણ બહુ ઇમ્પોર્ટન્ટ મેટર છે. રાવણ મરી ગયો ને ત્યારે રામે લક્ષ્મણને કીધું, જા રાવણ કે પાસ નોલેજ લે. તો કે ક્યાં યે આદમી કે પાસ નોલેજ લેને જાઉં? રામને કહો મેં નહીં જાતા ભાઈ. લક્ષ્મણે ના પાડી દીધી ત્યારે રામે કીધું મેરા આદેશ છે. તો પરાણે રામ પગ ઠોકતો ગયો ગુસ્સામાં, ગુસ્સો તો એનો હતો જ તે. રાવણના માથા પાસે જઈને કીધું તેરે પાસ ક્યાં નોલેજ બોલ, મેરા ભાઈ બહુ ફોર્સ કે એટલે આયા હું. રાવણને કહ્યા કુછ નહીં તેરે લીએ જા, વાપસ ભેજ દયા. રામ ભાઈ સમજી ગયા. રામ આવીને રાવણના પગ હેઠળ બેઠા. રામ આવીને રાવણના પગ નીચે બેઠાને કહ્યું કે તારાથી તું ઘણો, તારામાં ભગવાને તમને ઘણા બધા સંસ્કાર, ઘણી બધી તમારામાં તાકાત, બધી નોલેજ, બધું જ્ઞાન, ઘણું બધું છે તારામાં, પાવર, જ્ઞાન બધું. પણ તે એક ખોટું કામ કર્યું, મારી પત્ની ઉપાડી ગયો, એના લીધે મારે તારી સાથે કરવું પડ્યું, બાકી હું તને રિસ્પેક્ટ આપું છું. ત્યારે રાવણ બોલ્યો કે તારામાં ને તારા ભાઈમાં બહુ ફરક છે. તને પહેલું ખબર છે કે કોઈ નોલેજ લેવું હોય તો ગુરુના પગ પાસે બેસાય, ગુરુના માથે ન બેસાય. તમારે જો ગુરુ પાસે નોલેજ લેવું હોય તો ગુરુના પગ પાસે પહેલાં બેસો. એ ગુરુ તમે કરોડપતિ હો, અબજોપતિ હો, દેટ ઇઝ નોટ, પણ ગુરુ ગુરુ છે. ગુરુના પગ પાસેથી જ તમને નોલેજ મળશે. એને તમારે પગ નીચે બેસીને નોલેજ લેવાશે. અને રામ તમને કે હવે તો કે તારો સમય ઓછો છે, તો કે ભાઈ હું તને તો પળભરમાં જીતી જતે. રાવણે કીધું પણ તારામાં ને મારામાં ખાલી એક જ ફરક છે, તારી હારે તારો ભાઈ હતો ને મારો ભાઈ તારી હારે હતો. એમ સમાજમાં આપણે ભાઈઓ ભાઈની સાથે રહેશું ને તો રામ બની જશો. અને જો આપણો ભાઈ આપણાથી દૂર થઈ ગયો, ભાઈઓમાં જો તમે બોન્ડિંગ નહીં રાખ્યું તો તમે રાવણ થઈ જશો. જય હો. આજે બધા સાથે મળી અને આપણે સાથે કેવી રીતે કામ કરવું શીખીએ અને એકબીજાને હેલ્પ કરીએ, ન કરીએ તો મારી જે નોલેજ છે, મને જે અનુભવ થયો છે એ શેર કરો. આપણે કોઈને કોઈ સલાહ નથી આપી, હમ અપના ખાલી એક એક્સપિરિયન્સ ઓર અનુભવ શેર કરેંગે. મેરે અનુભવ સે તુજે જો સીખના સીખ લે, મેરી ઉંગલી જલી તેરી ન જલે, ઇતના ધ્યાન રખના. બસ મેરે અચ્છે બુરે દોનો એક્સપિરિયન્સ તુજે બતાઉંગા, મેરે સારે અચ્છે એક્સપિરિયન્સ સે તું કુછ અચ્છા હી કરના, મેરે બુરે એક્સપિરિયન્સ સે તું અપની સાવચેતી રખકર એકને કદમ રખના, મેં ગિરા તું મત ગિરના. બસ યહી હમારે કોન્સેપ્ટ સે આગે. લર્ન ટુગેધર, ગીવ ધ સોફ્ટ સ્કિલ, ગીવ ધ ફિશિંગ રોડ, નોટ ટુ ગીવ ધ ફિશ ટુ એનીબડી, એન્ડ ગો ટુગેધર. આપકા જ્યાદા ટાઈમ નહીં લેતા, મેં જગદીપ કપૂરજી કો આમંત્રિત કરૂંગા. ઓર જગદીપ કપૂરજી કે લીએ ઉનકે ઇન્ટ્રોડક્શન કી જરૂરત નહીં હૈ, લેકિન ફિર ભી થોડા ઇન્ટ્રોડક્શન દેને કી હમારી ઈચ્છા રહેતી નહીં હૈ. બહોત લોગો કો ફાયદા હુઆ હૈ ઓર આજ કિતની બ્રાન્ડ બની હૈ. ઓર બ્રાન્ડ કા લેવલ એક હૈ મેસલેસ હરા કી લો. એ ફિઝિયોલોજિકલ નીડ કે બાદ સેફ્ટી આતી હૈ, સેફ્ટી કે બાદ લક્ઝરી આતી હૈ, લક્ઝરી કે સાથ ફેમ આતા હૈ, ફેમ કે બાદ પાવર આતા હૈ, પાવર કે બાદ આદમી કો એક સેલ્ફ એસ્ટીમ બનના ચાહતા હૈ. સેલ્ફ એસ્ટીમ સે સેલ્ફ એક્ચ્યુલાઇઝેશન ભગવાન. સેલ્ફ એસ્ટીમ તેંડુલકર, લતા મંગેશકર, અમિતાભ બચ્ચન. તો આપ કોણ સી કંપની સે હો? આમંદભાઈને જોઈને ઓળખે નહીં, પણ નીલકમલ કો બત, અરે સર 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 આમ થઈ જાય, સર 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 થઈ જાય, કેમ કમર ઝૂકી જાય સામેવાળાની, એને કહેવાય શું? એટલે તમે બ્રાન્ડ એ બનાવી, તમારું રિસ્પેક્ટ એ ક્રિએટ કર્યું, એને બ્રાન્ડ કહેવાય. અને બ્રાન્ડ વિશે શું કહેવાય એ જગદીપભાઈને આપું, મારે નથી કહેવાનું. થેન્ક યુ. અચ્છા જગદીપ કપૂર કા ઇન્ટ્રોડક્શન કિસકો ચાહીએ? ક્યોંકિ બહોત બડા લંબા લિસ્ટ હૈ તો આધા ટાઈમ વાપસ ઉસમે ચલા જાયેગા. ડુ યુ નીડ જગદીપ કપૂર કા? કિસી કો ભી મેરે ખ્યાલ સે જરૂરત નહીં હૈ ઇન્ટ્રોડક્શન કા, મગર ફિર ભી શોર્ટ ઇસલિયે બતા દઉં કે આજ હમ લોગ કો પ્રિવિલેજ ઇસલિયે મિલા હૈ કે 25th એનિવર્સરી હૈ ઉનકા, 25th યર્સ હૈ જો હમારે સાથ અભી વો આજ અપના નોલેજ દે રહે હૈ. ઓર KBC જો જૂને મેમ્બર્સ હૈ ઉનકો યાદ હોગા 2005-2006 મેં ઓલરેડી એક બાર જગદીપ કપૂરજી આયે થે, દો બાર આ ચુકે હૈ. હા, ઓર મેને ઉનકો જબ ભી પૂછા, મેં બોલા યે ટાઈમ ક્યા અલગ હોગા, તો ઉન્હોને બહોત અચ્છી ચીજ બતાઈ કે એવરી ટાઈમ તો હમ લોગ જો હમ લોગ ને બતાયા હૈ, આપ લોગ ને કિયા હૈ નહીં કિયા સમજ મેં નહીં આતા, ઇમ્પ્લીમેન્ટેશન કિયા હૈ કે નહીં કિયા, બટ મેં દિસ ટાઈમ યાદ રખૂંગા ઓર ધ્યાન દૂંગા કે આપ લોગ ઉસકો પ્રોપરલી ઇમ્પ્લીમેન્ટ કર સકે, ઇસ તરહ સે આપકો હમ લોગ કો સિખાયેંગે. તો પ્લીઝ વેલકમ જગદીપ કપૂરજી. થેન્ક યુ.
अविनाश के लिए ताली बजाइए, नहीं तो मेरी आवाज़ बंद कर देगा। मेरी आवाज़ उसके कंट्रोल में, पूरा साउंड उसके कंट्रोल में, करेक्ट ना? तो अविनाश भी एक ब्रांड है, करेक्ट, उसका भी एक बेनिफिट है आवाज़। हाँ जी, जिसका नाश होता ही अविनाश जिसका नाश नहीं होता, ठीक है। तो सबसे पहले जय श्री कृष्ण। मुझे बहुत खुशी है कि आपकी कम्युनिटी से पिछले 25 साल में मेरे पास बहुत बहुत ज़्यादा क्लाइंट्स है और थे, और इट इज़ वेरी इंटरेस्टिंग कि बॉम्बे से लेके पिडेलाइट से लेके भावनगर तक, कायम चूरन तक, अलग अलग क्लाइंट्स, बड़े छोटे ऑल कैटेगरीज के जो हैं वो उनके साथ काम किया है। और वैसे भी हमारी जो प्रोफाइल है वो 896 क्लाइंट्स अभी तक किए 25 साल में, और थैंक यू। तो अभी दो मिनट की इंट्रोडक्शन मैं खुद दे देता हूँ, बिकॉज दो मिनट ज़्यादा इजी होता है हजम होने के लिए मैगी नूडल्स के जैसे। तो बेसिकली 1995 में मैंने ये कंसल्टेंसी शुरू की थी। उसका कारण क्या था वो मैं बता देता हूँ। बहुत सारे इंडियन बिजनेसमैन हैं जो बहुत बढ़िया प्रोडक्ट और सर्विस बनाते हैं, उनको प्रोडक्ट बनाने का हुनर है, प्रोडक्शन हो, प्लांट हो, मशीनरी हो, फाइनेंस हो, सब चीज़ बहुत बढ़िया, मतलब पूरा बैकएंड फर्स्ट क्लास। फ्रंट एंड जो है, जिसको कोई मार्केटिंग बोलता है, ब्रांड बिल्डिंग बोलता है, सेल्स बोलता है, डिस्ट्रीब्यूशन बोलता है, जहाँ से पैसा आता है, देखो पैसा बनाने से नहीं बनता है, पैसा बेचने से बनता है, करेक्ट ना? आप खुद बनाओ और बेचो और भी मार्जिन मिलेगा, कोई और बनाए और आप बेचें तो भी मार्जिन मिलेगा। तो एक मैंने गैप देखा मार्केट में कि शायद मैं हेल्प कर सकता हूँ बिजनेस कम्युनिटीज़ को मार्केटिंग, सेल्स, ब्रांड बिल्डिंग, और आज का विषय ब्रांड बिल्डिंग है जो मेन मेरी खासियत है। मेरी हिस्ट्री है, मैंने जमनाल बजाज से अपना MBA किया और वहाँ 33 साल से मैं सिखा रहा हूँ। फर्स्ट ईयर MBA स्टूडेंट्स को मैं मार्केटिंग मैनेजमेंट सिखाता हूँ और सेकंड ईयर MBA स्टूडेंट्स को ब्रांड मैनेजमेंट सिखाता हूँ। ये 33rd ईयर है। और फिर मैंने अलग अलग कंपनीज में काम किया, नौकरी की। पहली कंपनी थी वोल्टास। मैं आपको बताता हूँ गुजरात के साथ कितना बड़ा कनेक्शन है, वो मैं आपको बता रहा हूँ। और तो पहली कंपनी जो थी वो वोल्टास थी, टाटास की कंपनी थी। तो वोल्टास की एक डिवीज़न होती थी जिसको बोलते थे फार्मास्यूटिकल एंड कंज्यूमर प्रोडक्ट्स। तो उस वक्त इतने साल पहले वो खुद मार्केटिंग नहीं करती थी बहुत सारी कंपनीज, वो खाली बनाती थी, मार्केटिंग के लिए कोई और कंपनी को देती थी। तो वहाँ पे मेरे को खुश नसीबी हुई कि दो ब्रांड्स बहुत स्ट्रांगली हैंडल किए मैंने। एक था अमूल जो आप सब जानते हैं, और दूसरा था रसना जो भी आप जानते, दोनों गुजरात से, ठीक है, और ऑल इंडिया है। उसके बाद फिर मैंने करीबन 3 अमेरिकन कंपनी से काम किया। एक कंपनी जो थी अमेरिकन, वो अमेरिकन कंपनी थी जिसका नाम है क्राफ्ट जनरल फूड्स। क्राफ्ट जनरल फूड्स वर्ल्ड की नंबर 2 फूड कंपनी है नेस्ले के बाद, तो आपने नाम सुने होंगे थोड़े, मैक्सवेल हाउस कॉफ़ी है और क्राफ्ट चीज़ जो फेमस है। और फिर मुझे मौका मिला उधर एक ब्रांड लॉन्च करने का जो आप सब जानते हैं, वो ब्रांड का नाम था टैंग। तो टैंग मैंने इंडिया में लॉन्च किया, जो ऑरेंज ड्रिंक है पाउडर के साथ। फिर एक और अमेरिकन कंपनी के साथ काम किया, मैं नौकरी के टाइम बता रहा हूँ। तो उस टाइम पे अमेरिकन कंपनी कॉल्ड वॉर्नर लैम्बर्ट थी, तो आप लोग बहुत बार इस्तेमाल करते हॉल्स गले के लिए, या लिस्ट्रीन या वाटर ब्रीज, तो वो सब ब्रांड बिल्ड किए। और उसके बाद सबसे ज़्यादा टाइम जो स्पेंड किया वो स्पेंड किया वापस एक गुजराती कंपनी के साथ। वहाँ पे मैं डायरेक्टर था, डायरेक्टर ऑफ पार्ले। तो वहाँ पे मुझे मौका मिला टू लॉन्च ब्रांड्स लाइक फ्रूटी,
एपी बेली और दूसरी साइड पे बिस्लेरी थम्सअप वगैरह था। फिर उन्होंने थम्सअप वगैरह बेच दिया, बिस्लेरी रखा। और लास्ट कंपनी मैंने जो नौकरी की वो था फेडरल एक्सप्रेस, फेडेक्स सर्विस इंडस्ट्री में, जो वर्ल्ड की सबसे बड़ी कुरियर कंपनी, एक्सप्रेस कुरियर कंपनी। फिर 34 साल की उम्र में मैंने सोचा कि अभी नौकरी हो गई बहुत सारी, तो वो गैप जो देखा, वो गैप के कारण मैंने सबसे पहले फर्स्ट ब्रांड मार्केटिंग स्ट्रेटजी कंसल्टेंसी इंडिया में शुरू की। सबने कहा कि ये फेल होगी, किसी को ज़रूरत है नहीं, मैं मुझे गैप दिखा, मुझे गैप दिखा कि बहुत सारे इंडियन बिजनेसमैन हैं जो बहुत अच्छा प्रोडक्ट या सर्विस बनाते हैं, उनके अंदर वो गुण हैं, मगर अगर मैं हेल्प कर पाऊँ सामने वाले ब्रांड मार्केटिंग के लिए तो वो फ़ायदा हो सकता है। अच्छी चीज़ निकली, तो फिर अगले 25 साल में 896 क्लाइंट्स किए अलग अलग। और मुझे खुशी है कि सबसे ज़्यादा क्लाइंट्स जो हैं वो गुजराती कम्युनिटी के हैं। आज भी उनको धंधा आता है, उनको समझ आती है, और इतनी अक्ल भी है उनमें कि जो नहीं आता है वो सुनने को तैयार है। जैसे आज आपने मुझे बुलाया सुनने के लिए, और दो बार पहले भी बुलाया था। तो मैं आज जो आपको पेश करने वाला हूँ वो प्रैक्टिकल अमल करने की चीज़, हाउ टू इम्प्लीमेंट समथिंग विच कैन बिल्ड योर ब्रांड। देखिए साहब, नेक्स्ट लेवल पे जा रहा हूँ मैं। ब्रांड जो होता है उसकी वैल्यू बहुत पावरफुल होती है। जैसे अभी हमारे साहब ने कहा कि पारेख साहब बैठे हैं, पारेख साहब का इंट्रोडक्शन कराया, पारेख साहब के बेटों को जानता हूँ मैं, और फिर बोले पारेख साहब हैं, अच्छी बात है। फिर बोले नील कमल के पारेख साहब, तो सडनली छवि बदल जाती है। पिडिलाइट भी पारेख ही हैं, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो वहाँ पे जब फेविकॉल का नाम लिया जाता है, फेविस्टिक का नाम लिया जाता है, डॉक्टर फिक्सिट का नाम लिया जाता है, एम सील का नाम लिया जाता है, तो वो एक अलग छवि आती है। इनफैक्ट ये प्रोग्राम के लिए जो पिडिलाइट के प्रेसिडेंट है भरत भाई, उन्होंने मुझे बोला था और फिर कॉन्टैक्ट हुआ। तो हमने जो रिसर्च की है, हमने ये पता किया है समसिका ने कि एवरेज इंडियन, बहुत अमीर नहीं बहुत गरीब नहीं, एवरेज इंडियन 44 ब्रांड्स रोज इस्तेमाल करता है। 44। अगर आप मेरी बात नहीं मानते, कल आप एक्सपेरिमेंट कर लीजिए। जब आप सुबह उठेंगे, ज्यादा करके मैंने बोलता ऑलवेज, जो रिच है शायद और ब्रांड्स लेते होंगे, जो पुअर है थोड़े कम, बट एवरेज 44 ब्रांड्स आर कंज्यूम बाय इंडियंस एवरी डे। अब बोले क्या मजाक कर रहे हो, सुनो, सुबह जब आप उठते हैं बिस्तर से, शायद आपका बेड ब्रांडेड है, बेडशीट तो ब्रांडेड होगी ही, पिलो कवर भी ब्रांडेड हो सकता है, ठीक है। फिर आप बाथरूम में गए, सब कुछ ब्रांडेड, टूथपेस्ट, टूथब्रश, सोप, शैम्पू, जो कमोड पे बैठे हैं वो भी, टॉवल, सब ब्रांडेड, टाइल्स सब ब्रांडेड है। फिर आप कपड़े पहनने लगे, आपने ऊपर नीचे जो भी पहना है सब ब्रांडेड है। फिर आप नाश्ते पे गए और नाश्ता खाना शुरू किया, वहाँ भी सब कुछ ब्रांडेड है, ब्रेड हो, बटर हो, कॉर्नफ्लेक्स हो, मिल्क हो, टी हो, कॉफ़ी हो, एवरीथिंग इज ब्रांडेड। फिर आप काम पे गए या पढ़ने गए या धंधे पे गए, तो जो व्हीकल में जा रहे हैं आप वो भी ब्रांडेड है, टू व्हीलर हो सकता है, फोर व्हीलर हो सकता है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट हो सकती है, एवरीथिंग ब्रांड। ऑफिस गए या पढ़ने गए, पूरी स्टेशनरी ब्रांडेड है, वो स्टेपलर हो सकता है, पेन हो सकता है, पेंसिल हो सकती है, पैड हो सकता है, सब। फिर आप काम करके वापस आए, खाना वाना खाया, फिर टीवी देखा, टीवी पे जितने प्रोग्राम्स हो सब ब्रांडेड है, और फिर आप सो गए, और रात को आपको ब्रांडेड सपना भी आता है,
This is a brand new world. People do not buy products. They do not buy services. They only buy brands. और वो जितनी जल्दी आपके दिल दिमाग में आपके खून में जाएगा आपके बिजनेस को बहुत फर्क पड़ सकता है. क्योंकि ब्रांड का क्या महत्व है? ब्रांड का महत्व है ट्रस्ट. एक दूसरा शब्द अगर लोगे ब्रांड का, अनदर वर्ड फॉर ब्रांड इज ट्रस्ट. क्योंकि हमारे को विश्वास है हम वो ब्रांड लेते हैं. आप मुझे बताइए कि पार्ले जी का 5 रुपए का पैकेट आप जब खरीदते हैं, आप में से कोई भी उसका वजन करता है? कोई भी उसको खोल के गिनता है कि कितने हैं? आपको ट्रस्ट है, आंख बंद करके आप पार्ले जी का पैकेट खरीद लेते हैं. और वो 5 रुपए का पैकेट जो है, या बाकी पैकेट्स भी जो है, और वो कंपनी जो है, वो वर्ल्ड का सबसे ज़्यादा बिकने वाला बिस्किट ब्रांड है. तो अनदर वर्ड फॉर ब्रांड इज ट्रस्ट. तो इसलिए बहुत ज़रूरी है आपको समझना कि अगर आपके पास कंपनी है, आपके पास मैन्युफैक्चरिंग है, आपके पास प्लांट है, आपके पास प्रोडक्शन है, आपके पास डीलर्स हैं, डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, आपके पास सेल्स वाले हैं, सब कुछ है, मगर सबसे महत्व चीज़ है कि कंज्यूमर को क्या चाहिए, कस्टमर को क्या चाहिए. आप B2B बिजनेस में हो सकते हैं, किसी और धंधे वाले को भेज रहे हैं. आप B2C बिजनेस में हो सकते हैं, कंज्यूमर को बेच रहे हैं. कोई B2B और B2C बिजनेस अलग नहीं है. हर एक B2B बिजनेस में कुछ ना कुछ B2C है. अगर कोई एरोप्लेन भी बेचता है ना, बोइंग या एयरबस, जो B2B बिजनेस है, बिजनेस टू बिजनेस, वो भी ध्यान रखता है कि कंज्यूमर के लिए लेग स्पेस है क्या. तो भी कंज्यूमर की सोचता है जब प्लेन बनाता है. और जो B2C बिजनेस है, जैसे नीलकमल है, जैसे फ्रूटी है, तो वहाँ पे भी वो सोचता है, और डीलर डिस्ट्रीब्यूटर के साथ, रिटेलर के साथ वो B2B करता है, और फिर फाइनली कंज्यूमर जाके B2C खरीदता है. तो कोई भी बिजनेस हो, आप इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट कर रहे हैं, जब उधर L&T लिखा होता है तो आपका विश्वास बढ़ जाता है. अगर कुछ नहीं लिखा होता है तो आपके मन में डाउट आता है. तो ब्रांड मतलब ट्रस्ट, ब्रांड मतलब विश्वास. और ये पूरी गेम जो है ब्रांड बिल्डिंग की, मेरे हिसाब से 2 शब्दों में आती है. वो 2 शब्द है, विश्वास और आत्मविश्वास. कंज्यूमर को आपके ऊपर विश्वास होना चाहिए, आपको अपने आप पे आत्मविश्वास होना चाहिए. तब ही जाके बहुत बड़ा ब्रांड, ब्रांड के जरिए बिजनेस, बिजनेस के जरिए कंज्यूमर का सेटिस्फैक्शन, और उसके जरिए आपकी प्रॉफिट बनती है. और वो कैसे बनाया जाता है, आज वो मैं प्रेजेंट करूंगा. तो कपल ऑफ एग्जांपल्स पहले बताऊंगा, और फिर मैं आपको पूरा एक प्रोसेस बताऊंगा जो आप ये सेशन के बाद तुरंत ही इम्प्लीमेंट कर सकते हैं. अगर आप ऑलरेडी कर रहे हैं और लगे कि उसमें से कुछ छूट रहा था, वो आप अमल कर सकते हैं. ऑलरेडी सब कुछ कर रहे हैं तो जैसे साहब ने कहा, आप रिवाइज कर सकते हैं और उसको और मजबूत कर सकते हैं. बट बहुत ज़रूरी है आपको समझना कि आपके पास अगर ब्रांड है तो बिजनेस है. अगर आपके पास ब्रांड नहीं है तो बिजनेस है, मगर प्रॉफिटेबल, सस्टेनेबल, बिना टेंशन के बिजनेस नहीं. वो झिकझिक नहीं होती है, नेगोशिएशन नहीं होती है, बार्गेनिंग नहीं होती है, लंबा क्रेडिट टर्म नहीं चलता है. वो सब कुछ बॉटम लाइन को अफेक्ट करता है. और वो ब्रांड जो है, वो ब्रांड के कारण जल्दी बिकता है, ज़्यादा बिकता है, सामने से कस्टमर मांगता है, बार बार बिकता है, हायर प्राइस पे बिकता है, प्रॉफिटेबली बिकता है, और सालों साल तक बिकता है. तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हमारे पास सब कुछ हो. और आप सब बिजनेसमैन हैं, आप जानते हैं, सालों से जानते हैं वैल्यू ऑफ लैंड, और लैंड बिल्डिंग की वैल्यू जानते हैं आप. लैंड अप्रिशिएट होती है, लैंड बिल्डिंग अप्रिशिएट होती है, आपका फ्लैट अप्रिशिएट होता है, मगर उससे भी तेजी से
ब्रांड बिल्डिंग अप्रिशिएट होती है, और वो ब्रांड बिल्डिंग इतनी तेजी से अप्रिशिएट होती है कि आपको आश्चर्य हो जाएगा। तो लैंड तो अप्रिशिएट होगी, आपका फ्लैट का वैल्यू अप्रिशिएट होगा, मगर जो ब्रांड है उसकी वैल्यू जो है आप सोच नहीं सकते कितना अप्रिशिएट हो सकता। तो उसके लिए पहला उदाहरण मैं आपको दे रहा हूँ। थोड़े साल पहले गुजरात में अहमदाबाद में कंपनी है, उसका नाम है पारस फार्मास्यूटिकल, और पारस फार्मास्यूटिकल कंपनी अलग अलग ओटीसी ओवर द काउंटर कंज्यूमर प्रोडक्ट बनाती थी। अभी जो ओटीसी कंज्यूमर प्रोडक्ट बनाती है, और उनके नाम जो है आप को फेमस है, आप जानते होंगे, मूव MOOV मूव क्रीम है, बैक पेन होता है तो मूव लगाते हैं ना ट्यूब। तो उन्होंने क्या किया, गिरीश भाई दर्शन भाई क्या किया, उन्होंने देखा कि यार पूरा मार्केट एक ब्रांड ने पकड़ के रखा है, पेन रिलीविंग का मार्केट, उसका नाम है आयोडेक्स। आयोडेक्स एक मल्टीनेशनल ब्रांड है, तो यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं जो सालों से आयोडेक्स इस्तेमाल कर लिया होगा। तो एक ब्लैक कलर की बॉटल में आता था, ऊपर एक ग्रीन लेबल था, और अगर आपको रात को पेन हो रही है, बैक पेन वगैरह, तो आप दो या तीन उंगली डाल के एक काला कलर का ऑइंटमेंट निकाल के पीठ पे मलते थे। फिर सुबह जब उठते थे तो कुर्ते पे नाइटी पे काले दाग होते थे। तो इन्होंने क्या सोचा कि यार ये इधर काम तो करता है, और आयोडेक्स का लिस्ट था, उसका पोजिशनिंग था आउच, आयोडेक्स मलिए काम पे चलिए, सब याद है सबको, करेक्ट ना। तो इन्होंने चलिए पकड़ा, चलिए मतलब मूव। अच्छा, जब ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन करना है तो डिक्शनरी वर्ड नहीं डाल सकते आप, तो उन्होंने MOVE के बजाय MOOV कर दिया। जैसे हमने पार्ले में थम्सअप जो है, अगर आप देखेंगे तो थम्सअप का स्पेलिंग THUMS और फिर अप है, बी नहीं है उसमें, बी होता तो डिक्शनरी वर्ड हो जाता है। ओके, फ्रूटी जो है FRUITY नहीं है, FROOTI, करेक्ट। और चौहान्स है, गुजराती कंपनी है, तो हमारे को लेमन ड्रिंक लॉन्च करना था, तो हमने सोचा दिमाग लड़ाते अपना देसी दिमाग, देसी दिमाग लड़ाया। नॉर्थ में लेमन को नींबू बोलते हैं, यहाँ पे हम लोग लिम्बू बोलते हैं, तो लिम्बू का जो है वो हो गया लिम्का, लिम्बू का लिम्का, इसलिए ब्रांड लेम बना। तो जो ब्रांड लेम बनता है वो बहुत सोच समझ के और बहुत सिंपल तरीके से बनता है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, ठीक है। तो उन्होंने कर दिया मूव MOOV। फिर एक और प्रोडक्ट था उनका, क्रैक क्रीम, KRACK, सी नहीं KRACK। तो करते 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 400 करोड़ का टर्नओवर हो गया। अभी ब्रांड की वैल्यू देखिए, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट, ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन, कॉपीराइट रजिस्ट्रेशन, पेटेंट रजिस्ट्रेशन की वैल्यू देखिए। वो 400 करोड़ की कंपनी उन्होंने थोड़े साल पहले रैकेट बेकेंसर जो डेटॉल और हार्पिक बनाती है उनको 8 गुने में बेची, 8x, 3200 करोड़ में बेची। दैट इज द पावर ऑफ अ ब्रांड, दैट इज द वैल्यू ऑफ अ ब्रांड। इमामी जो है उनको 3400 करोड़ देने को तैयार थी, उन्होंने बोला नहीं, आप रखो अपना एक्स्ट्रा 200 करोड़, हमारे को नहीं चाहिए, आपको ब्रांड बनाना नहीं आता, आपको लिए फिल्म स्टार ला के डाल देते हैं, मगर उसका स्ट्रैटेजी करके फिल्म स्टार डालेंगे तो ठीक है, तो हम डेटॉल हार्पिक की कंपनी। वो लोग भी खुश है क्योंकि उसका सेल्स वाला केमिस्ट के पास जाता है, साथ में मूव और क्रैक भी लेके जाता है डेटॉल और हार्पिक के साथ, तो उसका तो फायदा हो गया एक्स्ट्रा। सो ये उदाहरण मैंने इसलिए दिया कि जो ब्रांड की वैल्यू है वो आपको समझना है, क्योंकि आज की तारीख में लोग सिर्फ ब्रांड खरीदते हैं, प्रोडक्ट या सर्विस नहीं खरीदते। और एक्चुअली ब्रांड भी क्यों खरीदते, वो ब्रांड खरीदते क्योंकि वो विश्वास जताता है, और लोगों को ये अविश्वास की दुनिया में विश्वास के पीछे जाना है, इसलिए ब्रांड का महत्व है। नेक्स्ट चीज जो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो ये है कि आप समझ लीजिए, और साहब ने मेरे को पूछा और अच्छी चीज़ है उन्होंने पूछा, और मैं उनका आदर करता हूँ, उन्होंने पूछा, प्यार से पूछा, अरे वो लास्ट टाइम तुम आया था ना, वो हीड शील्ड वगैरह बताया था, वही तो नहीं बताने वाला तू वापस? तो बोला नहीं भैया,
आज आपको अमल कैसे करना वो बताओ। बहुत से लोग हैं उस दिन थे तो उनको वापस रिपीट करके फ़ायदा नहीं है ना। मुन्ना भाई वन होता है, ओके MBBS, फिर मुन्ना भाई लगे रहो, मुन्ना भाई नेक्स्ट वाला आता है ना, है मुन्ना भाई ये उसे नेक्स्ट वाला है। गोलमाल वन होता है, फिर गोलमाल टू होता है, गोलमाल थ्री होता है, नेक्स्ट होता है। तो वो नहीं है, आप चिंता मत कीजिए। करेक्ट, वो जो ब्रांड शास्त्रस मैंने बताए थे 9 ब्रांड शास्त्रस, वो नहीं है। आज मैं आपको 18 ब्रांड अस्त्रस बताने वाला हूँ, हथियार बताने वाला हूँ, वेपन्स बताने वाला हूँ, जिसका आप अमल कर सकते हैं और अमल करके आपको क्या फ़ायदा हो सकता है। मगर उसके लिए आपको समझना है कि क्या आपके पास वो अस्त्र हैं, क्या वो अस्त्र आप इस्तेमाल कर रहे हैं। उदाहरण के तौर पे मैं बताना चाहता हूँ और ये कॉन्सेप्ट समझना बहुत ज़रूरी है। मेरे पास दो आँखें हैं, ठीक है, स्पेक्टिकल भी है। मेरे पास एक गुजराती क्लाइंट है, डॉक्टर श्रॉफ आए, ये साल हम 100th ईयर एनिवर्सरी मना रहे उनका। बैंड्रा में उनका हॉस्पिटल है, मरीन ड्राइव में भी हॉस्पिटल है, तीसरी पीढ़ी चल रही है डॉक्टर श्रॉफ, कैटरैक, रेटिना, लेसिक वगैरह। तो उन्होंने बुलाया, अरे यार आप मेरे कंसल्टेंट हैं इतने साल से, आप लेसिक क्यों नहीं करा देते, तो आपका नंबर चला जाएगा। ऐसा वो जो सेगमेंट है ना, वो यंग लोगों के लिए आप रखिए, या जो औरत की शादी होने वाली है वो सबसे बड़ा सेगमेंट है, यंग बॉयज़ है वो भी निकालना चाहते हैं। बोला मेरा नुकसान कर दोगे आप मेरा नंबर निकाल के। बोला क्यों? बोला मैं चश्मा डालता हूँ तो लोग मेरे को सीरियसली लेते हैं, चश्मा निकाल दूंगा तो वैल्यू गिर जाएगी। तो वो जो आँख की बात कर रहा हूँ, मेरे पास दो आँखें हैं, दैट इज द इंग्रीडियंट, वो आपका शास्त्र है। मगर क्या वो आँखें देख सकती है? वो अस्त्र है। डू यू हैव द एबिलिटी? मेरे पास दो कान है, मगर क्या वो कान सुन सकते हैं? राइट, मेरे पास दो पैर है, दो टांगे हैं, क्या वो चल सकती हैं? तो आज उस पे ध्यान दिया जा रहा है, दी एबिलिटीज। या आपके पास एबिलिटी है या आपके पास डिसेबिलिटी है। और डिसेबिलिटी वाले ब्रांड ग्रो नहीं होते, बिजनेस को ग्रो नहीं करते। तो वो कैसे करना, वो पूरा फॉर्मूला मैं आपको अपने 18 ब्रांड अस्त्रस में बताना चाहता हूँ। उससे पहले मैं दो उदाहरण दूंगा, थोड़े एड्स दिखाऊंगा और फिर मेन जो 18 ब्रांड अस्त्रस के अंदर आऊंगा और आपको बताऊंगा। और ये हर एक बिजनेस पे लागू है। मैं बात कर रहा था साहब के साथ कि भाई कौन से बिजनेसेस हैं, तो स्टील से लेके, प्लास्टिक चेयर से लेके, इंश्योरेंस से लेके, स्टॉक मार्केट से लेके, बहुत सारे बिजनेसेस आप सब में हैं, ये सब जगह लागू होता है। इट इज़ एप्लीकेबल फॉर ऑल बिजनेसेस। देखिए साहब, 5 टाइप के ब्रांड होते हैं मेरे हिसाब से। हाँ, एक और चेतावनी देना चाहता हूँ, आई वुड लाइक टू कॉशन यू, ये जो भी मैं आपको बता रहा हूँ ये मेरा कॉपीराइट ट्रेडमार्क है, राइट, और ये रजिस्टर्ड है, आप ज़रूर इस्तेमाल कीजिए, मगर प्लीज़ क्रेडिट दे दीजिए जिसने बनाया है, नहीं तो पेट पे लात लग जाएगी। करेक्ट ना, वो आप देख लीजिए प्लीज़। अभी पिछले ही हफ्ते ताज लैंड्स एंड में एक बहुत बड़ा फंक्शन हो रहा था, तो टाटाज और बिरलाज और गोडरेज और सब लोग थे, तो अवार्ड्स दिए जा रहे थे कंज्यूमर फिल्म फेस्टिवल में। तो वो अवार्ड्स के दौरान एक एक्स मिस इंडिया एंकरिंग कर रही थी, वो कंपेयरिंग कर रही थी। तो कंपेयरिंग करते करते उसने कहा, आप सब तो जानते हैं जो दिखता है वो बिकता है। मेरे को आया गुस्सा, ये तो मेरा ब्रांड मंत्र है, 42 साल पहले मैंने लिखा है और ये ट्रेडमार्क रजिस्टर्ड है। तो मैं रुक नहीं पाया, वाइफ को बोला अभी क्या करना चाहिए, बोले बोलते हैं। फिर एक लड़की जो एडमिनिस्ट्रेशन की, उसको बुलाया, उसको लिख के दिया, उसने अपने प्रेसिडेंट को बोला, फिर ऊपर गया स्टेज पे, स्टेज पे गया, वो लेडी को दिया गया। फिर 20 मिनट के बाद वो लेडी ने बोला, मेरे से गलती हो गई है, मैंने क्रेडिट नहीं दिया, जिसने लिखा है जो दिखता है वो बिकता है, वो ये ऑडियंस में बैठे हैं, उनका ट्रेडमार्क रजिस्टर्ड है, मैं माफ़ी मांगती हूँ और उनको क्रेडिट देती हूँ। तो जब आप कोई आइडिया निकालते हैं, प्लीज़ उसको रजिस्टर कीजिए, दैट इज़ कॉल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट। लैंड प्रॉपर्टी राइट होता है ना, वैसे ब्रांड प्रॉपर्टी राइट होता है। तो हर एक आइडिया आपके दिमाग में से
ट्रेडमार्क, कॉपीराइट, पेटेंट, डिज़ाइन रजिस्ट्रेशन में रजिस्टर हो सकता है और उसको आप प्रोटेक्ट कर सकते हैं, और फिर मूव के जैसे अगर आप बेचने जाए तो आपको 2 गुना 8 गुना वैल्यू मिलती है। तो बहुत से लोगों से आईपीआर छूट जाता है। कभी गाइडेंस चाहिए आईपीआर की मेरे को बताना, मैं आपको इंट्रोड्यूस करा दूंगा, मगर अपना आईपीआर संभाल के रखिए। आप जब लैंड खरीदते हैं, आप जब फ्लैट खरीदते हैं, आप ऑफिस खरीदते हैं, तो सबसे पहले क्या करते हैं, उसको रजिस्टर कराते हैं ना, और रजिस्टर करके टाइटल आपके हाथ में होता है ना, तो वो हो गया प्रॉपर्टी राइट। अभी दिमाग में से जो निकला इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट, उसको भी तो रजिस्टर कराओ, उसको भी तो प्रोटेक्ट करो, नहीं तो उधर भी घोसला का घोसला बन जाएगा। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है वो चीज़ को समझना। तो आके हैं मगर दिखता नहीं है, अबिलिटी नॉट टू नॉट बीइंग एबल टू सी, सो यू हैव आईज बट यू डोंट हैव साइट, यू हैव ईयर्स बट यू कांट हियर, यू हैव लेग्स बट यू कांट वॉक। तो वो वॉकिंग का, हियरिंग का, सीइंग का, उसको बोलते हैं अबिलिटी, और आपके ब्रांड में वो अबिलिटीज होनी चाहिए। इतने साल के तजुर्बे में मैंने पता किया है कि हर एक ब्रांड में 18 अबिलिटी होनी चाहिए, और वो अबिलिटीज को आपको हथियार के जैसे इस्तेमाल करना चाहिए। यू मस्ट यूज दोज अबिलिटीज, वो काबिलियत लाइक वेपन्स। इसीलिए वो वेपन को जब हम अपनी संस्कृति में, अपने हिंदी में बोलते हैं, उसको बोलते हैं अस्त्र। इसलिए आज जो आपको प्रेजेंट करूंगा, 9 ब्रांड अस्त्र नहीं, वो तो बहुत साल पहले कर दिया था, आज प्रेजेंट करूंगा 18 ब्रांड अस्त्र। क्या आपके ब्रांड में ये है? नहीं है तो डालो, अगर है तो और भी मजबूत बनाओ। मगर वो क्या है, उसकी समझ क्या है, उसका इस्तेमाल कैसे होता है, वो मैं बताऊँ। उससे पहले मैं अबाउट 3-4 मिनट में आपको थोड़े उदाहरण देना चाहता हूँ, थोड़े एड्स चलाना चाहता हूँ। तो हमारे पास बहुत साल पहले एक मारवाड़ी और एक गुजराती जेंटलमैन आए, बोले हम लैमिंगरन रोड में ना लॉजिटेक का माउस कीबोर्ड खरीद के हम लोग 2 पैसा कमा के बेचते हैं, मगर हम तंग आ गए, क्रेडिट का प्रॉब्लम, वसूली का प्रॉब्लम, कलेक्शन का प्रॉब्लम, लोअर प्राइस, कंपटीशन, हमने मान लिया कि हमारे को अपना ब्रांड बनाना है। तो हमने सुना है कि आप ब्रांड बनाते हो, हम आपके पास आ गए। बोला ठीक है, तो वो ब्रांड हमने बनाना शुरू किया। पिछले साल उनका टर्नओवर 1300 करोड़ पहुंच गया, जीरो से, राइट। तो जब ब्रांड, थैंक यू, ब्रांड बनाना शुरू किया, उसका नाम दिया आईबॉल, ओके, और उसकी पोजिशनिंग दी मैंने, नाम मैंने दिया आईबॉल, पोजिशनिंग दी योर आईबॉल व्यू, वो आईबॉल अलग, EYEBALL, और ब्रांड का नाम IBALL, योर आईबॉल व्यू माई टेक्नोलॉजी न्यू। मतलब जितनी दूर तक सोच सकते हो मैं लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का प्रोडक्ट लाऊंगा। शुरू किया, करते करते 1300 करोड़ पहुंच गए। जब 500 करोड़ पहुंचे तब हमने डिसाइड किया कि अभी जंप कर सकते हैं, अभी हम सेलिब्रिटी को भी ले सकते हैं, फिर वो करना शुरू किया, और फिर करते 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 इट वेंट टू अ बिग लेवल। सबने सुना होगा वो ब्रांड का नाम, बट लेट मी टेल यू, वो ब्रांड जीरो से स्टार्ट हुआ। 2 ट्रेडर थे जिनके मन में इच्छा आई कि मुझे ब्रांड बनाना है, राइट। वो जब आए थे उन्होंने बोला कि हमारे को कंप्यूटर और लैपटॉप लॉन्च करना है, तो उनको बोला नहीं ये गलत चीज़ होगी, आप ऐसा मत कीजिए। बोले क्यों, हमने तो मन बना लिया है लैपटॉप और कंप्यूटर लॉन्च करना है, डेस्कटॉप। तो फिर नीचे एक ODP होटल से मीटिंग, सब मीटिंग्स मेरी ऑफिस में होती है, तो वो आए थे जब नेक्स्ट मीटिंग में, तो ODP होटल से मैंने एक वेजिटेरियन थाली मंगाई और उनको बताया, देखो भाई थाली के बीच में जो है ना दाल है, सब्जी है, रोटी है, चावल है, और थाली के इर्द गिर्द जो है चटनी है, अचार है, पापड़ है, हरी मिर्च है, प्याज है, वो सब है। आप ये कोर में डेस्कटॉप और लैपटॉप में मत जाइए, बहुत लोग हैं उधर, मगर आप पेरिफ्री पे जाएंगे ना, उधर कोई नहीं है। तो उनको लॉन्च कराया कंप्यूटर पेरिफेरल्स, माउस, कीबोर्ड, पेन ड्राइव, हेडसेट, ईयरफोन, वो सब। तो करते करते 500 करोड़ हो गया। तो कौन सा प्रोडक्ट कैटेगरी है, उसको किस ढंग से पेश करना, वो भी स्ट्रेटजी का हिस्सा है।
तो ब्रांड बिल्डिंग ये नहीं है कि चेहरा सुंदर लगना चाहिए, बाल अच्छे होने चाहिए। ब्रांड बिल्डिंग का असल मतलब है कि पूरी बॉडी का ध्यान रखना, आपकी किडनीज मजबूत होनी चाहिए, आपका लिवर काम करना चाहिए, वो पूरा का पूरा वो ब्रांड बिल्डिंग है। ठीक है, ब्रांडिंग चेहरा सुंदर लगना वो हो सकता है, ब्रांडिंग एक छोटा हिस्सा है ब्रांड बिल्डिंग का, ब्रांड बिल्डिंग मतलब बिजनेस बिल्डिंग। तो ये मुझे बताना था, तो मैं आपको थोड़े उदाहरण दिखा देता हूँ। एक था उनका, एक सब प्रोडक्ट्स चलने लगे, स्पीकर, अच्छा एक भी प्रोडक्ट का मैन्युफैक्चरिंग उनका नहीं, ब्रांड बना के डिज़ाइन बना के ताइवान चाइना से मार्केटिंग, फिर बाद में वो मैन्युफैक्चरिंग। बट द फैक्ट ऑफ द मैटर इज उनके सब प्रोडक्ट्स चलने लगे, अच्छा हो गया, फिर सेल्स, डिस्ट्रीब्यूशन, एडवर्टाइजिंग, प्रमोशन, प्राइजिंग सब पूरा। फिर उसके बाद एक प्रोडक्ट उन्होंने कहा कि भाई यार ये स्पीकर वाला जो हमारा अच्छा नहीं चल रहा है, तो फिर ब्रांड बिल्डिंग का आइडिया निकालना पड़ा। बाकी चल रहे थे, माउस भी चल रहा है, कीबोर्ड भी चल रहा है, बाकी सब चल रहा है। तो फिर बोला हम स्ट्रैटेजी बनाते हैं। एक चीज़ याद रखिए, स्ट्रैटेजी जो है ना उसका कॉस्ट बहुत कम होता है, वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि इधर से निकलता है, राइट। तो हमने कहा कि एक काम करते हैं, अभी जो भी इन्वेंट्री है आपके पास 3-4 महीने के लिए, वो इन्वेंट्री जो है उससे आगे मत प्रोड्यूस कीजिए, उससे आगे क्या प्रोड्यूस करना मैं बताता हूँ। बोला ओके। आई सेड हम लॉन्च करेंगे ये प्लास्टिक, ये मेटल, ये स्पीकर्स बंद करते, हम सिर्फ वुडन स्पीकर्स लॉन्च करेंगे, वुड के बने हुए, और उसका कैटेगरी का नाम देंगे फुल वुड स्पीकर। बोला क्यों? बोला मैं सोच रहा था कि जितने भी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है जो सुंदर साउंड देते हैं वो सब वुड से बने हुए हैं। गिटार वुड से बना हुआ है, फ्लूट वुड से बना हुआ है, तबला वुड से बना हुआ है, सब कुछ वुड से बने हुए हैं, वायलिन वुड से बना हुआ है। तो हमारे दिमाग में ऑलरेडी है कि अच्छा साउंड एक वुड से बनी हुई चीज से आता है, अभी मेरे को खाली उसी को यूज करके कम खर्चे में ज़्यादा चर्चा करके इसको बिल्ड करना है, क्योंकि ब्रांड जो होता है वो दिल दिमाग में बनता है। तो बोले कैसे? तो हमने लॉन्च किया आईबॉल फुल वुड स्पीकर्स, वुड साउंड, गुड साउंड, सिंपल। सेल बढ़ने लगी 200%। आज तक भी स्पीकर्स गो टू अ डिफरेंट लेवल ऑल टुगेदर, वो भी उदाहरण बताऊंगा। फिर थोड़े साल के बाद बात निकली के अभी टैबलेट्स आ गए हैं, तो टैबलेट लॉन्च किया, उसका सब ब्रांड दिया आईबॉल स्लाइड, एंजॉय द राइड। बच्चे के गार्डन में स्लाइड होता है, वो राइड को एंजॉय करता है, वैसे ही लैपटॉप के अलावा टैबलेट में आप स्लाइड करते हैं और एंजॉय करते हैं, काम की चीज़ हो सकती है, एंटरटेनमेंट की चीज़ हो सकती है। तो जो पावर है आइडिया में, स्ट्रैटेजी में, और उसका फिर अमल करना, उससे बहुत बड़ी वैल्यू बनती है। प्रोडक्ट्स तो सब बनाते हैं, सर्विसेज तो सब बनाते हैं, मगर उसको पोजीशन कैसे किया जाता है वो बहुत ज़रूरी है, और वो भी मैं आपको बताऊंगा। फिर जब अफोर्ड कर सके, फिर हमने ऋतिक रोशन को लिया, फिर हमने करीना कपूर को लिया, वो 5-6 साल के बाद जब 500 करोड़ पहुँचे। मगर आपको आश्चर्य होगा कि हमारा एक तरीका होता है जिसको हम बोलते हैं A2S, ANP2S, एडवर्टाइजिंग एंड प्रमोशन टू सेल्स रेशियो, उसका रेशियो है 2%। 2% तो आपके वेस्टेज में जा सकता है, 2% तो आपको गलती में जा सकता है, दैट इज इट। शुरू किया 24% से, फिर कम करते करते, तो एक और चीज है, जब भी ब्रांड बिल्डिंग करो हर एक साल आपका परसेंटेज खर्चा कम होते जाना चाहिए, वो सही ब्रांड बिल्डिंग है, और आपका प्रॉफिट का परसेंटेज हर एक साल बढ़ते जाना चाहिए, तो वो सही ब्रांड बिल्डिंग है। मगर हर साल आपका खर्चा बढ़ रहा है परसेंटेज वाइज, प्रॉफिट घट रहा है, तो वो गलत ब्रांड बिल्डिंग है। ब्रांड्स मस्ट मेक प्रॉफिट, नॉट ओनली नॉइज, ये सब मेरे ब्रांड मंत्र से जो रजिस्टर्ड है। और एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है, वो है आप अपने डीलर, डिस्ट्रीब्यूटर, रिटेलर, कंज्यूमर के साथ रिलेशनशिप बनाना ज़रूरी है। रिलेशनशिप होगा तो बहुत कुछ हो सकता है। तो मेरा ब्रांड मंत्र है संबंध,
नहीं तो सब बंद। ये सब जो है ब्रांड बिल्डिंग में, बहुत सारे अस्त्र मैं बताऊंगा वो फ्री ऑफ कॉस्ट है, थोड़े अस्त्र में खर्चा लगता है, मगर अगर संपूर्ण किया जाए तो कोई जीरो से भी स्टार्ट करता है, जिसके पास कुछ भी नहीं है वो भी ब्रांड और बिजनेस खड़ा कर सकता है, अनुशासन के जरिए और ये प्रोसेस के जरिए। तो लेट मी फर्स्ट शो यू सम ऑफ द एड्स ऑफ आईबॉल एंड देन वी गो अहेड। नो नो, स्टार्ट अगेन। अरे यार, अविनाश की जब जरूरत है वो चला गया। आपका ब्रांड मार्केट से डिसअपीयर नहीं होना चाहिए, हाँ प्लीज, ये सीख है। Music in me, speakers and headsets. Eyeball, your eyeball view, our technology new. तो ये ऑडियो सिस्टम्स के लिए था और जो बहुत पावरफुल मीडियम हो गया है, और जैसे स्पीकर्स का बोला था वो भी ऐड दिखाऊंगा कैसे सिंपल तरीके से बन गया था, बट आगे के एड्स देखिए आईबॉल के, ये आईबॉल की ब्रांड बिल्डिंग। या नेक्स्ट, eyeball slide, enjoy the ride. Eyeball, I use it to read my scripts, manage my schedules, approve photos, surf the net, stay connected to my fans, watch movies, or win at my favorite games. Terrific performance, sleek in design, man, good to hold, just like me. Eyeball slide, enjoy the ride. Exciting. Have you ever wondered why a violin is made of wood and not plastic? Wood sound, good sound. Presenting the eyeball, full wood speakers. Eyeball, your eyeball view, our technology new. Okay. तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ, दो टाइप के एड थे। एक बहुत बहुत एक्सपेंसिव, जिसमें करीना कपूर और ऋतिक रोशन थे, वो जो बाद में 5-6 साल के बाद किया, 500 करोड़ पहुँचने के बाद किया। मगर जो पहले किया, जो मैंने स्पीकर का आपको उदाहरण दिया, फुल वुड स्पीकर, ठीक है, और वुड साउंड, गुड साउंड, उस वक्त एक हथियार नहीं था। अब आप लोग बहुत लकी हो कि पिछले 7 साल में डिजिटल का हथियार अवेलेबल है। सो डिजिटल का हथियार इतना ज़बरदस्त अवेलेबल है कि अगर आप वो टाइप की फिल्म बनाओ, बड़ी फिल्म, तो 35-40 लाख फिल्म बनाने में बनता है, और केबीसी में चलाओ तो केबीसी में 10 सेकंड का 3.5 लाख चार्ज है, तो 30 सेकंड की फिल्म मतलब 10 लाख गया। वो हम बिल्कुल रेकमेंड नहीं करते, ना हम रेकमेंड करते 30-35 लाख की फिल्म बनाइए, ना हम रेकमेंड करते कि केबीसी के जैसे इतना ज़्यादा खर्चा कीजिए। हमारा ब्रांड मंत्र, जैसे मैंने कहा, कम खर्चा ज़्यादा चर्चा। तो क्या हम रेकमेंड करते हैं? अभी आपकी कम्युनिटी से पूरा एक फुल फ्लेज्ड कैंपेन चल रहा है कायम चूरन का, और हम रेकमेंड करते हैं एनिमेशन फिल्म बनाओ। द कॉस्ट इज 1/10 और 1/12, हम खुद बनाते हैं, और वो एनिमेशन फिल्म बिना खर्चे के या बहुत कम खर्चे में डिजिटली व्हाट्सएप के जरिए, ईमेल के जरिए पहुंच सकता है, और वो जब पहुंच जाता है तो ये 7 साल पहले अवेलेबल नहीं था, डिजिटल इतना स्ट्रांग नहीं था, और हम जियो को सलाम करते कि उसने इतना ज़्यादा फैला दिया है कि सबके पास स्मार्टफोन हो गए हैं। तो एक और चीज़ है, अगर टीवी वगैरह में ऐड डालो तो आप अच्छा ऐड डालते हो, और वो करना चाहिए, मगर वो आप 500 करोड़ से ज़्यादा बन गए तो करना चाहिए, मगर आप अगर छोटे दायरे पे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं तो एनिमेशन फिल्म इज एक्सट्रीमली इनएक्सपेंसिव, 1/10, 1/12 कॉस्ट पे बनता है, और 4 साल तक रहता है,
तो मतलब आपने 100 रुपया खर्चा किया तो एक्चुअली पहले साल आपका कॉस्ट खाली 25 हुआ, एमोटाइज हो जाता है। हाँ, पैसा एक ही टाइम भरना पड़ता है, मगर 4 साल इस्तेमाल कर सकते हैं। और क्योंकि डिजिटली जाता है तो KBC के जैसे वो 3.5 लाख पर 10 सेकेंड देने की ज़रूरत नहीं पड़ती। एक और फ़ायदा होता है, फ़ायदा ये होता है कि अगर आप TV करो या प्रेस करो, न्यूज़पेपर, तो ब्रॉडकास्ट करते, टेलीकास्ट करते, सबको जाता है, जो आपकी ऑडियंस नहीं है उसको भी जाता है। मगर आप जब डिजिटल करते हैं, नैरो कास्ट करते, सिर्फ उनको जाता है जिनको आप भेजना चाहते हैं, तो उसका भी वेस्टेज कम हो जाता है। तो हथियार हैं जो एक छोटा या बड़ा बिजनेसमैन यूज़ कर सकता है, और सही ढंग से करना चाहिए। मैं नहीं बोलता हूँ टीवी मत करो, मगर स्टार्टिंग में नहीं, क्योंकि वो बिजनेस वो बाहर नहीं ले सकती है। न्यूज़पेपर भी हम नहीं रेकमेंड करते, क्योंकि न्यूज़पेपर 3rd पेज टाइम्स ऑफ इंडिया लोगे तो लाखों में खर्चा होता है। मगर अगर बॉम्बे मार्केट में अगर करना है तो 4 पेपर यूज़ करने पड़ेंगे, महाराष्ट्र टाइम यूज़ करना पड़ेगा, गुजरात समाचार यूज़ करना पड़ेगा, टाइम्स ऑफ इंडिया यूज़ करना पड़ेगा, और नवभारत टाइम्स भी यूज़ करना पड़ेगा। अलग अलग भाषा के लोग हैं तो प्रॉब्लम है। हाँ, 500 करोड़ से ज़्यादा ब्रांड, बड़ा ब्रांड है तो आप कर सकते हैं, मगर बहुत से लोग हैं, बहुत सी इंडियन बिजनेसेस हैं जो 0 और 500 के बीच में अटकी हुई हैं, और वो आगे बढ़ना चाहती हैं, 500 से 1000 करोड़ जाना चाहती हैं। तो उस वक्त दिमाग से सेंसिबली काम करना बहुत ज़रूरी होता है। तो ये मैंने आईबॉल का एग्जांपल दिया, करते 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 हम लोग 500 करोड़ पहुँचे, अभी लास्ट ईयर हम लोग 1300 करोड़ पहुँचे हैं, और ग्रो हो रहा है, देयर इज़ नो प्रॉब्लम ऑन दैट काउंट। मगर जो खर्चा है ANP to S, एडवर्टाइजिंग एंड प्रमोशन टू सेल्स का खर्चा इज 2%। आई हैव नॉट अलाउड इट मोर देन दैट, क्योंकि हर एक साल आपका ANP to S गिरना चाहिए, आपका प्रॉफिट बढ़ना चाहिए, तब वैल्यू बढ़ती है। कोई भी गधा चेक साइन करके खर्चा कर सकता है, पैसा फेंकना तो बहुत आसान है, अक्कल से ही कम खर्चे में ज्यादा चर्चा हो सकता है, वो है स्ट्रेटेजी। अगर 10 स्ट्रॉन्ग बॉडी बिल्डर्स को बुला लो और एक बड़ा पत्थर है, बोलो इसको हिलाओ, धक्का मारो, वो नहीं कर सकते, सब कोशिश करते। पर एक 10 साल के बच्चे को बुलाओ, वो एक लंबा रॉड ले, पत्थर के नीचे डाले और लीवर के ऐसे ऐसे इस्तेमाल करके हिला दे तो हिल जाता है। तो स्ट्रेटेजी वो है। और बहुत दुख की बात है कि बहुत सारी बिजनेसेस जो उनके फायदे की चीज है, जो स्ट्रेटजी की फायदे की चीज है, जो कम खर्चे में ज्यादा चर्चा हो सकता है, और फिर जब आप बढ़ो तो आप खर्चा बढ़ाओ, नो प्रॉब्लम, मगर परसेंटेज टाइट रखो। आप 10,000 करोड़ की कंपनी है, फिर भी अगर 1% या 2% है तो बहुत सारा है खर्चा करने के लिए। मगर आप जब छोटी हैं तो आपको उस पर नियंत्रण रखना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि ब्रांड बिल्डिंग क्यों बनाते हैं? बिजनेस बनाने के लिए। बिजनेस क्यों बनाते हैं? कस्टमर को सेटिस्फाई करने के लिए, और फिर उसके बाद प्रॉफिट कमाने के लिए। चैरिटी करने के तो बैठे नहीं हैं। तो अगर आप सही रास्ते में जाएंगे, जिसको मैं बोलता हूँ खुशी का रास्ता, स्ट्रेटजी से, ब्रांड स्ट्रेटजी से, तो आप बहुत कामयाब होंगे, टॉप लाइन बॉटम लाइन दोनों। मगर आप गलत रास्ते में जाएंगे तो उसको मैं बोलता हूँ खुदकुशी का रास्ता। तो आपको चुनना है खुशी का रास्ता या खुदकुशी का रास्ता। अब खुदकुशी के रास्ते के लिए कंसल्टेंसी की जरूरत नहीं है, तो खुद भी कर सकते हो आप, ठीक है साहब। पर फैक्ट ऑफ द मैटर इज कि अगर आप दिमाग इस्तेमाल करो और सही ढंग से करो, तो जैसे मैंने बार बार बताया, कम खर्चे में ज़्यादा चर्चा हो सकता है, ब्रांड बिल्ड हो सकता है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। कई लोग बोलते हैं ब्रांड बिल्डिंग मेरे लिए नहीं है, मैं बड़ी कंपनी नहीं हूँ, मेरे पास बजट नहीं है। नहीं, गलत बोलते हैं। सबसे कम जो खर्चा होता है ब्रांड बिल्डिंग में, वो है पैसे का। उससे ज्यादा खर्चा जो होता है वो होता है एफर्ट का। उससे ज्यादा जो खर्चा होता है वो होता है टाइम का। और सबसे ज्यादा खर्चा जो होता है वो ध्यान, स्ट्रेटजी का। और वो उस ढंग से अगर किया जाए तो सही। अगर डॉक्टर बोलता है आपको हेल्दी बनना है, तो गलत डॉक्टर है अगर आपको बोलता है सुबह, दोपहर और शाम को 5-स्टार होटल में जाके ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर करो। वो सही डॉक्टर हो सकता है ना, खाना खाओ, पौष्टिक खाना खाओ, 1 घंटे की वॉक के लिए जाओ, साफ सुथरा पानी पियो, सांस अच्छी हवा में लो, वो सब चीज़ के लिए तो खर्चा नहीं है ना। द फैक्ट ऑफ द मैटर इज वो
संतुलित तरीके से अगर ब्रांड बिल्डिंग की जाती है तो फिर बहुत बड़ा बन जाता है। और फिर जब आप क्रॉस करें 500 करोड़ या 1000 करोड़, तो देन परसेंटेज को टाइट रखते हुए आप कुछ भी कर सकते हैं, टीवी पे जा सकते हैं, न्यूज़पेपर में जा सकते हैं, नो प्रॉब्लम, सेलिब्रिटी को ले सकते हैं। हाँ, अब वो भी एक और चीज़ है, डॉक्टर के पास जाने के बजाय आप केमिस्ट चले जाओगे तो गलत मेडिसिन मिलेगी, साउंड मास्टर के बजाय सिक्योरिटी आके साउंड हैंडल करेगा तो प्रॉब्लम होने वाला ना यार। चलो लेट्स गो टू द नेक्स्ट वन। तो नाउ लेट मी गो टू 18 ब्रांड अस्त्रस जो एक्चुअल है और जो आपको मैं पेश करना चाहता हूं। तो बहुत अच्छी मूर्ति रखी है सरस्वती जी की आपने, बहुत बढ़िया है। और बाय द वे, जब भी मैं ये सेशंस रखता हूँ और करता हूँ, सालों साल से 42 इयर्स हो गए हैं, मैं चार्ज नहीं करता हूँ, सरस्वती बांटने के लिए अब चार्ज नहीं करते, मैं कोई भी ऐसे सेशंस के लिए चार्ज नहीं करता। सो अभी मैं आपको बताता हूँ असल मॉड्यूल 18 ब्रांड अस्त्रस, अस्त्रस मतलब वेपन, और वो ध्यान से आप सुनिए, उसके बाद थोड़े और एड्स मैं पेश करूँगा और उसके बाद हम फुल फ्लेज्ड जितने भी आपके दिल में सवाल है, आपके बिजनेस के लिए आपके मन में शंका है पूछिए, एक एक करके मैं सबके जवाब दूंगा, ठीक है? बिकॉज सबसे इम्पॉर्टेंट है इंटरेक्शन, जो आपके मन में है वो पूछने का, करेक्ट? साउंड ज़रूर होता है ना आपको इम्प्रेस करने के लिए, करेक्ट ना? ब्रांड बिल्डिंग में वो भी ज़रूरी होता है। तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि जो मैंने आपको कहा है, इंग्रेडिएंट सबके पास है, सेल्स फोर्स सबके पास है, प्रोडक्ट सबके पास है, सर्विस सबके पास है, पैकेजिंग भी है, कस्टमर भी है, डीलर भी है, डिस्ट्रीब्यूटर भी है, B2B कस्टमर भी है, मगर क्या आप पूरे ढंग से सही तरीके से कर रहे हैं वो आप खुद जांचिए। अगर आप कर रहे हैं तो मैं आपको मुबारकबाद देना चाहता हूँ, करते रहिए। अगर आप नहीं कर रहे और आप में से कुछ ये अस्त्र छूट रहा है तो वो डालिए और फिर उसका अमल कीजिए। हमने जो रिसर्च करके देखा है, हमारे हिसाब से हर एक ब्रांड में 18 ब्रांड एबिलिटीज होनी चाहिए। वो एबिलिटीज को आप वेपन्स के जैसे इस्तेमाल कीजिए, मतलब वो एबिलिटीज को आप अस्त्र के जैसे इस्तेमाल कीजिए। वो क्या अस्त्र हैं वो मैं आपको एक एक करके लेके जाऊँ। अच्छा, उसको भी मैं 5 सेक्शंस में डिवाइड किया है ताकि हजम आसानी से हो जाए, ठीक है? नेक्स्ट। सो ब्रांड गुरु जगदीप कपूर 18 ब्रांड अस्त्रस फॉर, यू हैव टू स्पीक इन द माइक अदरवाइज साउंड का ही प्रॉब्लम हो रहा है। हाँ, ये प्रतीक शेट है, आप ही की कम्युनिटी के हैं, मेरा ब्रांड मैनेजर है और जिनेश चौहान है, वो भी मेरे दूसरे कलीग्स हैं। हाँ बोलो प्रतीक। सो ब्रांड गुरु जगदीप कपूर 18 brand astras for building branch to build your business at Kapol Business Council, Sunday 10 November 2019 10 a.m. to 12:30 p.m. crisp brand building जो है वो crisp जो शब्द है उस पे ध्यान दीजिए। crisp brand building CRISP है, वो 5 सेक्शन में इसलिए किया है कि आपके दिल दिमाग में जाए, तो अगर आप नोट भी नहीं करें तो आपके दिमाग में याद रहेगा, ठीक है? अब ये जो क्रिस्प ब्रांड बिल्डिंग है, मैंने बोला आपको उस दिन मैं शनमुखानंद हॉल में बात कर रहा था, कुछ 3,500 जैन कम्युनिटी के जीतो करके ऑर्गेनाइजेशन है, तो उन्होंने इनवाइट किया था। तो मेरे दूसरे क्लाइंट है मोतीलाल ओसवाल, एक्चुअली कितने क्लाइंट्स हैं वो जो फ्लायर दिया ना उसकी दूसरी साइड में अगर देखेंगे तो उधर सब क्लाइंट्स के लोगोज़ है, जो वो दिया हुआ है उसके पीछे का जो है, हाँ यस उसमें है। तो मोतीलाल ओसवाल भी, यू कैन शो इट टू देम, टर्न इट एंड, ये जो है ना मैंने दिया है, ये आप बाद में फीडबैक फॉर्म भर के 5 मिनट दे दूंगा वो दे दीजिए, मेरा कार्ड है, कार्ड रखिए, अपना कार्ड क्लिप में डाल के दे दीजिए, ठीक है? तो ये पीछे जो है ये सब ब्रांड्स हैं जो हमने बनाए, अगर आपको झांकना होगा देख लीजिए। तो उसमें से एक मोतीलाल ओसवाल भी है जो ज़ीरो से स्टार्ट किया था। तो उस दिन हम दोनों बात कर रहे थे, उनका 1 घंटे का टॉक था, मेरा 1 घंटे का टॉक था। तो फिर मैं मजाक कर रहा था मोतीलाल जी से, मेरे एक क्लाइंट है, मैंने बोला मोतीलाल जी जो है ना
वो आपसे बात करेंगे शेयर मार्केट की और मैं आपसे बात करूंगा मार्केट शेयर की, दोनों के बीच में यही फर्क है, करेक्ट? हाँ, तो यहाँ पे भी अगर देखेंगे, मैं मार्केट शेयर की बात कर रहा हूँ, मगर शेयर मार्केट भी दूसरी चीज़ होती है ना, अगर कंपनी है पब्लिक लिमिटेड है तो उसकी वैल्यू भी तो होनी चाहिए ना, शेयर की वैल्यू होनी चाहिए। तो अगर आप देखेंगे क्रिस्प CRISP, उसके लेटर्स अगर चेंज करेंगे तो स्क्रिप्ट हो जाता है। तो अगर आप क्रिस ब्रांड बिल्डिंग करें तो आपका स्क्रिप्ट भी बढ़ेगा, राइट? यूजिंग ब्रांड एबिलिटीज एज वेपन्स, ब्रांड की काबिलियत को अस्त्र के जैसे इस्तेमाल करना, ये 18 ब्रांड अस्त्र है जो मैं आपको पेश करने जा रहा हूं। नेक्स्ट, कंसिडरेशन सेट एक बहुत जरूरी चीज है। आपका कस्टमर, आपका कंज्यूमर, आपका क्लाइंट अगर आपको कंसिडर ही नहीं करेगा तो आगे बात नहीं बढ़ने वाली है, सेल नहीं होने वाली है। तो ये कंसिडरेशन सेट क्या है मैं आपको बताता हूं। कंसिडरेशन सेट है कि जैसे इंडियन क्रिकेट टीम में बहुत से लोग को बुलाया जाता है, उसमें से 16 लोग को शॉर्टलिस्ट किया जाता है, 16, और उनको साथ में लिया जाता है जहां पे भी वो टूर पे जाए। वो 16 जो है शॉर्टलिस्टेड वो कंसिडरेशन सेट में है, उनको कंसिडर किया गया है। बहुत सारी बिजनेसेस क्या गलती करती है, वो डायरेक्ट सिलेक्शन के ऊपर जाती है, मुझे सिलेक्ट कर लो, मेरे ब्रांड को सिलेक्ट कर लो, मेरे ब्रांड को चूज कर लो। नहीं नहीं, सबसे पहले मेरे ब्रांड को कंसिडर करो, शॉर्टलिस्ट करो, फिर बाद में सिलेक्ट करो। तो वो कंसिडरेशन सेट इज क्या, कंसिडर करो। फॉर एग्जांपल, आप में से पिछले एक साल में किसी ने भी घर के लिए कंज्यूमर ड्यूरेबल कुछ भी खरीदा है, टीवी, फ्रिज? हाथ ऊपर कीजिए। ठीक है, करेक्ट, नहीं खरीद तो कौन सा वाला खरीद? फ्रिज, कौन सा ब्रांड? शार्प। आपने? TCL, करेक्ट। हुंडई, ठीक है। अभी जब आपने शार्प खरीदा या TCL खरीदा या हुंडई खरीदा, आपने सिर्फ एक ही चूज किया कि दो तीन चार आपके दिमाग में थे? कंसिडर किया ना। तो याद रखो, कस्टमर, कंज्यूमर, क्लाइंट पहले कंसिडर करता है फिर चूज करता है। तो मतलब पहले शॉर्टलिस्ट में तो आओ यार, फिर सिलेक्ट होने का चांस बढ़ जाता है। अच्छा, अभी 40 ब्रांड है टीवी के, आपने सपोजिंग कंसिडर 3 किए, तो जो बाकी 37 है वो तो आउट हो गए ना। अब ये 3 के अंदर ही चूज किया जाएगा, तो सबसे पहले शॉर्टलिस्ट में आओ, कंसिडरेशन सेट में आओ, उसके बाद चूज या सिलेक्ट में आओ। गलती क्या करते हैं, डायरेक्टली मेरे को सिलेक्ट होना है, वो तो खाली मैच फिक्सिंग में हो सकता है, करेक्ट ना, वो नॉर्मल प्रोसेस में हो नहीं सकता है, करेक्ट? और मार्केटिंग में मैच फिक्सिंग तो चलती नहीं है, कंज्यूमर इज द किंग। तो ये कंसिडरेशन सेट के अंदर जाना, कौन से हथियार, कौन सी एबिलिटी जरूरी होती है वो मैं बताना चाहता हूँ। उससे पहले मैं आपको एक और चीज बताना चाहता हूँ, जो चीज आपने कंसिडर नहीं की वो तो आउट हो गई। 40 टीवी के ब्रांड है, 37 कंसिडर नहीं किए, वो तो आउट हो गए, वो तो शॉर्टलिस्ट ही नहीं हुए। 3 जो हुए, 3 का इक्वल चांस है, 1/3, 1/3, 1/3, 0.33% प्रोबेबिलिटी है उनको सिलेक्ट होने का। तो पहले कंसिडरेशन सेट में आओ, फिर सिलेक्शन या चूज किए जाओ। डायरेक्ट शॉर्टकट मारोगे ना, KG से PhD करना, तो लुढ़क जाओगे। KG के बाद फर्स्ट स्टैंडर्ड, सेकंड स्टैंडर्ड। ब्रांड बिल्डिंग इज अ प्रोसेस, और वो प्रोसेस के जरिए होता है, मैंने बोलता बहुत लंबा प्रोसेस है, मगर अगर स्टेप वाइज किया तो ठीक है। तो सबसे पहले जो CRISP का क्रिस्प है वो है कंसिडरेशन सेट। गेट योर कस्टमर, गेट योर कंज्यूमर, गेट योर क्लाइंट टू कंसिडर यू। चलो यार, ये 2-3 शॉर्टलिस्ट किए, इसमें से चुनेंगे, शॉर्टलिस्ट में घुसो। वो शॉर्टलिस्ट में, वो कंसिडरेशन सेट में घुसने के लिए कौन से हथियार या कौन सी एबिलिटीज की जरूरत है वो मैं अभी बताता हूँ। 3 एबिलिटीज की जरूरत है मेरे हिसाब से।
Next. Brand Astra One, Reliability. हर एक ability, ability word से ही end होता है. पहले है reliability. अगर आप बहुत साल से धंधे में हैं, तो customers आपको जानते हैं, reliability है, quality, service, delivery, तो जानते हैं. मगर आप पहली बार ही धंधा शुरू किया, आपके brand को नहीं जानते, तो भी reliability आ सकती है. आपकी personality के हिसाब से, आपने क्या क्या किया है, या आपके दूसरे धंधे के हिसाब से. उदाहरण देता हूं मैं. आपने सबने टाइटन का नाम सुना होगा, करेक्ट? राइट. तो यहां पे मेरे को साहब ने बताया कि आपकी कम्युनिटी से कला निकेतन भी आप ही की कम्युनिटी से है, ठीक है. पिछले हफ्ते मेरी वाइफ और हम जाके उधर कला निकेतन से ही साड़ी खरीद के आए थे. अभी कला निकेतन है, फिर वो उधर जूह पे था इधर ही नज़दीक, फिर शायद बंटवारा हो गया. अभी दो छोटे छोटे कला निकेतन हैं, राइट, दोनों का नाम कला निकेतन है, वगैरह वगैरह, ठीक है, उनका फैमिली का हो. दूसरी साड़ी की दुकान जो हैं वो है नल्ली, वेनीलाल, पानेरी, बहुत सारी हैं. मगर अगर हम नेशनल ब्रांड देखें, साड़ी तो सब लोग पहनते हैं, वो साउथ में हो या ईस्ट में हो या वेस्ट में हो, तो मार्केट तो सब जगह है, तो दुकानें कई कई क्यों हैं. तो लार्जेस्ट चेन ऑफ साड़ी स्टोर्स इज नल्ली. पर वो भी मैं स्टडी कर रहा था कि नल्ली लार्जेस्ट चेन है साड़ी स्टोर का, तो कितने स्टोर होंगे यार. तो पता किया, 31 स्टोर्स ऑल इंडिया में है, बस 31 स्टोर्स, वो भी ज्यादा करके साउथ में, दो तीन बॉम्बे में है, दो तीन दिल्ली में है, बस. तो अगर कोई धंधा करने बैठा है और हजारों लोग साड़ी बेच रहे हैं, मगर अगर नेशनल ब्रांड देखा जाए, मार्केट में गैप है. और जब मार्केट में गैप होता है तो एक अवसर है. तो आपने एक कंपनी का नाम सुना होगा, टाइटन. उन्होंने वॉच से शुरू किया. उससे पहले जब हम पढ़ते थे स्कूल में, और आप लोग बहुत सारे जानते होंगे, तो HMT हुआ करता था. जब 10th स्टैंडर्ड पास करते थे, मैट्रिक पास करते, तो पिताजी हमारे को HMT घड़ी देते थे, करेक्ट? कितने लोग को मिली है HMT घड़ी, ये देखो, अरे बाप रे, करेक्ट? और उसको हम लोग संभाल के प्यार से रखते थे कि अरे बेटा, तूने मैट्रिक पास किया है, 10th स्टैंडर्ड पास किया है, ठीक है. वो HMT गवर्नमेंट की कंपनी थी, हिंदुस्तान मशीन टूल्स बैंगलोर में थी. मगर वो कभी अपने आप को सुधारने की कोशिश नहीं की. मैकेनिकल वॉच थी, उसको हमको चाबी लगानी पड़ती थी. तो टाइटन ने लॉन्च किया डबल प्राइस पे, टाइटन क्वार्ट्स. वो 800 रुपए की थी, 1600 रुपए की मार्केट ले गई, पूरी मार्केट ले गई, क्योंकि लोगों को कम प्राइस नहीं, बेहतर प्रोडक्ट चाहिए था. आज सब लोग रोते हैं कि स्लो डाउन है, मंदी है. हर एक बिजनेस इंडिया में मैं एक आर्टिकल लिखता हूँ, हर एक बिजनेस इंडिया में 20 साल से लिख रहा हूँ. तो जब ये बहुत सुना मैंने, मंदी है, रिसेशन है वगैरह, मैं बोला इस पर लिख देता हूँ. तो आर्टिकल का नाम है व्हाट रिसेशन, शायद आप लोगों ने सर्कुलेट भी किया था. या और मैंने बोला कि द ओनली रिसेशन आई हैव एक्सपीरियंस्ड इज दैट ऑफ माय हेयर, खाली वो ही कम हुआ है, और कुछ धंधा तो बढ़ रहा है यार इंडिया में. अभी इन्होंने टाइटन लॉन्च किया, उसके बाद उनको गैप दिखा कि यार ज्वेलरी का कोई नेशनल ब्रांड नहीं. वामनरी पेटे जो हमारे क्लाइंट है वो महाराष्ट्र में है, TVZ है ज़्यादा करके मुंबई में, मगर नेशनल ब्रांड. तो उन्होंने लॉन्च किया तनिष्क. तनिष्क का मतलब, ब्रांड नामकरण का मतलब है तन के साथ इश्क करना. बहुत कम लोग जानते हैं कि उसका मतलब क्या. तनिष्क इस्तेमाल करते हैं, वो शोरूम में जाते हैं, मगर उसका ब्रांड का मतलब है तन के साथ इश्क करना. जैसे लिम्का का मतलब है लिम्बू का, करेक्ट? तो तनिष्क लॉन्च किया. तनिष्क तो 80% टाइटन की सेल है, और तनिष्क नंबर वन ब्रांड हो गया, ऑलमोस्ट 200 से ज़्यादा शोरूम्स हो गए. फिर उन्होंने आईवेयर लॉन्च किया, टाइटन आई प्लस, जो आप देखते हो बहुत सारे स्टोर्स वगैरह. अगर आप अंडरस्टैंड करो स्ट्रेटजी, वो उस चीज में जाते हैं जो लोग पहनते हैं. वी वेयर वॉचेस, वी वेयर आईवेयर, वी वेयर ज्वेलरी,
वी वेयर साड़ीज, तो अभी उन्होंने साड़ी का ब्रांड लॉन्च किया और वो ब्रांड का नाम है तनेरा, तन को सुनेरा बनाना तनेरा। और मैं प्रिडिक्ट करता हूँ 5 साल में दैट विल बी द लार्जेस्ट ब्रांडेड चेन स्टोर ऑफ साड़ीज इन द कंट्री, फार बिगर देन अली, क्योंकि गैप था मार्केट में, उन्होंने देखा, और वो भी लेडीज के लिए, राइट? ओके, नाउ यू हैव टू बी एबल टू अंडरस्टैंड, उनको कंसिडर क्यों करेंगे? रिलायबिलिटी। आपको पता है कि जब JRD टाटा चेयरमैन थे तो वो अपना कॉरपोरेट ब्रांड इस्तेमाल नहीं करते थे, किसी को पता नहीं था कि ताज टाटा का है, किसी को पता नहीं था कि टाइटन टाटा का है, नहीं पता था। जब रतन टाटा आए उन्होंने कहा कि कॉरपोरेट ब्रांड तो हमारी ताकत है, हमारे को कॉरपोरेट ब्रांड इस्तेमाल करना है, तो उन्होंने सबको बोला, हमने करीबन 9 टाटा के असाइनमेंट्स कंसल्टेंसी की हुई है 9 कंपनीज के साथ, तो मैंने हिमालयन मिनरल वाटर लॉन्च किया था, उससे पहले कार्स में थे वगैरह, तो उधर क्लियरली अगर प्रोडक्ट है तो उधर लिखना है अ टाटा प्रोडक्ट, अगर स्टोर है तो उधर लिखना है अ टाटा एंटरप्राइज, जैसे क्रोमा के यहाँ लिखा होता है, वेस्ट साइड में लिखा होता है, और अगर कोलैबोरेशन है जैसे स्टारबक्स है तो टाटा स्टारबक्स अलायंस, पर टाटा का नाम आना चाहिए लोगों के साथ। ये लोगो बहुत मस्त चीज है, ये लोगो क्या होता है पता है? लोगो लोगों के लिए होता है, ये लोगो लोगों के लिए होता है क्योंकि लोगों को पहचान आती है, अरे ये लोगो, ये ट्रस्टेड लोगो है। तो अभी जब तनेरा शुरू होगा, तनेरा को कोई जानता नहीं है, मगर उधर लिखा होगा टाटा एंटरप्राइज, टाटा की रिलायबिलिटी के कारण वो जाके ट्राई करेंगे। तो अगर आपको कंसिडर होना है तो एक एबिलिटी, एक काबिलियत रिलायबिलिटी की आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा। सेकेंड ब्रांड अस्त्र, ब्रांड अस्त्र टू अवेलेबिलिटी। मैंने जब लिखा था 42 years ago और सब लोग इस्तेमाल करते हैं, जो दिखता है वो बिकता है, मैंने एक और लिखा था जो इतना फेमस नहीं हुआ, होता है जो मिलता है वो खिलता है, अगर मिलेगा ही नहीं तो बिकेगा कैसा, अवेलेबल तो होना चाहिए ना। तो अवेलेबिलिटी एक दूसरा अस्त्र है फॉर यू टू कंसिडर। आप गए शार्प के लिए, आप गए TCL के लिए, आप गए हुंडई के लिए, अवेलेबल है तो आप उसको कंसिडर कर सकते हैं ना, अवेलेबल ही नहीं है तो कैसे कंसिडर करेंगे। बहुत अच्छा प्रोडक्ट है, बहुत अच्छा ब्रांड है, मगर मिलता ही नहीं है तो कंसिडर नहीं होगा। सो द सेकेंड अबिलिटी इज अवेलेबिलिटी। अभी कोई बोल सकता है कि अगर मेरा डॉक्टर का धंधा है मैं कैसे अवेलेबल हो सकता, मैं थोड़ी हर एक पान बीड़ी की दुकान पे अवेलेबल हो सकता हूँ, मैं थोड़ी हर एक हार्डवेयर की दुकान पे अवेलेबल हो सकता हूँ, नहीं, अवेलेबिलिटी का मतलब एक्सेसिबिलिटी भी। फ़ोन पे अवेलेबल हो सकते हैं, वेबसाइट पे अवेलेबल हो सकते हैं, व्हाट्सएप के जरिए अवेलेबल हो सकते हैं, SMS के जरिए अवेलेबल, मतलब वो कस्टमर आपको पहुँच जाना चाहिए, ही शुड बी एबल टू रीच यू, दैट इज अवेलेबिलिटी। बट इफ यू आर नॉट अवेलेबल देन, तो कल मैं गया था कुछ गिफ्ट लेनी थी किसी को देने के लिए, तो इधर सैंटाक्रूज में एक सिल्वर की दुकान है दीप सन्स, सो मैं चुप करके बैठा था, तो खरीद अच्छा क्वालिटी का माल बेचता हूँ, तो फिर उसको पूछा सब जिधर भी जाते, अच्छा बाय द वे आई हैव वर्क्ड इन ओवर 900 टाउन्स इन इंडिया, 900 टाउन में काम कर चुका हूँ, 2000 विलेज में काम कर चुका हूँ इंडिया में, 100 टाउन अब्रॉड में काम कर चुका हूँ, हर एक शनिवार को, जब भी आप संडे का प्रस्ताव रखा मैं तुरंत मान गया, अगर सैटरडे का रखते तो मेरे को थोड़ा झिझक होती, क्योंकि हर एक शनिवार को 40 दुकान मैं खुद करता हूँ, आई गो टू द मार्केट एंड डू 40 शॉप्स माई सेल्फ, अब वो लंदन में हो, लॉस एंजलिस में हो, बैंगलोर में हो, धारावी में हो, दिल्ली में हो, बिकॉज तभी फील मिलती है ना। और मेरे पास जब अलग अलग टाइप के क्लाइंट्स हैं तो पहली ज्वेलरी की दुकान हो सकती है, नेक्स्ट हार्डवेयर की हो सकती है, नेक्स्ट स्टेशनरी की हो सकती है, नेक्स्ट केक की हो सकती है, मॉन्जरीज भी मेरा क्लाइंट है, नवनीत भी मेरा क्लाइंट है, नेचुरल आइसक्रीम भी मेरा क्लाइंट है, राजधानी रेस्टोरेंट भी मेरा क्लाइंट, तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो पता चल जाती है। तो उधर जब भी मैं जा रहा था मार्केट में, कल सैटरडे था, तो दीपसन से कुछ खरीदना था वाइफ को, तो खरीदे तो मैं चुप करके बैठ गया, तो बोले क्या लेंगे, चाय कॉफ़ी, ऐसा हाँ मैं चाय लूँगा, मैडम कॉफ़ी लेंगे, स्टारबक्स में जाके मैं चाय पीता हूँ, ओके, तो उधर
मैं चाय पी रहा हूँ, मैंने बोला आपकी चाय बहुत अच्छी है। फिर मैं ऐसे ही बात कर रहा था जब इनका बिलिंग हो रहा था, बोला ये दिवाली कैसा था? बहुत खराब था, मंदी था, डाउन था। तो मैं देख रहा उनको, बोला फिर वो देखा मेरे को, बोला आपके ओपिनियन में क्या था? बोला यार वो आर्टिकल ही भेज देते इसको व्हाट्सएप में, पढ़ने दो उसको। इतना वायरल हो गया वो आर्टिकल के बाद में मेरे को ही आ गया, किसी ने भेजा मेरे को। ओके हाँ, तो मैंने बोला आपको पता है आप इधर सेंटा क्रूज में हैं, आपके इर्द गिर्द सेंटा क्रूज, खार, विलेपाल ले जू, लाखों लोग हैं जो आपका डीपसेंस का सिल्वर और सिल्वर आइटम खरीद सकते हैं, मगर आप बैठे हैं, आप बैठे हैं न्यूटन के जैसे पेड़ के नीचे बैठे हैं, एप्पल गिरेगा, तीन लॉ लिखेंगे। अरे वो टाइम गया, मार्केट्स डोंट डिक्लाइन, दे शिफ्ट। कोई मंदी नहीं है, पहले कस्टमर डायरेक्टली आता था, अभी लाना पड़ेगा, उसके लिए आपको उठना पड़ेगा। आपके एरिया में इतने लोग हैं जो खरीद सकते हैं, उनको जानकारी नहीं है, उनको पता नहीं है, उनको कुछ, वो देख रहा है मुझे, बोला मेरा प्रोडक्ट इतना बढ़िया ना, एक बार कस्टमर आता है वो बार बार रिपीट करता है। बोला अच्छी बात है, मगर आना तो चाहिए ना, उसके बाद रिपीट होएगा ना। एनीवे वो मेरा क्लाइंट नहीं है, तो ज़्यादा कंसल्टेंसी देना मेरा नुकसान है, तो मैं उतना करके बिलिंग हो गया, मैं निकल गया। अवेलेबिलिटी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, इफ़ यू आर नॉट अवेलेबल व्हाट इज़ द यूज़। आपको पता है कि धनतेरस के दिन मुंबई और गुजरात में 200 मर्सिडीज बिकी, दशहरे के दिन दिल्ली में 600 मर्सिडीज बिकी। मर्सिडीज के 94 शोरूम है इंडिया में, हम बुकिंग की कंट्री है, 47 सिटीज में वो बिक रही है, नो डिस्काउंट। हाँ थोड़ा वो डीलर दे देगा, मगर हाँ आप जाइए, मैंने लिखा है आर्टिकल में, 15-20 मिनट वेट करना पड़ेगा, कोई भी रेस्टोरेंट में जाओ अगर बुकिंग नहीं है, इधर टिकट नहीं मिलती एयर की, इधर वो 1400 फ्लाइट इंडिगो हर महीने चला रहा है, 300 और एयरप्लेन ऑर्डर किए उसने, ये साल हर एक हफ्ते एक नया एयरप्लेन आएगा उसको। मगर अगर आप कुछ करेंगे तो पाएंगे ना। तो पुराने जमाने में क्या था, आप कुछ भी नहीं करते थे ना, हाथ पे हाथ धर के बैठते थे, फिर भी भगवान आपको दे देता था। अभी भगवान बोलता है यार थोड़ा मेहनत करो ना यार, हाँ यस कुछ करो, नहीं तो न्यूटन के जैसे बैठ के सेव गिरा, तीन लॉ लिख लिया, वो नहीं होने वाला है। वो अभी आपको सेव चाहिए, खड़े रहो, हाथ बढ़ाओ, खींचो, मिलेगा, लो हैंगिंग फ्रूट भी है। बट वो जो है कि इसमें मजा आता है लोगों को, काश वो दिन आ जाते, दोज गोल्डन डेज, दोज ग्लोरियस डेज। अरे खत्म हो गया यार वो, अभी नया लोग, नया तरीका, मगर ग्रोथ तो है। मार्केट्स डोंट डिक्लाइन, दे शिफ्ट, एंड वो शिफ्ट होने के कारण आपको भी अपनी सोच शिफ्ट करनी पड़ेगी, आपको भी ब्रांड बनाना पड़ेगा, आपको भी बाहर जाना पड़ेगा। हाँ जी, हाँ पहले बहुत मुश्किल था, वो चेतक जो है बजाज चेतक, जब बच्चा पैदा होता था तो इंडिया में माँ बाप बुक करते थे स्कूटर, और 18 साल का जब होता था तो अलॉटमेंट मिलता था, टेलीफोन कितने सालों के बाद मिलता था, एक बिल्डिंग में एक ही फ्रिज होता था, तो पूरे बिल्डिंग का सबका सामान उसमें रखा जाता, फिर नहीं मिलता था, एयर कंडीशनर नहीं मिलता था, अभी बहुत सारा मिलता है। पहले आपको बैंक में जाके लोन के लिए अर्जी, और बैंक वाला आपके पास आता है, पहले गाड़ी के लिए आपको उसके पास शोरूम भेजो, बोला अभी जाके आप ले लो भाई, ट्रायल ले लो, हम घर पे छोड़ के जाएंगे, एक दिन इस्तेमाल कर लो। मार्केट है शिफ्टेड, मार्केट डिक्लाइन नहीं हुआ है, आप भी शिफ्ट करो, आप भी सोचो। 5 डे का टेस्ट मैच था तो वैसे खेलते थे, अब शिफ्ट होके 1 डे का हो गया तो सोच बदल के तरीका बदलना पड़ा, फिर T20 का हो गया तो सोच बदल के तरीका बदलना पड़ा, तो फिर T20 में T20 के जैसे खेलो, 50 ओवर में 50 ओवर के जैसे खेलो, टेस्ट मैच में टेस्ट मैच के, क्रिकेट वही है, बैल बॉट और बैट वही है, 6 बॉल ही है ओवर में,
बॉलर वो साइड से, बैट्समैन इस साइड से, वो नहीं बदला है। मगर जब वो चीज़ बदल जाती है, माय ब्रांड मंत्र है स्टॉप क्राइंग एंड स्टार्ट ट्राइंग। एक ब्रांड हमने बिल्ड किया इधर जुहू में, आपके आपके एरिया में पता नहीं कितने ब्रांड्स बिल्ड किए हमने। ओके, एक ब्रांड है, क्लाइंट आए थे, होटेलियर थे, तो उनका नामकरण भी मैंने किया, पूरा बिल्ड किया। उसका नाम है द क्लब। वो पूरा द क्लब का स्टार्टिंग से, नाम से लेके प्राइजिंग से लेके सब कुछ पहले किया हुआ है। पहले 600 मेंबर्स को भी पहले ही इंटरव्यू किया था, ठीक है, प्राइवेट क्लब है, दिनेश खन्ना इज द ओनर। फिर इधर एक स्कूल है, इज द मोस्ट एक्सपेंसिव स्कूल, 2 साल का बच्चा पेज 6.5 लाख, एकॉल मोन्डियाल, वो भी हमने बिल्ड किया, एकॉल मोन्डियाल वर्ल्ड स्कूल, राइट। वैसे बहुत सारे लाइन लगती है, 6.5 लाख, 6.9 लाख पेइंग फॉर 2-year-old प्ले स्कूल नर्सरी, 9.9 लाख फर्स्ट स्टैंडर्ड टू 10th स्टैंडर्ड, 11.9 लाख, 10.9 लाख फॉर 11th 12th। अगर ब्रांड में दम है तो आएंगे लोग, देर इज नो प्रॉब्लम ऑन दैट। सो एवरी टाइम यू हैव टू थिंक कि क्या मैं हथियार इस्तेमाल कर रहा हूँ या कर रही हूँ, क्या मैं अबिलिटी अस्त्र के जैसे इस्तेमाल कर रही हूँ। तो ये द क्लब में उस दिन मैं था, तो 5 बिजनेसमैन बैठे थे उधर बार में, तो मैं एक फ्रेंड के साथ था, तो एक दूसरे से बात कर रहे, ये दिवाली कैसे गया, कैसा था, मंदी था, डाउन। तो एक को एक जन पूछा कि भाई कैसा था, अरे बहुत डाउन था। दूसरा स्लो डाउन। तीसरा रिसेशन, चौथा मंदी, पांचवा बोला मेरा भी वाट लगा है, ठीक। फिर ये 5 होने के बाद 1 मिनट सब लोग शांति रखे, एक दूसरे को देखे, तो जो सवाल पूछ रहा था उसने बोला चलो बियर पीते, कितनी खुशी है सब लोग डाउन है। और गलती से एक जन ने बोल दिया होता ना मेरा धंधा अच्छा चल रहा है, ये लोग उसको मार डालते यार। अरे बाकी सब लोग डाउन है तो तुम्हारे को डाउन होने का क्या जरूरत है यार, तुम तो अप हो सकते हो ना। बाकी दुनिया गई तेल लगाने क्योंकि वो नहीं कर रहे हैं, आप करो और कंपटीशन भी लिए क्योंकि बाकी सब तो रो रहे हैं, आप करो। देर इज अ पॉसिबिलिटी, दीज आर द बेस्ट ऑफ टाइम्स टू बिल्ड योर ब्रांड एंड टू बिल्ड योर बिजनेस, बिकॉज अदर्स आर क्राइंग, दे आर नॉट ट्राइंग, दे आर स्लीपिंग। वो आपको 10 प्रॉब्लम गिनाएंगे, हर एक प्रॉब्लम का सोल्यूशन है। वो आपको बताएंगे कि 20 साल पहले ऐसा होता था, 10 साल पहले ऐसा होता था, 5 साल पहले ऐसा होता था, अभी देखो। अरे अगर वो बदल गया वातावरण तो तुम भी बदलो ना। बारिश आती है तो तुम बदलते नहीं हो क्या, छाता नहीं खोलते हो क्या, कि बारिश में भी ऐसे खड़े होके बोलते काश धूप आ जाती। इफ यू हैव टू अडैप्ट एंड चेंज, यू हैव टू अडैप्ट एंड चेंज। थर्ड अबिलिटी इज एक्सेप्टेबिलिटी, आपका प्रोडक्ट एक्सेप्टेबल होना चाहिए। जो चीज के लिए आपका प्रोडक्ट या सर्विस बना है वो तो एक्सेप्टेबल होना चाहिए ना। जैसे आप रेस्टोरेंट में गए, बहुत सुंदर लड़कियां आपको सर्व कर रही, सोफा बहुत कंफर्टेबल है, एसी फर्स्ट क्लास है, म्यूजिक बढ़िया चल रही है, खाना थर्ड ग्रेड है, इट इज नॉट एक्सेप्टेबल ना। आप रेस्टोरेंट में गए क्यों, आप खाना खाने गए ना। जब वो ही अनएक्सेप्टेबल है तो आपको कंसिडर क्यों किया जाएगा। तो आपको समझना है, वो एक फिल्म है छिछोरे, अभी टीवी पे भी आने वाली 22 नो, तो मैंने पहले हफ्ते में वाइफ के साथ जाके देखा, मैंने बोला ये फिल्म 100 करोड़ क्रॉस करी। वाइफ बोली कैसे आपको, मैंने बोला टाइट स्टोरी है, फर्स्ट क्लास है, बहुत लोग के साथ कनेक्ट करता है, मगर इसकी पब्लिसिटी ज़्यादा नहीं है, मगर आहिस्ते वर्ड ऑफ माउथ के जरिए ये देखो आप क्या होगा, 150 करोड़ क्रॉस कर चुकी है। योर ब्रांड हैज टू बी एक्सेप्टेबल। अगर पेन है उसके ऊपर डायमंड भी जड़े हुए बहुत अच्छा दिखता है मगर लिखता ही नहीं है तो इज नॉट एक्सेप्टेबल ना। तो जो चीज का जो ड्यूटी है वो तो करे, अगर वो नहीं होगा तो इट इज नॉट एक्सेप्टेबल। एक्सेप्टेबल नहीं है एक बार उल्लू बन के खरीद लिया आपने, बार बार तो नहीं खरीदेंगे ना। सो ये 3 अस्त्र जो है, ये मेरे पहले 3 अस्त्र है फॉर कंसिडरेशन सेट। ब्रांड अस्त्र 1 इज रिलायबिलिटी, वो अबिलिटी होनी चाहिए। ब्रांड अस्त्र 2 अवेलेबिलिटी, ब्रांड अस्त्र 3 एक्सेप्टेबिलिटी, योर प्रोडक्ट मस्ट बी एक्सेप्टेबल।
इफ इट इज़ नॉट एक्सेप्टेबल, जो काम के लिए वो प्रोडक्ट या सर्विस लिए है और वो काम नहीं हो रहा है, सो देन वाई शुड आई कंसिडर इट? यू अंडरस्टैंड? सेवाग को लिया ओपनिंग बैट्समैन बन के बैटिंग करने के लिए, बहुत साल तक किया, उसके बाद अब बोलता है मेरे को टीम में रखो क्योंकि मैं स्पिन से 3 विकेट ले सकूंगा, मगर उसका काम बैटिंग का है, ओपनिंग बैट्समैन, बॉलिंग का थोड़ी है। अश्विन को लिया स्पिन करके विकेट लेने का, वो बोलता है मैं बैटिंग करके सेंचुरी बनाएगा, मगर जिस काम के लिए जिसको लिया है वो काम करवाओ ला यार। सो दीज 3 are my first 3 brand astras. लेट मी गो टू द नेक्स्ट पार्ट, सी का आर, क्रिस्प का आर, नेक्स्ट रिलेशनशिप। मैंने आपको बोला रिलेशनशिप मतलब संबंध, संबंध नहीं तो सब बंद, मैंने कहा था। देखिए साहब, कस्टमर के साथ रिलेशनशिप बनाना बहुत बड़ी है। आपको पूछता हूँ, बोला रिलेशनशिप में मैंने एक CRM खरीद लिया है सॉफ्टवेयर, उसके जरिए हम कर रहे हैं कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट, हमने ये कर लिया है, हमने वो कर लिया है। एक उदाहरण देता हूँ, एक बार ओबरॉय होटल्स में से उनका एक कोई स्कीम है कि अगर आप कोई मेंबर बनो कोई फूड का रेस्टोरेंट में, तो 2 जन जाते तो 50% ऑफ, 3 जन जाते तो 33% ऑफ, कोई हाँ जी क्यूलिनरी, हाँ। अभी मजे की बात है कि कुछ सॉफ्टवेयर वॉफ्टवेयर लगा के बैठे हुए हैं, तो एक फ़ोन कॉल उनके डेटा सेंटर से जाता है, और सुनिए ये फोन कॉल। हेलो, गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग सर, वी हैव अ वंडरफुल स्कीम, क्यूलिनरी जो भी नाम है, एंड यू नो इफ यू कम एंड डाइन विद योर वाइफ यू गेट 50% ऑफ, यू कम 3 पीपल यू गेट 33% ऑफ, इट्स वंडरफुल, इट्स फ्रॉम ओबरॉय एट्सेट्रा। वो सामने से बोल रहा है आई एम मिस्टर ओबरॉय। बोला नो सर, यू शुड ट्राई दिस स्कीम एंड वी हैव गॉट योर नेम फ्रॉम द डेटा बेस, यू आर वन ऑफ आर एस्टीम कस्टमर्स, वी आर इन्वाइटिंग। ही सेइंग आई एम मिस्टर ओबरॉय। साला ओबरॉय, ओबरॉय का ओनर को ही फोन करके बोल रहे तू स्कीम में ज्वाइन करो। 3 बार वो बेचारे ने बोला मैं मिस्टर ओबरॉय हूं। बोला यस मिस्टर ओबरॉय, यू शुड ज्वाइन दिस स्कीम ऑफ ओबरॉय। उसने स्कीम बंद कर दी 2 साल तक। बोला आपको पता नहीं आप क्या कर रहे हो? रिलेशनशिप में किससे बात कर रहे हो, क्या बात कर रहे हो? रिलेशनशिप बन सकता है, रिलेशनशिप टूट सकता है। तो आपको समझना है कि एक बहुत बड़ा सेक्शन है, उसमें से सबसे पहले ब्रांड अस्त्र जो नंबर 4 है वो है स्टेबिलिटी। आपका रिलेशनशिप स्टेबल होना चाहिए। कभी कभी आप रेस्टोरेंट में जाते हैं, पिछले 10-15 साल से वही वेटर है, वही मैनेजर है, आपको अच्छा लगता है, वो आपको जानता है, आप उसको जानते हो। कोई होटल में जाते हैं, वो आपको जानता नहीं, आप 20 साल से जा रहे हो होटल में तो आप जानते हो, आप मेंबर हो। तो बोला ये सर लेट मी एक्सप्लेन टू यू व्हाट। बोला आई एम रेगुलर मेंबर, आई एम रेगुलर कस्टमर, आई एम न्यू, उसमें मेरी गलती है क्या? तुम्हारे को किसी को ट्रेन करना चाहिए था ना कि ये हमारे रेगुलर कस्टमर है इसकी। अब वो आई एम न्यू मतलब क्या, मैं तो पुराना हूँ ना कस्टमर। रिलेशनशिप संभालना बहुत बहुत बड़ी चीज़ है, और वो रिलेशनशिप के लिए बहुत कम खर्चा लगता है, या शायद खर्चा लगता भी। अभी आपको एक मंत्र देता हूँ, क्या आप जितने आपके कस्टमर है, डीलर है, डिस्ट्रीब्यूटर है, या अगर आपके पास डेटा कंज्यूमर का है, क्या आपका सीनियर या कोई आप जो भी एरिया में है, क्या फ़ोन उठा के उसके जन्मदिन पे और एनिवर्सरी पे विश कर सकता है सालों साल? उससे बड़ा रिलेशनशिप और नहीं हो सकता। नो खर्चा, नो खर्चा नहीं होता है। पहले तो डेटाबेस नहीं है, तो उसका इस्तेमाल नहीं होता। करोड़ों रुपए का सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया जाता है, 5 मिनट का फोन उठा के उसको बोला। अगर आपने साल में 1000 फोन नहीं किए, 3 लोग पर डे, कभी 0 हो सकता है, कभी 10 हो सकता है, हमारा एवरेज, आप रिलेशनशिप मार्केटिंग नहीं कर रहे साहब। धंधा होता है
तो संबंध नहीं बढ़ता है, मगर संबंध होता है तो धंधा बढ़ता है, ये तो आप सब लोग जानते हैं, मगर उसके लिए करते नहीं कुछ। अच्छा, और किसी से करवाना वो इम्पर्सनल हो जाता है। अरे दिन में 15 मिनट तो इन्वेस्ट कर लो, वो सामने वाला कस्टमर आपको सालों से करोड़ रुपए का धंधा दे रहा है, साल में 2 बार उसको फोन उठा के हैप्पी बर्थडे या हैप्पी एनिवर्सरी तो बोल ही सकते हैं ना यार, वो है रिलेशनशिप। मन करते नहीं, ढूंढते कितना खर्चा कर सकते हम लोग, सॉफ्टवेयर वाले के साथ नेगोशिएट करते 2 करोड़ के बजाय 1.75 करोड़ में देंगे क्या, फिर उसको बुलाते हैं, उसके इंजीनियर को बुलाते नहीं चल रहा है उधर नहीं, ये इम्पर्सनल है। इंडिया में रिलेशनशिप इज़ वेरी वेरी इम्पोर्टेंट। अगर रिलेशनशिप है तो आपको 10% ज़्यादा देगा, वो संबंध है, मगर रिलेशनशिप ही नहीं है। अरे वापस आ गया तू, पिछली बार तू 6 साल पहले आया था पैसा लेने, अभी जब भी पैसा लेने का टाइम आ जाए तू आ जाता है मेरे को मिलने। बीच में मैं जब भी छोटा था और स्कूल में था तो मदर साड़ी पहनती है, मदर प्रिंसिपल थी स्कूल की, उन्होंने नाम दिया है कॉलमोंडियर। सो वो कभी सैटरडे को साड़ी शॉपिंग के लिए जाती थी, तो हाफ डे का स्कूल था मेरा, तो मैंने बोला मैं भी आता हूँ साथ में। अब मैं क्यों आता था साथ में, क्योंकि जब साड़ी खरीदती थी तो साड़ी वाला सेल्समैन सॉफ्ट ड्रिंक देता था पीने के लिए, मेरे को क्या मतलब साड़ी से, मैं सॉफ्ट ड्रिंक के लिए साथ में जाता था। तो पहली बार गया, एक साड़ी खरीदी, उन्होंने सॉफ्ट ड्रिंक मुझे भी दी, मदर ने चाय पिया, फिर दूसरी बार गया सॉफ्ट ड्रिंक, मैं सॉफ्ट ड्रिंक पिया, मदर ने चाय पिया, तीसरी बार उसने साले ने कुछ नहीं दिया क्योंकि उस दिन मदर ने कुछ नहीं खरीदा। ये तो खराब है, ये रिलेशनशिप थोड़ी है, ये तो स्कीम हुआ ना, ये साड़ी लेगा तो तेरे को सॉफ्ट ड्रिंक देगा, नहीं तो नहीं, रिलेशनशिप स्कीम नहीं है, वो खरीदे या ना खरीदे, वो रेगुलर रिलेशनशिप स्टेबल रखो बंदे से भी और व्यवहार से भी। वो एक इन्वेस्टमेंट है जिसमें खर्चा नहीं होता है मगर टाइम एफर्ट होता है, उसको अच्छा लगता है। द नेक्स्ट ब्रांड अस्त्र इन रिलेशनशिप इज क्रेडिबिलिटी, ये सबसे इम्पॉर्टेंट है, विश्वास। आपका 2 पैसे का सेल कम हो जाए जाने दो, विश्वास मत जाने दो, विश्वास कभी मत जाने दो, क्योंकि विश्वास के कारण ही वो आपके पास आता है। आप मुझे बताइए, आप में से बहुत लोग होंगे जिन्होंने पिछले 1 साल में कोई ना कोई ब्रांड स्विच किया होगा, मतलब एक ब्रांड आप इस्तेमाल करते थे, कोई कारण आपने स्विच किया, दूसरे ब्रांड पे गए, बहुत से कारण हो सकते हैं, मगर एक कारण हो सका है आपका विश्वास टूटा, आपको वो जो सर्विस मिलती थी मिलना बंद हो गई, आपको जो क्वालिटी मिलती थी वो मिलना बंद हो गई, तो वो मत तोड़ो। अगर आप वो तोड़ोगे तो उसमें प्रॉब्लम हो सकता है, राइट? तो क्रेडिबिलिटी जो है ना, क्रेडिबिलिटी का मतलब होता है विश्वास, कंज्यूमर का, कस्टमर का विश्वास मत तोड़ना। मैं आपको उदाहरण देता हूँ, हमारे पास एक गुजराती क्लाइंट है सूरत से, शायद आपने पेपर में पढ़ा होगा उनके बारे में, अबाउट 18 साल पहले हमारे पास आए थे, ढोलक किया है, तो डायमंड में है, तो मेरे पास आए थे और बोले कि भाई हम लूज डायमंड में हैं, सूरत में हैं, और हम ब्रांड बनाना चाहते हैं, हमारे पास ब्रांड नहीं है, लूज डायमंड है। तो मैं कहा कि ठीक है, फिर उन्होंने 3 कंडीशन दिया मुझे। पहला कंडीशन कि हम सबसे सस्ता डायमंड जिसको SI बोलते हैं वो बेचेंगे, उससे अच्छा होता है VS, उससे अच्छा होता है VVS। बोला वो नहीं, सबसे सस्ता है SI बेचेंगे। क्यों? महंगा तो इंडिया में खरीदते नहीं लोग। दूसरा बॉम्बे में लॉन्च नहीं करेंगे, मुंबई में लॉन्च नहीं, क्यों? बहुत डिफिकल्ट मार्केट है, बहुत टफ मार्केट है, बट वो सबसे बड़ा मार्केट है। बोला नहीं, वो नहीं करेंगे, हम छोटे छोटे टाउन में लॉन्च करेंगे। और तीसरा जो है, हम 90 दिन से ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूटर को क्रेडिट नहीं देंगे। बोला क्यों? बोला बाकी लोग 120 दिन देते हैं, मगर मैं तो 90 दिन से ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूटर को क्रेडिट नहीं, ये 3 कंडीशन है तो मैं कंसल्टेंसी लूँगा। पता नहीं उस दिन क्या हुआ मुझे, तो मैंने बोला अभी मेरा 3 कंडीशन भी सुन के जाओ। पहला मेरा कंडीशन है
कि मैं बेस्ट क्वालिटी का ही बेचूंगा वीवीएस, और सिर्फ वीवीएस बेचूंगा। उसका ब्रांड नामकरण भी दिया मैंने, कृष्णा, कृष्णा डायमंड ज्वेलरी। कंपनी का नाम है हरे कृष्णा ग्रुप, कृष्णा डायमंड ज्वेलरी, कृष्णा। और उसका पोजिशनिंग भी दिया, जगाओ विश्वास प्यार का, पाओ विश्वास परिवार का। उस टाइम पे डायमंड खरीदना मतलब फैमिली डिसीजन, राइट। सेकेंड चीज उसमें मिक्स नहीं, वीएस एसआई, विश्वास नहीं तोड़ने का। सेकेंड चीज मैं बॉम्बे में ही स्टार्ट करूंगा लॉन्च, फिर बाद में पूरा इंडिया पूरे वर्ल्ड में जाएंगे, मैं सबसे पहले बॉम्बे, बिगेस्ट मार्केट। थर्ड चीज, ये 90 दिन का क्रेडिट क्या बोल रहे हो? बोला वो व्यवहार है, मगर 90 दिन से ज़्यादा नहीं दे पाऊँगा। ऐसे मैं तो क्रेडिट देने वाला ही नहीं हूँ, मेरा तो 100% एडवांस, मेरे पास एक भी क्लाइंट नहीं है जिसका एक पैसे का एक दिन का भी क्रेडिट देता हूँ मैं। बोला ऐसा थोड़ी हो सकता है, ऐसे मैं तो कर सकता हूँ, आपकी मर्जी है। तो बोले नहीं नहीं, इंडस्ट्री आप जानते नहीं है, इंडस्ट्री में ऐसा नहीं होता है, हमारा ऐसा बहुत बार सुन चुका हूँ, नवनीत ने भी मुझे बोला है, उसने भी बोला, उसने सब लोग ने बोला, हमारा इंडस्ट्री में नहीं होता, मैंने किया। बोला लॉजिक क्या है? ऐसा लॉजिक बहुत सिंपल है, आप मुझे बोलते हो कंज्यूमर इज गॉड, करेक्ट ना? सब लोग बोलते हैं कंज्यूमर भगवान है। अब कंज्यूमर कोई चीज़ खरीदने जाता है, सपोजिंग चेयर खरीदने गया, प्लास्टिक खरीदने गया, बेडशीट खरीदने गया, डायमंड खरीदने गया, टीवी खरीदने गया, उसको 90 दिन का क्रेडिट मिलता है? नहीं ना, कंज्यूमर इज गॉड, गॉड एडवांस दे रहा है। तो साले बाकी लोग को क्रेडिट देने की क्या जरूरत है यार? हाँ, आपका प्रोडक्ट गंदा है, आपकी क्वालिटी लूली लंगड़ी है, तो साबुन पे रेडियो फ्री देना पड़ेगा। तो फैक्ट ऑफ द मैटर इज आपको समझना है, डोंट सेल अ डील, सेल द ब्रांड, उसके गुण बेचो, उसके फायदे बेचो। सर गांधी जी ने उल्टा नहीं सिखाया ये, कंज्यूमर इज गॉड, कंज्यूमर को सर पे बिठाओ, कंज्यूमर को सर पे बिठाएंगे फिर उसके जेब से पैसा कैसे निकालेंगे? साहब आपको मैं बताता हूं, कंज्यूमर इज स्टिल गॉड एंड गॉड इज पेइंग एडवांस ना, तो डिस्ट्रीब्यूटर को और डिस्ट्रीब्यूटर को क्रेडिट देने की क्या जरूरत है? और कंज्यूमर को सिर पे बिठाना चाहिए, अच्छी क्वालिटी देके, अच्छी सर्विस देके, नए प्रोडक्ट रेंज देके, उसकी जरूरत पूरी करके, उसकी जरूरत समझ के। यस कंज्यूमर इज गॉड, सही बोला है गांधी जी, मगर गांधी जी ने ये नहीं बोला कि उसको 30% डिस्काउंट दो। गांधी जी हाँ, तो फिर ये तो नहीं है। मेरे पास एक बोरी क्लाइंट है, वो एक अलग कम्युनिटी है, तो मॉन्जिनीज पूरा हमने बिल्ड किया है। तो बोले यार नहीं, हमारे में आई सेड नथिंग डूइंग, मैं एडवांस में ही करूँगा। तो अभी ऑलमोस्ट 287 मॉन्जरीज फ्रेंचाइजीज बॉम्बे में हैं, ऑल ओवर इंडिया अब 900 हो गए। जब आए थे हमारे पास 2 थे, उनका घर में बंटवारा हो गया था, एक को वो खाट और अकबर अली वगैरह मिला, और दूसरे को 2 मॉन्जरीज के आउटलेट। और अभी करीबन 900 पहुँच गए, 1000 पहुँच जाएंगे मार्च 2020 तक। करेक्ट, ईजिप्ट भी हमने शुरू करवाया, 4 भाई है। तो उनको बोला देखो लास्ट टाइम आपका भाइयों का बंटवारा हुआ ना, तो अभी 4 बेटे तुम्हारे उधर भी हो सकता है, तो अभी एक मैं आइडिया देता हूँ, 2 भाई इधर रहे, 2 भाई इजिप्ट में जाए, सेम ब्रांड मॉन्जनीस, तो लंबा चलेगा। ओके, तो सबसे बड़ा और सबसे छोटा इंडिया में है, 2 बीच वाले उधर है कायरो में, बहुत बड़ा ब्रांड है उधर। तो उनको बोला मैंने, तो बोले यार मगर पता नहीं हम लोग, आई सेड भाई आप लोग इंटरेस्ट नहीं लेते हो, मैं समझ सकता हूँ, पर एडवांस तो ले सकते हो ना यार। तो बोले ठीक है मान करके, तो उन्होंने मान के एडवांस, तो अभी सब 100% एडवांस। उनका एक SBU जो है डिस्ट्रीब्यूटर और लॉन्ग शेल्फ लाइफ बेचने का, और दूसरा SBU 1 जो है जो दुकानें हैं फ्रेंचाइज स्टोर, पूरा हमने सेट किया। बहुत साल के बाद उनका ही होलीनेस सैयदना जो उनके हेड है, हाँ सैयदना, तो उनका कुछ हुआ होगा कोई फंक्शन, तो उन्होंने एक सवाल पूछा सबको, आप लोग में से जितना लोग धंधा कर रहे हैं, अलग अलग धंधा करते हैं, सोशियो भी मेरा एक क्लाइंट है, वो भी बोरी है सूरत का जो, तो वो बोल रहे अलग अलग धंधा करते, तो बोला आप लोग कितने लोग हैं जो एडवांस पे काम करते? तो मॉन्जिनीज का चेयरमैन जोहर भाई मेरे को बोला, मैं डर गया, मेरे को नहीं लगता था बाकी कोई करता है, मगर अभी सैयदना जी के सामने झूठ नहीं बोल सकते, तो डर डर के मैंने हाथ ऊपर किया, बोला मैम
क्यों एडवांस क्यों करते हो? बोला हमारा मार्केटिंग कंसल्टेंट ने बोला करने के लिए, इसलिए करते। तो बोला शाबाश, धंधा ऐसा ही होना चाहिए। बाकी लोग भी, अरे यार तुम लोग क्या कर रहे हो यार? अगर आप 100 सेल्स वाले रखते हो और 50% सेल्स वाले का काम वसूली है, कलेक्शन है, तो आप 100% सैलरी दे रहे हो और काम उससे 50% निकाल रहे हो, ये क्या बात हुई? अच्छा भगवान भी एडवांस देता है कंज्यूमर, तो एडवांस। तो लोग मेरे को बोले कि भैया, मेरे को बोले कपूर भाई बोलते मेरे को, बहुत सारे गुजराती क्लाइंट, तो बोले कपूर भाई एक काम करते हैं, आप हमारे को माफ़ करो, हम दूसरा कोई कंसल्टेंट ढूंढ देते हैं, क्योंकि आप बहुत इम्प्रैक्टिकल हो, आपको मालूम नहीं है कि मार्केट में क्या चलता है। तो मैंने बोला पिछले 11 साल से बहुत सारे क्लाइंट किए हैं, तब तक 200-250 क्लाइंट हो गए थे, बोला सब लोग आके मेरे को यही बोले थे, और अभी सब लोग को एडवांस मिल रहा है। मेरे को खाली आप ये बताओ, आपको अगर एडवांस पेमेंट मिलेगा डिस्ट्रीब्यूटर से आप खुश होंगे? आपको तकलीफ क्या एडवांस? नहीं, और खुशी क्या है? ओके, आप खुश होंगे कि आप नाराज होंगे? बोलो मैं तो बहुत खुश होऊंगा, मगर हो नहीं सकता। तो मैंने बोला आप एस्ट्रोलॉजर हो, आप ज्योतिषी हो, आपको ऑलरेडी मालूम है नहीं हो सकता, ट्राई करे भी ना। बोला देखो ऐसा है, हम लोग 4 भाई हैं, बाकी 3 भाई बड़े वाले जो है वो सूरत में है, हम उनको अगली मीटिंग में लेके आएंगे, फिर तय करेंगे आपसे कंसल्टेंसी लेना है कि नहीं। सर ठीक है। तो उनके सबसे बड़े भाई सावजी भाई, नेक्स्ट तुलसी भाई, फिर हिम्मत भाई, और ये जो आए थे घनश्याम भाई। तो स्कूल में झगड़ा होता ना तो बड़े भाई को बुलाते हैं, ओके, इनके तो 3 बड़े भाई को लेके आए, राइट। और सावजी भाई बहुत स्ट्रेट डायरेक्ट है, सावजी बोले क्या कपूर भाई, मेरा छोटा भाई बोलता है कि SI लॉन्च करने का, तुम बोलता VVS लॉन्च करने का, वो बोलता बॉम्बे में नहीं करने का, तुम बोलता बॉम्बे में करने का, वो बोलता 90 दिन का क्रेडिट, बोलता है एडवांस करने, क्या पूरा उल्टा बात करते तुम। बोला आपका छोटा भाई डरा हुआ है, और डरा हुआ आदमी मार्केटिंग नहीं कर सकता, वो मार्केट से पैसा उठाने से डरता है, बेस्ट चीज़ बेचने से डरता है, बॉम्बे में बेचने से डरता है, डरा हुआ मरा हुआ आदमी मार्केटिंग नहीं कर सकता। क्या हम कुछ इलीगल कर रहे हैं? हाँ, बढ़िया क्वालिटी का प्रोडक्ट दे रहे हैं, साफ सुथरा प्रोडक्ट दे रहे थे, साथ में सर्टिफिकेशन भी देंगे, सब कुछ देंगे, बेस्ट क्वालिटी बेस्ट डिजाइन देंगे, तो क्या मेरा हक नहीं बनता क्या एडवांस लेने के लिए? तो फिर वो लोग बात किया अंदर, अच्छा मेरे को गुजराती आता है, समझ आता है, मगर इतना डिटेल में नहीं आता है। हाँ, तो फिर सावजी भाई ने बाकी 4 भाइयों को, 3 भाइयों को बोला अखतरा कर लेते, मैं सोचा खतरा कर लेते। तो फिर 3 साल के बाद जब पूरा बहुत बड़ा फंक्शन हुआ, और फिर उन्होंने सावजी भाई ने 2 मिनट का स्पीच दिया और बहुत प्रशंसा की मेरी वगैरह वगैरह, उधर भी बोला खतरा कर लेते। हाँ, तो फिर हाँ तो फिर वो जब नीचे आए, बोला सावजी अभी तो बताओ ना खतरा का क्या, मतलब एक्सपेरिमेंट ट्राई, बोला कर लेते ना, अभी कर लिया। अभी आज की तारीख में, लास्ट ईयर वी टच 7,000 crores, मतलब ईयर बिफोर लास्ट, लास्ट ईयर वी टच 10,000 crores। आपने सुना होगा 600 गाड़ी दिया हमने, वो भी सोच समझ के उसको बोला। तो बोला गाड़ी क्यों देना? बोला वो मारुति ने गलती कर दिया है, उसका फ़ायदा हम उठाते। बोला क्या गलती किया? बोला ए टाइम जो है ना पैसा मत दो, जो बेस्ट सेल्स वाले हैं उनको गाड़ी दो, और वो भी गाड़ी कौन सा, मारुति सिलेरियो मैनुअल। बोला कपूर ये भी अजीब है, तू मारुति सिलेरियो मैनुअल देना है क्यों? ऐसे मैं बताता हूँ, मगर टॉप थ्री वालों को आपको मर्सिडीज GL देने का। बोला डन, खर्चा उतना ही है, वो 2% के अंदर ही आता है, उससे ज़्यादा नहीं है, मगर तरीका देने का, वो तो न्यूयॉर्क टाइम्स का फ्रंट पेज भी आया था वो न्यूज़, राइट। तो स्ट्रैटेजी के हिसाब से बोला चलो ठीक है, ये मान गया, हर साल देते हैं, आपने पढ़ा होगा पेपर, ये जब भी बोला 2-600 आई सर, मगर ऐसे नहीं, 600 गाड़ी चीफ मिनिस्टर के हाथ से और 3 मर्सिडीज प्राइम मिनिस्टर के हाथ से, तो उसकी भी छवि बढ़ जाती है ना कि वैल्यू ने किया हमने, राइट, अंडर स्किल इंडिया क्यों नहीं। फिर बोला मारुति मैनुअल क्यों सिलेरियो? ऐसे बहुत सिंपल है, मारुति ने बहुत बड़ा स्ट्रैटेजी गलती किया। बोला क्या गलती की? बहुत अच्छा प्रोडक्ट निकाला है मारुति सिलेरियो, मैनुअल और ऑटोमेटिक, ऑटोमेटिक 40,000 रुपया ज़्यादा है और सिलेरियो मैनुअल 40 रुपया कम है, 40,000 कम है। अभी मारुति की सोच के हिसाब से 90% प्रोडक्शन उन्होंने मारुति सिलेरियो मैनुअल का किया है और 10% प्रोडक्शन ऑटोमेटिक का किया है, ये सोच के कि 40,000 ज़्यादा कम लोग खरीदेंगे। अभी जब बुकिंग चालू हुआ, खरीदारी चालू हुआ,
90% लोग को ऑटोमेटिक चाहिए और 10% को मैनुअल चाहिए. मैनुअल का भरपूर इन्वेंट्री पड़ा है उसका, वो दे देगा सस्ते में अपने को, तो इसलिए ये देना चाहिए हमारे को गिफ्ट. अच्छा डील मिला, दे दिया 600, ठीक है. और वो जो और वो ऑटोमेटिक का 6 महीने का वेटिंग पीरियड है. अगर गलत स्ट्रैटेजी करोगे तो प्रॉब्लम होने वाला है ना यार. हाँ, तो फैक्ट ऑफ द मैटर इज सोच समझ के अगर किया जाए तो अभी इट इज़ गॉन टू अ बिग लेवल. और आज तक सब, आज तक पूरे इंडिया में सिर्फ कृष्णा डायमंड ज्वेलरी और उनका एक और लॉन्च किया फिर बाद में सिवा, हरे कृष्णा ग्रुप ही है जिसको 100% एडवांस पेमेंट मिलता है. उसके बिना मैं एक पीस बाहर जाने नहीं देता हूँ, एक पीस. बहुत सिंपल धंधा का असूल है साहब, आप मेरे से ज़्यादा धंधा जानते. आदमी पैसा लगाएगा तो दिल लगाएगा, दिल लगाएगा तो ज़्यादा बेचेगा, ज़्यादा बेचेगा तो ज़्यादा कमाएगा. आप किसी को क्रेडिट दो, माल पड़ा है, पैसा लेने जाओ, ले उठा के ले जा, उधार माल में कीड़े पड़ते हैं, करेक्ट ना. मगर जिंदा लाश पड़ी है लेके जाना, या SOR है, नया चालू है, सेल्स और रिटर्न, क्या बकवास. आउटराइट खरीदना चाहिए ना. जो मार्केटिंग के असल नियम और असूल है उसका अमल करने का, ये नहीं बोलने का मार्केटिंग में ये ट्रेंड है बाकी लोग ये करते हैं. अरे बाकी लोग गलत करते तो हम क्यों गलत. 2-3 महीने ज़्यादा लगेंगे सेट होने में. अभी टोटल ऑल इंडिया में 447 डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, लाखों रिटेलर्स हैं, सब डिस्ट्रीब्यूटर से 100% एडवांस मिलता है. जब शुरू किया तो थोड़ा सा था, अभी करोड़ों में आता है. और मज़े की बात है, ये बात के बारे में ना सेल्स वाला ना डिस्ट्रीब्यूटर चर्चा करता है, बात ही खत्म कर दी हमने. कोई बोले ना सब कितने दिन का क्रेडिट देते हैं, सब क्या पूछ रहे हैं आप, नहीं मतलब कितने दिन का क्रेडिट देंगे, बोला हमारा सिस्टम एडवांस का RTGS, नहीं वो तो फिर मैं नहीं करूँगा. कोई बात नहीं सर, कोई बात नहीं, किसी और को बनाएंगे. हम स्वयंवर रचाते, डिस्ट्रीब्यूटर बनाए डीलर स्वयंवर रचाते. अभी राजा जनक ने सीता जी की शादी करनी थी, मेरा एक कॉपीराइटेड मॉड्यूल है समसी का, स्वयंवर डिस्ट्रीब्यूटर अपॉइंटमेंट मॉड्यूल. राजा जनक ने सीता जी की शादी करानी है तो उसने सब दूध बेचे, 200-300 यवराज युवराज महाराज सबको बुलाए राजा को, करेक्ट. फिर उसने टर्म कंडीशन रखा, शिव धनुष, सब लाइन में खड़े थे, रावण भी खड़ा था, राम भी खड़े थे. जो सक्सेस हो गया उसकी शादी हो गई. अभी सपोज कोई आके बोले ये क्या है शिव धनुष, चल कंप्यूटर गेम खेलते हैं. टर्म कंडीशन कंपनी का फॉलो करने तेरे ऊपर है. मगर एक के पीछे 100 बार न मत जाओ, 100 के पीछे 1 बार जाओ, उसमें से कोई तो मानेगा. और एक बार ही आपका नींव सेट हो गया, जिंदगी भर नो टेंशन. आज तक 18 साल में हमने 1 पैसे का क्रेडिट दिया ही नहीं. एंड इसलिए आप सोचो कैश फ्लो, वर्किंग कैपिटल और दिल से बेचना गोज टू अ डिफरेंट लेवल ऑल टूगेदर. तो कौन बोलता है सही चीज करना आसान होता है, मुश्किल होता है, फिर भी सही चीज करना चाहिए. तीन मर्सिडीज क्यों खाली, तीन क्यों, हाँ तीन क्यों बताइए, खाली तीनों को, खाली तीन को मर्सिडीज दी, चार क्यों नहीं, पांच क्यों नहीं. टॉप 3 होते हैं, गोल्ड सिल्वर ब्रॉन्ज, सबको देंगे तो उसकी वैल्यू गिर जाएगी सर. ओलंपिक में भी 3 ही मेडल होते हैं सर, सबको दे दिया तो दिल की वैल्यू क्यों, बाकी 600 लोग को दिया ना, मिलेगा कि अगले साल मैं ले लूंगा मर्सिडीज. ओके, नेक्स्ट वन इज रिस्पॉन्सिबिलिटी. आपको जिम्मेवारी लेनी है अपने ब्रांड की. कोई भी चीज ऐसी नहीं करनी है कि योर ब्रांड विल हर्ट द कस्टमर और द कंज्यूमर मेंटली या फिजिकली. जिम्मेवारी कस्टमर के प्रति, दैट इज ऑल्सो एन एबिलिटी, तब रिलेशनशिप बनता है. सर्विसबिलिटी, देखिए साहब बहुत से लोग यहाँ पे हैं, एशियन पेंट बहुत साल तक पेंट बेचता था और नुक्कड़ से पेंटर बुलाया जाता था घर के लिए, या बगल वाला पेंट कर रहा है, अरे उसका ख़त्म हो गया तो मेरी भी कर दे तू दिवाली में, करेक्ट ना. अभी वो पेंट भी बेचता है और पेंटर भी बेचता है क्योंकि ट्रेंड है.
उसको मालूम है रोलर कैसे चला, क्या फ़ायदा हुआ पेंट का, मगर फिनिश ही नहीं आया फिनिश के लिए। तो हर एक प्रोडक्ट में सर्विस है, हर एक सर्विस में प्रोडक्ट है, आज का कस्टमर वो चाहता है। अभी आप जाइए, मैं बताता हूँ, फैब इंडिया में हम लोग जाते हैं कभी कभी, तो ये वाइफ इज बाइंग समथिंग, सीइंग वेरियस थिंग्स, मैं जाके क्या करता हूँ, मैं उधर काउंटर पे खड़ा रहता हूँ, तो उधर विजिटर बुक है कमेंट सजेशन का, तो जिधर भी इंडिया में जाता हूँ मैं वो विजिटर बुक पढ़ रहा हूँ, तो वाइफ बोलती है वो पकड़ के मारेंगे तुम्हारे को, तुम किसी और का कमेंट पढ़ रहा है, ऐसा आज तक तो किसी ने मेरे को रोका नहीं है, रोकेगा तो रुक जाऊँगा, मैं पढ़ रहा हूँ, उसमें एक कमेंट जो है रेगुलर है, प्लीज़ पैकेजिंग पैकिंग पेपर तो रखो, गिफ्ट पैकिंग पेपर रखो, किन्होंने इतना भी लिखा है हम उसके लिए पैसा भी देंगे, गिफ्ट पेपर रखो, इतने साल हो गए आज तक गिफ्ट पेपर नहीं रखा, तो मेरा कंक्लूजन क्या है, वो बुक है कोई पढ़ता नहीं है वो बुक। अच्छा वापस भगवान की बात आप बोले ना, तो कंज्यूमर इज गॉड, अभी साक्षात भगवान आके फीडबैक देके जा रहा है, तो अरे वो पढ़ने का टाइम नहीं है यार, और मार्केट रिसर्च के लिए 2 करोड़ स्पेंड करेंगे एजेंसी रख के कि चलो हम लोग पता करते, अरे यू जस्ट कीप योर आईज एंड ईयर्स ओपन, यू कैन फाइंड आउट व्हाट द कस्टमर इज डूइंग। एक बार मेरी वाइफ ने बोला इन ऑर्बिट मॉल में ना 3.5 घंटा एक फैमिली के पीछे में जाते गया, वाइफ बोली आपको बहुत मार पड़ेगी वो हस्बैंड से, हस्बैंड वाइफ और 2 बच्चे थे, बोला नहीं मेरे को देखने का ये क्या करते पूरा, ये लोग आए हैं इधर तो क्या करते, मॉल का बिहेवियर क्या है वो मेरे को समझने का, राइट। तो मैं गया सब जगह, 3.5 घंटे के बाद वो लोग गए, फिर बोले क्या कर रहे हो यार, ऐसे देखो पुराने ज़माने में ना बच्चा लोग को सैटरडे संडे को लोग जू बीच चौपाटी लेके जाते थे, उधर पानी का 1 रुपया देना पड़ता था, मेरे गो रायन जाइंट व्हील में था, फिर पानी पूरी खाते थे वगैरह, अभी मॉल ये हो गया है, वो गए कोई गधा बिस्किट दे रहा है सब फ्री, टेस्ट करो वो भी खा लिया, फिर कोई दूसरा गधा जो है उसने 4 काउंटर रखा है मेन हॉल में, आओ जिलेट ट्राई करो, ये हमारा नया ब्लेड आया है टर्बो, शेव करो, तो वो उसके बाप ने शेव नहीं किया तो 2 दिन से वो भी लाइन में खड़ा हो गया, वो भी शेव कर रहा है, फिर वो पूछ रहा है सेल्स वाला आप खरीदेंगे, ये क्या पूछ रहा है, कल भी है क्या इधर तू, इसने प्लान बना लिया, फ्री शेविंग मिल रहा है यार इधर, राइट। फिर मेरी गो राउंड और जायंट व्हील में जा नहीं रहे कोई, क्यों, क्योंकि मॉल का एस्केलेटर है, बच्चा लोग ऊपर नीचे फ्री, क्लीन टॉयलेट क्लीन वाटर, पूरा 3.5 घंटे करने के बाद 1200 रुपये का खर्चा, बिग बाज़ार से कुछ ग्रोसरी खरीदा, पानी पूरी खाया और निकला, मॉल कैसा चलेगा यार। तो उसके बाद एक आर्टिकल लिखा, मॉल इज़ नॉट फॉर ऑल, ये सालों के बाद 50% मॉल बंद हो जाएगा, 50% नहीं 52% बंद हुआ, क्योंकि मॉल के कारण नहीं चालू किया गया था, मॉल चालू किया था हम बिल्डर हैं, हमारे पास जगह है, चल मॉल लगा देते यार, और वैसे भी हमारे फैमिली में बहुत सारे मेंबर जो है इंक्लूडिंग फ्री है, चलो वो हैंडल कर लेगी, कितने बिजनेस वाले हैं जिन्होंने धंधा शुरू किया टू कीप देयर वाइफ ऑक्यूपाइड यार, आई डोंट अंडरस्टैंड यार, और फिर वो धंधा बंद भी हो गया, राइट। सो द फैक्ट ऑफ द मैटर इज कंज्यूमर इज गॉड, बट गॉड को समझना भी पड़ेगा ना, उसकी ज़रूरत पूरी भी करनी पड़ेगी ना, सो सर्विसेबिलिटी इज इम्पॉर्टेंट। वो मारुति गाइड है ना, वो जब जाते हैं बोला कोई होटल है कोई रेस्टोरेंट है, बोला नहीं है मारुति सर्विस स्टेशन है, बोला हाँ, तो सर्विसेबिलिटी इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, और अगर सर्विसेबिलिटी नहीं होगा, आज तक इतने मॉल खुले हैं मुझे बताइए, फिर भी किराने की दुकान बंद क्यों नहीं हुई, अरे एक ब्रेड चाहिए उसको फोन किया वो छोटू आके दे जाएगा, यादी चालू है ना महीने के बाद लेके जाओ, उसमें क्या है, अब पानबीड़ी की दुकान पे जाओ, पानबीड़ी की दुकान पे जाके उधर खड़े रहो, अपना चेहरा दिखाओ, हाथ ऐसा करो, वो आपका ब्रांड का पान आपका ब्रांड का सिगरेट देगा बिना पूछे। तो बहुत सारे मॉडर्न स्टोर मॉडर्न ट्रेड बंद होते देखा है, आज तक कोई पानबीड़ी की दुकान बंद होते नहीं देखा मैंने, क्योंकि का स्टॉल है, उधर से कुछ मैगजीन खरीदता था, बच्चों का चादा मामा
वो सफारी हमारा एक साइंस मैगजीन आता था राइट बचपन से 20 साल हुआ लेकिन मैं बड़ा हुआ ही नहीं कभी बाद में लेकिन मैं वो लेता ही था बहुत साल पहले मेरी 50 साल 5-6 साल पहले की 10-15 साल के बाद पहली बार चन्नी रोड बहुत टाइम के बाद जाने को हुआ ऐसे ही वो स्टॉल देखने का मन होता है बहुत बचपन से रोज जाता था मैं स्टॉल पे देख रहा था वो आदमी ने वही मैं 4 किताब जो लेता था निकाल के मेरे हाथ में दे दी क्या बात है वो पहचानता है ना यही रिलेशनशिप 15 साल के बाद गया संबंध के बाद उसने मेरे को पहचान लिया मेरा आइटम वही 5 आइटम निकाल के हाथ में दे दी ये वो दुकान क्या बंद होगी मैं मेरे आंख में आंसू आ गए कि इसकी मार्केटिंग में इसके आगे कुछ नहीं बिल्कुल बिल्कुल बहुत बढ़िया उदाहरण है रिलेशनशिप संबंध बना जाता है तो धंधा बढ़ता है लेट्स गो टू द नेक्स्ट वन आइडेंटिटी तो CRI ये छवि है आपकी ये आइडेंटिटी है इसमें ब्रांड का नाम उसका लोगो सब कुछ आता है तो पहला ब्रांड अस्त्र 8 इज डिजायरेबिलिटी आपका जो भी प्रोडक्ट है वो डिजायरेबल तो होना चाहिए उसकी पैकेजिंग उसकी वेशभूषा अच्छी तो दिखनी चाहिए कि लोग को पसंद आए अभी हमारे यहाँ जो है ना हाउसवाइफ भी बहुत उस्ताद है और स्टूडेंट्स और भी उस्ताद है कोई बुक खरीदने जाते हैं ना क्रॉसवर्ड में क्रॉसवर्ड भी मेरा एक क्लाइंट है तो पहले वो 6 बुक रखी है वही ऑथर की वो पहले बुक देख लेते हैं फिर खरीदने के टाइम वो जो बुक देखी है वो नहीं खरीदेंगे पीछे वाली फ्रेश बुक निकाल के खरीदेंगे करेक्ट ना क्योंकि उसको डिजायरेबिलिटी चाहिए अभी लेडीज जाती हैं दही खरीदने के लिए सुपर मार्केट में जाती है रखा है तो दुकानदार क्या सोचता है वो बहुत उस्ताद है जो एक्सपायर होने वाला दही है वो आगे रखता है और जो फ्रेश है वो पीछे रखता है उसकी भी उस्ताद ये लेडीज है हमारी इंडियन वो उसको साइड में रख के फ्रेश वाला पीछे से निकाल के वापस अच्छी तरह वो रख के निकल जाती है तो फैक्ट ऑफ द मैटर इज यू हैव टू बी एबल टू अंडरस्टैंड कि डिजायरेबिलिटी ज़रूरी है ये नहीं मेरा प्रोडक्ट बहुत अच्छा है मगर बाहर मेरी पैकेजिंग मेरा लोगो मेरा वो अच्छा नहीं है तो पसंद आएगा नहीं वेशभूषा होना ज़रूरी है ओके तो अभी ब्रांड शास्त्र लिखा है मैंने ब्रांड अस्त्र लिखा है मैंने ब्रांड मंत्र लिखा है मैंने किसी दिन ब्रांड वस्त्र भी लिखूँगा ठीक है ना आपका ब्रांड का वस्त्र ठीक होना चाहिए विजिबिलिटी ये जो दिखता है वो बिकता है जो मेरा ब्रांड मंत्र है अगर आप विजिबल नहीं हैं आई मीन पर्सनैलिटी ब्रांड वाइज अमिताभ बच्चन से ज़्यादा कोई विजिबल नहीं है ये उम्र में भी उसकी जो विजिबिलिटी है और मैं गिन रहा था और ओल्ड हेरोइन में से हेमा मालिनी की विजिबिलिटी आज तक भी है विजिबिलिटी का मतलब क्या है कि हम जीवित हैं हम बोल रहे हैं हम हैं तो हमारे को कोई खरीदे हमारे को हमारे बारे में पूछे तो वो होना ज़रूरी है अगर आप चुप करके बैठे अनअवेयर है लोग तो मेरा एक मंत्र है अनजान से बनो जान पहचान और फिर ज्ञान फ्रॉम अनअवेयर क्रिएट अवेयरनेस रिकग्निशन रिकॉल अगर आप बोलो ना मैं गुप्त बैठा हूँ और दुनिया मुझे ढूंढेगी 3-4 जन्म के बाद ये जन्म में तो नहीं ढूंढने वाली आप तो कभी कभी बोला जाता है ना वाई यू आर ब्लोइंग योर ओन ट्रम्पेट अपना ही बारे में आप बोलता हो बोला इफ आई डोंट ब्लो माई ओन ट्रम्पेट हू इज गोइंग टू ब्लो माई ट्रम्पेट अपने ब्रांड के बारे में अपने को ही बताना पड़ेगा ना तो विजिबिलिटी इज इम्पोर्टेंट वो अगर नहीं है और आप सोचते हो फॉल्स मॉडेस्टी के चुप बैठो तो फिर कंज्यूमर भी चुप बैठेगा यू वुड नॉट बी इंटरेस्टेड रिस्पेक्टेबिलिटी आइडेंटिटी में रिस्पेक्ट ब्रांड्स जो खरीदे जाते हैं बार बार वो रिस्पेक्टेबल ब्रांड्स है चीप थ्रिल थर्ड ग्रेड वल्गर ब्रांड्स नहीं खरीदे जाते फैमिली ब्रांड्स खरीदती है फैमिली मूवीज भी ज़्यादा सक्सेसफुल होती है अगर आपको शादी करनी है अभिषेक बच्चन ऐश्वर्य को घर पे लेके गया ना राखी सावंत को थोड़ी लेके गया तो अगर आपका ब्रांड फ्लर्ट करना चाहता है तो वो तो किसी के साथ भी कर सकता है मगर ब्रांड के साथ अगर मैरिज करनी है तो ब्रांड आपका रिस्पेक्टेबल होना चाहिए तो वो घर पे लेके जाएंगे आप तो कभी कभी टेम्पटेशन आता है कि चलो हम कैसे भी करके नोटिसेबिलिटी बढ़ाए नहीं वो लंबा नहीं चलता है इंडियंस लाइक टू टेक फैमिली ब्रांड्स एंड ब्रांड्स मस्ट बी रिस्पेक्टेबल और वो रिस्पेक्टेबिलिटी
helps your identity to become strong. पांच टाइप के ब्रांड्स होते हैं. एक होता है कॉर्पोरेट ब्रांड जैसे टाटा गोडरेज. एक होता है प्रोडक्ट ब्रांड. एक होता है सर्विस ब्रांड स्टैंडर्ड चार्टर्ड सिटी बैंक HDFC. एक होता है स्टोर ब्रांड वेस्ट साइड क्रोमा तनिष्क. और एक होता है पर्सनैलिटी ब्रांड. पर्सनैलिटी ब्रांड मतलब अमिताभ सचिन ये सब. ये जो भी मैं बोल रहा हूँ ना सब दिस ऑल कॉपी राइटेड एंड बस उसको रिस्पेक्ट करना इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट. हाँ ये मेरा है और मैं दो चीज़ बताता हूँ. ये रजिस्टर्ड है मेरे नाम पे तो उसकी इज्जत करना आप यूज़ करो मगर क्रेडिट दीजिए. और दूसरी चीज़ जो है जो मेरा ओपिनियन है ये मेरा ओपिनियन है. यू कैन यूज़ इट एट योर रिस्क. ठीक है ना. अगर आपको अच्छा लगे यूज़ कीजिए. ज़्यादा लोग को फ़ायदा हुआ है. बट दीज टू थिंग्स आई वॉन्ट टू टेल यू. लेट्स गो टू द नेक्स्ट वन. सर्च. आपको सर्च करना पड़ेगा हर वक्त. क्या गैप है मार्केट में. अगर मार्केट में गैप है तो बहुत बड़ा ब्रांड बन सकता है. और अगर गैप नहीं है तो गैप पैदा कर सकते हो आप. उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है. मगर पहले ज़रूरत समझो. कस्टमर की ज़रूरत समझो. कस्टमर अपनी ज़रूरत से खरीदता है आपकी सूरत से नहीं खरीदता है. तो अंडरस्टैंड द नीड ऑफ द कस्टमर एंड दैट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. आई हैव अ रिक्वेस्ट. Can I have a bottle of water? Sure. तो बेसिकली हमारे को देखना है अडेप्टेबिलिटी. जब ये कोरियन कंपनीज आई कार की कंपनीज देवू CLO वगैरह वगैरह वो CLO वगैरह फेल हो गई. क्यों. दिख रहा है कि 50% लोग मारुति छोटी गाड़ी खरीद रहे फिर भी बड़ी गाड़ी लेके आ गए. दिख रहा है कि इंडिया में पहला फ्रिज जो है वो 165 लीटर का खरीदते फिर भी 365 लीटर का बड़ा फ्रिज लेके आ गए. तो आपको इंडिया और इंडिया के वातावरण और उसके कस्टमर बिहेवियर के हिसाब से अडेप्ट करना पड़ेगा. उस दिन मैं एक डिनर पे था तो थैंक यू सो मच. गॉड ब्लेस. थैंक यू. मैं इधर रख सकता हूँ. तो आपको समझना है कि अगर आप अडेप्ट करोगे तो उस दिन डिनर पे था सम लेडी वॉज देयर तो बोला यार बहुत सारे ब्रांड सक्सेस होते हैं बहुत सारे नहीं होते. क्या कारण हो सकते हैं. ऐसे एक कारण है अडेप्टेबिलिटी. आपको अडेप्ट करना है. आपको अडेप्ट करना है. लोग सोते कैसे हैं बैठते कैसे हैं चलते कैसे पहनते कैसे खाते कैसे वो आपको अडेप्ट करना पड़ेगा. बहुत साल पहले मैंने एक लिखा था आर्टिकल बिजनेस इंडिया में होम डिलीवरी इज़ माय बर्थ राइट. ये स्विगी और जोमेटो से पहले भी हमारे को होम डिलीवरी की इच्छा होती थी. ज्वेलरी के साथ में एक फाइल भी रखते थे जिसमें 5-10 रेस्टोरेंट के मेनूज संभाल के रखते थे और संडे को जब नया आता था पुराना फेंक के नया अपडेट करते थे. और फिर आज क्या खाएंगे चलो क्या मंगाते चाइनीज अच्छा क्या मंगाते इधर से और फिर होम डिलीवरी होता था. आप याद रखिए हम लोग कौन हैं. हम जो इंडियन है ना हमारी जो पूरी पीढ़ी है वो राजा महाराजा की पीढ़ी है रानी महारानी की पीढ़ी है. हमारे को बैठ के लोग सर्व करे वो हमारे खून में है राइट. हम भिखारी के जैसे लाइन में खड़े होके कुछ नहीं करने वाले सेल्फ सर्विस वो नहीं करता. अब मैकडोनल्ड में भी जाओ 6 कॉलेज से दोस्त लोग जाएंगे ना एंट्री मारा तो पहले बोले सीट पकड़ सीट पकड़. 4 जन बैठेंगे फिर 2 जन ऑर्डर करने जाएंगे. तो हमें होम डिलीवरी बहुत पसंद. तो मैकडोनल्ड जो पूरे दुनिया में किधर होम डिलीवरी नहीं देता है इंडिया में देता है. अच्छा वो भी क्या घाटकोपर में एक मैकडोनल्ड खुला तो एक गुजराती फैमिली ने उसको फोन करके बोला आए लिखो 3 फ्रेंच फ्राइज 2 वेज बर्गर. तो उधर से वो लेडी बोलती है सर वी डू नॉट गिव होम डिलीवरी. तो फिर वो सामने से बोलता फिर रेस्टोरेंट क्यों खुला है. होम डिलीवरी मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है. तो ऐसा 10,000 लोग ने उसको फोन किया
तो फिर मैकडोनल्ड का भी दिमाग खुल गया यार। अभी मैकडोनल्ड का भी आदमी स्कूटर पे जाके होम डिलीवरी दे, जो दुनिया में किधर और नहीं करता है, राइट? सो यू हैव टू अडेप्ट, एंड इफ यू अडेप्ट टू दैट मार्केट इट मैन मेक अ डिफरेंस। रिमेंबर वो राजा रानी का मैंने बोला ना, राइट? वी इंडियंस आर वर्ल्ड क्लास कंज्यूमर्स, वी वॉन्ट वर्ल्ड क्लास प्रोडक्ट, वी वॉन्ट वर्ल्ड क्लास सर्विस। एक और ब्रांड मंत्र है, इफ यू वॉन्ट योर ब्रांड टू स्टैंड अप मेक द कंज्यूमर सिट डाउन। हमारे को बैठने की बहुत इच्छा होती है, मॉल में हस्बैंड वाइफ जा रहे हैं, हस्बैंड जल्दी थक जाता है, वाइफ थकती ही नहीं है यार, घूम रहे, अगर जगह नहीं है बैठने की तो बोलेगा वाइफ को चलो चलो चलते चलो चलो, मगर बैठने की जगह है वो बोलेगा तुम करो शॉपिंग, मैं बैठा हुआ हूँ, राइट? सो इफ यू वॉन्ट योर ब्रांड टू स्टैंड अप मेक द कंज्यूमर सिट डाउन, क्योंकि हमारी फितरत में, वो हमारे कैरेक्टर में, सो अडेप्टेबिलिटी इज वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट ब्रांड अस्त्रा 12 प्रॉफिटेबिलिटी। चलो एक साल दो साल जेस्टेशन पीरियड है, समझ सकता हूँ। अभी जिंदगी भर आप प्रॉफिट नहीं कमाओ ये कौन से धंधे का नियम है? चलो एक साल जेस्टेशन पीरियड है, नेक्स्ट ईयर ब्रेक इवन है, उसके बाद प्रॉफिट तो किसी ना किसी से आना चाहिए ना। अगर वो एबिलिटी नहीं है तो आपका ब्रांड मार्केटिंग फेलियर है। नहीं नहीं, हम लोग अभी भी 15 साल से लॉस में हैं, हमारा वैल्यूएशन बढ़ रहा है, क्या बकवास है? टॉप लाइन और बॉटम लाइन दोनों बढ़नी चाहिए, और फिर उसके बाद वैल्यूएशन भी बढ़े, सोने पे सुहागा। सो प्रॉफिटेबिलिटी इज एन इम्पॉर्टेंट एबिलिटी। यू कैनॉट गो एंड स्टार्ट डूइंग बिजनेस इन मार्केटिंग विदाउट सूनर और लेटर अर्निंग प्रॉफिट। तो पहले कॉन्ट्रीब्यूशन होता है जब वेरिएबल कॉस्ट कवर हो गया, फिर ब्रेक इवन होता है जब फिक्स्ड एंड वेरिएबल दोनों कवर हो गया, फिर प्रॉफिट होता है। वो उधर तो जाना ही है ना। मार्केटिंग इज एन अर्निंग कॉन्सेप्ट, ब्रांड मार्केटिंग इज अर्निंग कॉन्सेप्ट, इट इज नॉट स्पेंडिंग कॉन्सेप्ट। कई लोग को समझ नहीं आती, थोड़ा सा खर्चा करो बहुत सारा कमाई करो, इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ओके नेक्स्ट ब्रांड अस्त्रा 13 अकाउंटेबिलिटी। अकाउंटेबिलिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी मतलब कस्टमर के प्रति हमारी जिम्मेवारी, उसको हर्ट नहीं होना चाहिए फिजिकली या मेंटली। अकाउंटेबिलिटी मतलब हमारी जिम्मेवारी हमारी तरफ। मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ, मैं जब जमनालाल बजाज मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट में सिखाने जाता हूँ, फर्स्ट ईयर MBA स्टूडेंट्स 33 ईयर्स से सिखा रहा हूँ, तो 8 बजे मेरा लेक्चर होता है, 8 से 9:30 और 9:30 से 11 सेकेंड ईयर MBA स्टूडेंट्स को 33 ईयर्स से सिखा रहा हूँ। तो पवाई में मैं रहता हूँ, तो वहाँ से जाते हैं वर्ली सी फेस से, लिंक रोड से फिर वर्ली सी फेस से जाते हैं। तो वर्ली सी फेस में एक सिग्नल है, तो कभी एक ड्राइवर जाता है कभी दूसरा ड्राइवर जाता है। एक ड्राइवर जो है जब भी रेड लाइट होता है, कोई नहीं भी होता है, वो रुक जाता है, वो अकाउंटेबल है। जब कोई नहीं भी देख रहा है फिर भी मैं सही चीज करूंगा। और दूसरा ड्राइवर जो है वो देखता है पुलिस वाला है क्या, हाँ नहीं है, वो तोड़ के चला जाता है, वो अकाउंटेबल नहीं है। नॉन अकाउंटेबल ब्रांड्स डोंट सक्सीड। ब्रांड का कैरेक्टर होना चाहिए, उसकी पर्सनैलिटी होनी चाहिए। आपको सही करना है, उसके लिए लॉ है कि नहीं है, कोई देख रहा है कि नहीं देख रहा है, क्योंकि अल्टीमेटली आप कंज्यूमर की जरूरत पूरी कर रही हो, उसको सेटिस्फाई कर रहे हो, दैट इज अकाउंटेबिलिटी। बाय द वे दूसरा ड्राइवर हमारे साथ काम नहीं करता है। अनप्रडिक्टेबिलिटी, ये अस्त्र नहीं है, ये भ्रम अस्त्र है, और ये सिर्फ एक बार यूज हो सकता है। अनप्रडिक्टेबिलिटी, जब धोनी युवराज से पहले वर्ल्ड कप 2011 में बैटिंग करने गया, दैट वॉज अनप्रडिक्टेबिलिटी, किसी ने सोचा नहीं था। युवराज को 50-50-50 हर एक मैच में कर रहा था वो वर्ल्ड कप में। नेक्स्ट बंदा जो जाने वाला था वो युवराज था, मगर धोनी गया। क्यों? धोनी का कैलकुलेशन था, मुरली बॉलिंग कर रहा है श्रीलंका से, युवराज जाएगा मुरली को देख के घबरा जाएगा, सब कुछ दिल दिमाग से होता है, वो आउट हो जाएगा। मैं जाऊंगा तो मुरली मेरे को देख के घबरा जाएगा, क्यों? क्योंकि चेन्नई सुपर किंग्स में मुरली को तो मैं रोज सामना करता हूं नेट प्रैक्टिस पे, वो तो मेरी टीम में है, ठीक है, और वही हुआ। वो अनप्रडिक्टेबल है, हर वक्त नहीं हो सकता। तो
जैसे उदाहरण के तौर पे किसी ने विंटर में आइसक्रीम लॉन्च कर ली, दैट इज अनप्रेडिक्टेबल, यू कैन बी डूइंग इट एवरी नाउ एंड देन. तो बहुत सी चीज़ें जो हैं वो भी एक ब्रह्मास्त्र है, मगर एक बार यूज, आपके फायदे, आपके ब्रांड के फायदे. और मोस्ट इंपॉर्टेंट, रिमेंबर, इफ द कंज्यूमर बेनिफिट्स द मार्केटियर प्रॉफिट्स. अगर कंज्यूमर का बेनिफिट नहीं होता है तो मार्केटियर कैन नॉट प्रॉफिट, उसका हक नहीं है प्रॉफिट कमाने का. लास्ट सेक्शन, परसीव वैल्यू. परसीव वैल्यू मतलब वैल्यू है प्राइस प्लस क्वालिटी. परसीव मतलब इमेज, उसकी ब्रांड की वैल्यू, उसकी ब्रांड की इमेज. अभी इतना खास क्या है कि लुई वुइटन का बैग 1,40,000 से शुरू होता है? एक तो इमेज है और भी खास है, उसकी जिप 5,000 बार टेस्ट करके फिर ही दी जाती है. अगर आप फेक खरीदेंगे तो थोड़ी देर के बाद उसका हैंडल का कलर चेंज होता है. बहुत सारी चीज़ें, ओके, 99% वर्ल्ड में फेक लुई वुइटन बिकता है, खाली 1% जो है वो जेन्युइन बिकता है, मगर फिर भी जेन्युइन वाले जेन्युइन खरीदते हैं. द इम्पॉर्टेंट थिंग इज दिस, दैट आपको समझना है कि परसीव वैल्यू का मतलब क्वालिटी वर्सेस प्राइस इज वैल्यू. परसेप्शन, जो दिल दिमाग की चीज़ है, दैट इज परसीव्ड वैल्यू. रेगुलरली प्लीज अपनी परसीव वैल्यू ब्रांड की बढ़ाते जाओ सच्ची तरीके से, तो आपको और भी प्राइस, बेटर प्राइस मिलेगा, और वो ब्रांड बिल्डिंग का मोस्ट इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजिक पार्ट है. अगर आप कमोडिटी के जैसे हैं और आप कंपेरेबल है कोई और भी प्रोडक्ट के जैसे और कोई ब्रांड के जैसे, तो आप लेबल है या रिकग्नाइज लेबल है, आप ब्रांड नहीं है और ब्रांड की पर्सनैलिटी नहीं है. When you cannot be easily substitutable, then you are a brand. फिर उसका जो प्राइस रियलाइजेशन मिलता है वो सामने से खुशी खुशी से देते हैं कंज्यूमर. फर्स्ट थिंग इज अफोर्डेबिलिटी. अफोर्डेबिलिटी इज नॉट vis-a-vis योर कॉस्ट, 20% मार्जिन लगा दिया. अफोर्डेबिलिटी इज नॉट vis-a-vis योर कॉम्पिटिशन, उसे 10% कम में बेच दिया. अफोर्डेबिलिटी इज vis-a-vis परसीव्ड वैल्यू. अगर परसीव वैल्यू एक लेवल पे है फिर आपका प्राइस भी हो सकता है, क्योंकि एक्चुअली जो कंज्यूमर खरीदता है ना प्राइस खरीदता है ना परसीव वैल्यू खरीदता है, वो दोनों के बीच में जो डिफरेंस है कंज्यूमर सरप्लस वो खरीदता है. जब HMT की वॉच 800 रुपये की थी उसकी परसीव वैल्यू 900 रुपये थी, तो कंज्यूमर सरप्लस 100 रुपया था. टाइटन की वॉच 1600 रुपये की थी मगर उसकी परसीव वैल्यू 2500 थी, तो कंज्यूमर सरप्लस जो खाली दल दिमाग में है वो 900 था. तो कंज्यूमर सरप्लस की तरफ जाता है, प्राइस या परसीव वैल्यू की तरफ नहीं जाता है. तो वो बोलता है इट इज़ वर्थ इट, ये मैंने खर्चा किया, इट इज़ वर्थ इट. इफ इट इज़ वर्थ इट, इट विल सेल. इफ इट इज़ नॉट वर्थ इट, तो गटर का पानी फ्री में भी दे दो, कौन पीने वाला. मगर जब मैंने हिमालयन लॉन्च किया और टाटा मेरे पास आए उनका 7वां असाइनमेंट करने के लिए, तो बोले आप डायरेक्टर थे पार्ले के, आपने बिस्लरी किया, आपने बेली किया, हम हमारे लिए मिनरल वाटर ब्रांड लॉन्च कीजिए. अभी हम लोग ने एक ब्रांड अक्वायर किया है, उसका नाम है हिमालयन मिनरल वाटर. तो ऐसे क्या फ़र्क है, बिस्लरी है, बेली है, एक्वाफिना, किनले, उसके साथ. बोला फ़र्क ये है कि हम नेचुरल मिनरल वाटर है, हिमालय से आते हैं. से ठीक है, वो समझ आ गया मैं, क्योंकि बाकी तो बोरवेल से आता है, उसको डिस्टिल करके रिवर्स ऑस्मोसिस करके, तो 12 रुपये की बॉटल आती है बिस्लरी बेली, वो भी क्लीन वाटर है. मिनरल वाटर नहीं है वो, बॉटल ड्रिंकिंग पैकेज वाटर है. ये असल मिनरल वाटर है जो हिमालय से मिनरल के साथ आ रहा है. तो फिर मैंने बोला तो इसका प्राइस क्या रखेंगे, बिस्लरी बेली एक्वाफिना किनले का 12 रुपये, तो आप प्राइस क्या रखेंगे? बोला 12 रुपये. तो बोला यार अजीब, 3 वाइस प्रेसिडेंट आए थे टाटा से मेरी ऑफिस, सब मीटिंग ऑफिस में होती है. बोला फिर तो मेरे को झूठ बोल रहे हो तुम लोग, ये है ही नहीं नेचुरल मिनरल वाटर. हाँ, तुम्हें बोला ये नहीं, और प्लस उसका इंग्रेडिएंट, उसका फ़ायदा जो है मिनरल, एक्चुअल जो नेचुरल मिनरल वाटर है. अभी कोई बोले एवियन, आप एवियन आपको 5 रुपये में मिल रहा है तो आप बोलोगे नकली है यार. हाँ, तो सो उसको बोला कि मेरे को नहीं लगता है नेचुरल मिनरल वाटर, तुम लोग मेरे को झूठ बोल रहे हो. बोला हम टाटा से, हम झूठ नहीं बोलते. फिर मैंने बोला तुम लोग बेवकूफ हो. बोला क्या मतलब? हाँ, बोला क्या मतलब? बोला क्या मतलब? मतलब वो मेरे को मालूम है, तुम खुद ही बोल रहे हो बोरवेल है, मिनरल वाटर है, नेचुरल नहीं है, खाली बॉटल पैकेजिंग वाटर है. आप मिनरल वाटर, नेचुरल मिनरल वाटर है,
और प्राइस सेम रख रहे हो। अभी कोई कंज्यूमर लैब लेके घूम रहा है क्या चेक करने के लिए TDS कितना है, टोटल डिजॉल्व सॉलिड? वो तो देखेगा परसीव वैल्यू क्या है ना। ठीक है मिस्टर कपूर, आप बताइए क्या प्राइस होना चाहिए। अरे बिस्लरी वैली का अगर 12 रुपये तो आपका 25 रुपये होना चाहिए डबल। बोला पागल हो क्या, कंज्यूमर को बोलोगे 25 रुपये का एक लीटर का मिनरल वाटर बाकी 12 रुपये का, तो कंज्यूमर बोलेगा पागल है क्या? बोला हाँ कंज्यूमर बोलेगा पागल है क्या, पर आपका हक बनता है उसको जवाब भी देने का ना। उसको बोलो नहीं पागल नहीं है, नेचुरल है, ठीक है ना। आज 45-50 रुपीज़ में हिमालयन बिकता है और 20 रुपये में बिस्लरी वैली बिकता है, दैट इज़ परसीव्ड वैल्यू। झूठ नहीं बोलने का बट सच इंटरेस्टिंग तरीके से बोलने का और पूरा सच उसको समझा के बोलने का, तब आपकी परसीव वैल्यू बढ़ जाती है ना। उसमें आपको कॉस्ट बढ़ाने की जरूरत नहीं है, उसको समझाने बताने की जरूरत है, दैट इज़ व्हाट ब्रांड बिल्डिंग एंड मार्केटिंग इज ऑल अबाउट। तो अफोर्डेबिलिटी इज वर्सेस परसीव वैल्यू, नॉट वर्सेस कॉम्पिटिशन ऑफ कॉस्ट। नेक्स्ट वन ब्रांड अस्त्रा 16 ड्यूरेबिलिटी, लंबा चलना चाहिए आपका प्रोडक्ट, रिश्ता लंबा चलना चाहिए, प्रोडक्ट लंबा चलना चाहिए, इट्स इंपॉर्टेंट एंड दैट इज पार्ट ऑफ क्वालिटी। ब्रांड अस्त्रा 17 केपेबिलिटी, आपकी केपेबिलिटी बढ़ाते जाओ। हमारा एक ब्रांड है अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर का ब्रांड हमने बिल्ड किया है, हमारे क्लाइंट है, उसका इन्वेस्टर बैंगलोर से है गोयंका, भरत गोयंका, उसका ब्रांड का नाम आप जानते हैं टैली। कितने ब्रांड आए बट टैली के सामने कोई खड़ा नहीं रोक पाया। टैली की क्लासेस भी है, हर एक चार्टर्ड अकाउंटेंट को टैली के बारे में मालूम है, आपकी ऑफिस में भी टैली ही चल रहा होगा वगैरह वगैरह वगैरह। मगर उसकी कैपेबिलिटी बढ़ाना ज़रूरी था, 4.5 वर्जन, 5.4 वर्जन, 6.3 वर्जन, 7.2 GST आया तो उसका वर्जन। तो यू मस्ट कॉन्स्टेंटली बी एबल टू बिल्ड अप द कैपेबिलिटी ऑफ योर प्रोडक्ट और सर्विस एंड योर ब्रांड, क्योंकि कस्टमर की ज़रूरतें बदल रही हैं। क्या उसके साथ आप भी बदल रहे हो? अभी ज़िंदगी भर आप बोलोगे कि सोप के साथ ही हाथ धोना है, मगर कस्टमर को ईजी चाहिए डिस्पेंसर से लिक्विड से हाथ धोना है, तो आपको बदलना पड़ेगा ना। सो यू हैव टू बी इन अ पोजिशन टू इंक्रीज द केपेबिलिटी। फाइनली यूजबिलिटी, यूजबिलिटी मतलब आपका जो यूज़र है, आपका कंज्यूमर है, उसको सेगमेंट करना ज़रूरी है। अगर मैं आपको पूछूं कि अमेरिका में टोटली कितना परसेंटेज लोग जो अडल्ट मेल है 18 साल से ज़्यादा बियर पीते हैं, तो ज़्यादा करके आंसर आएगा 80% 90%, नहीं आंसर इज 37%। बोलो क्या बात करो इतना बियर बिकता है? बोला सुनो एक यूज़र जो है यूजबिलिटी का, वो लाइट यूज़र है, महीने में एक बार पाइंट बियर का पीता है। दूसरा यूज़र जो है वो मीडियम यूज़र है, हफ्ते में एक बार पाइंट पीता है। फिर हैवी यूज़र है, रोज एक पाइंट, और सुपर हैवी यूज़र है जो 24 बॉटल रोज पीता है, वो रिग में काम करता है, तो उसमें यूजबिलिटी अलग है ना। तो अगर आप मार्केटिंग लाइट यूज़र को हैवी यूज़र के जैसे करेंगे, मार्केटिंग ब्रांड बिल्डिंग फेल हो जाएगी ना। सो यूजबिलिटी इज़ अनदर एबिलिटी। सो ऑल दीज 18 एबिलिटीज शुड बी यूज्ड एज वेपन्स, एज ब्रांड अस्त्रस, टू बी एबल टू इम्प्लीमेंट एंड बिल्ड योर ब्रांड। एंड आई होप आई हैव नॉट रिपीटेड माई प्रीवियस नेक्स्ट। So Chris brand building is leading to a strong, healthy, fighting fit brand. If you follow this, and you can do it immediately. Next, this is the entire chart, which is there, the way I'd explained to you. Right. Yeah. Samsika, we build winning brands. Thank you. I'll show you two more ads, then I will need a chair. I'll sit down and answer your question. ठीक है, क्या है हमारे पास एक क्लाइंट है शूज़ बनाते हैं, हमारे साथ बहुत साल पहले आए कि हमारा हलरा नहीं है वगैरह वगैरह। तो ब्रांड का नाम पब्लिक लिमिटेड कंपनी है, बेसिकली रिलैक्सो फुटवेयर, तो जैसे बाटा है वैसे रिलैक्सो फुटवेयर एंड इट्स ग्रोइंग वेरी वेल। तो पहले वो लोग का घिच पिच था, सब कुछ एक ही डिस्ट्रीब्यूटर बेचता था, फ्लाइट एक ब्रांड है, स्पार्क्स एक ब्रांड है, और क्या बोलते हैं उसको हवाई, रिलैक्सो हवाई एक ब्रांड। तो हमने अलग अलग किया, ब्रांड को फोकस किया, डिस्ट्रीब्यूशन भी अलग अलग किया, हर एक ब्रांड का डिस्ट्रीब्यूशन अलग। जैसे किस्ना का मैंने बोला ना, किस्ना का डिस्ट्रीब्यूटर VVS वाला अलग है और सिवा का डिस्ट्रीब्यूटर अलग है, नो मिक्स। बेचते दोनों डायमंड ही है, पर ध्यान देना पड़ेगा ना, उसका फंड खत्म हो जाएगा, उसका ध्यान खत्म हो जाएगा। तो इधर भी किया, तो फिर हमने बोला हवाई चप्पल तो सब लोग पहनते हैं, मास प्रोडक्ट है तो मास आदमी को लेना चाहिए, तो मास आदमी के लिए। तो उसके पास गए, हम बोले देखो भाई ऐसा है, स्टोरी ऐसा है कि तुम बैठा है बीच पे, और बीच पे बैठा है
और कोई लड़की डूब रही है तो तुम उठो और ये रिलैक्सो हवाई चप्पल डालो और पानी के ऊपर चल के उसको बचा लो। फिर दूसरा एक लड़की सातवें माले पे फायर में अटक गई, तुम हवाई चप्पल डालो स्पाइडरमैन के जैसे वॉल के ऊपर चढ़ो और लड़की को बचा लो। और तीसरा जो है एक माउंटेन से गिर रही है एक लड़की, तुम हवाई चप्पल डालो रिलैक्सो हवाई स्की के जैसे स्लाइड करके जाओ और लड़की को बोलो वो दो पट्टी का चप्पल है ना, एक पट्टी को पकड़ो और बोलो पकड़े रहो और उसको खींच के लेके आओ तो ये पता चलेगा कि मजबूत है पट्टी निकलता नहीं। तो बोला यार ये ऐसा सब कहने के लिए मेरे को, बोला नहीं नहीं आप फिर उसके बाद बोलो ये थोड़ा ज़्यादा हो गया मगर रिलैक्सो हवाई चप्पल है मजबूत, मैं खुद पहनता हूँ। तो ये करके हमने स्ट्रैटेजी बनाई, वो ब्रांड को पता नहीं कहाँ ले गई। इट्स ओवर 2,300 crore, शुड बी टचिंग 5,000 crore इन द नेक्स्ट फ्यू ईयर्स, एब्सोल्युटली अ डिफरेंट पोजिशनिंग, अ डिफरेंट थिंग ऑल टुगेदर। सो आई विल शो यू वन मोर एड एंड देन आई विल एक्सप्लेन, आई विल आंसर योर क्वेश्चंस। द फर्स्ट सॉन्ग, फर्स्ट वन, ओके स्टॉप दे। अभी ये लास्ट में माँ कसम स्क्रिप्ट का पार्ट नहीं था, मगर वो भी स्क्रिप्ट राइटर का बेटा है तो बोल दिया माँ कसम। हमारा क्लाइंट जो दिल्ली का क्लाइंट है, वो सोचा माँ कसम मतलब गाली है, तो मेरे को रात को फ़ोन किया, अरे पिक्चर में सलमान खान गाली देता है, ऐसे गाली नहीं दे रहा आपके ब्रांड के बारे में वो बोल रहा है माँ कसम, वो वैसे भी उसका दो दो माँ है करेक्ट ना, तो उसका बेसिकली आपका रीइन्फोर्स कर रहा है वो आपको। एनी वे वो माना सब माने, ब्रांड इज एट अ डिफरेंट लेवल ऑल टुगेदर। तो आई वुड जस्ट लाइक टू गो बैक टू द FAQ। सो नाउ आई एम गोइंग बैक टू द फाइनल पार्ट ऑफ इट, कि ये मैंने आपको तरीका बताया, आपको एग्जाम्पल्स दिए, अभी आपकी बारी है, आपको जो क्वेश्चन पूछना है जितने क्वेश्चन पूछने हैं बिना झिझक के पूछ लो, यू कैन पुट इट ऑफ, यू विल गो टू द स्लाइड ऑफ एनी FAQs। हाँ सर मैं बीच में आ जाता हूँ। हाँ सर, हाँ जी, हाँ जी, करेगा वेरी गुड क्वेश्चन, मैं आपको आंसर देता हूँ, बस एक माइक मेरे को भी दे, ये नहीं है मेरा तो है, मेरा सॉरी, थैंक यू सर, वेरी गुड क्वेश्चन पारेख साहब, मैं आंसर करता हूँ फिर आपके पास आता हूँ, ठीक है। पारेख साहब पूछ रहे हैं कि क्रोमा इतना फेमस ब्रांड है, ओके, नीलकमल के पारेख साहब पूछ रहे हैं कि क्रोमा इतना फेमस ब्रांड है, अरे यार तू किधर चला गया था यार, तेरे को बहुत मिस किया हम लोग। अभी क्रोमा जो है, साहब का क्वेश्चन बहुत वैलिड है कि क्रोमा जो है इतना फेमस ब्रांड है, इतना है, इतने सालों से अभी भी लॉस कर रहा है, इतनी ज़्यादा दुकानें खुल गई वगैरह वगैरह, उनका क्वेश्चन है, उसका आंसर मैं एक उदाहरण से देता हूँ। उसका एक दुश्मन है, वो है डिस्काउंट। किस गधे ने उसको बोला है डिस्काउंट देने के लिए, मैं आपको उदाहरण देता हूँ स्पेसिफिक। बोस का नाम सुना आपने, बोस का साउंड सिस्टम सुना आपने, आप बोस के शोरूम में जाओ और आप बोस के शोरूम में जाओ पारिक साहब, और बोस के शोरूम में आप साउंड सिस्टम खरीदो, राइट, और उसको बोलो
कि साहब मेरे को डिस्काउंट दीजिए, वो आपको मना कर देगा, बोला हम बॉस है, हम डिस्काउंट नहीं देते, हम क्वालिटी देते, हम सर्विस देते हम। अच्छा वही बॉस का सिस्टम आप क्रोमा में खरीद ले जाओ, वो साले डिस्काउंट देता है। आप सोचो लॉस नहीं करेगा तो क्या करेगा वो? आप सोचो, वो स्ट्रैटेजी गलत है। और वो स्ट्रैटेजी क्यों आ रही है? इनसिक्योरिटी, उसको अंदर आत्मविश्वास नहीं है। वही प्रोडक्ट, अच्छा वही मॉल में फर्स्ट फ्लोर में बोस का शोरूम है आरसीटी मॉल, ग्राउंड फ्लोर में क्रोमा का शोरूम है। बोस के शोरूम में जा बोला नो डिस्काउंट, क्रोमा में शोरूम में जाना बोलो 15% डिस्काउंट ले लो, तो लॉस नहीं करेगा तो क्या करेगा? उसका स्ट्रैटेजी उसको बदलने का है, मगर उसको डर है, अरे मैं नहीं देगा तो कोई और दे देगा, कस्टमर किसी और के पास चले जाएगा। मगर उसको इतनी तो अक्कल होनी चाहिए कि मैं टाटा हूँ, मेरे ऊपर लोग विश्वास करते हैं, मैं अच्छा सर्विस दे सकता हूँ, और वैसे भी वही ब्रांड जो फर्स्ट फ्लोर पे बिक रहा है विदाउट डिस्काउंट, मैं क्यों नहीं दे रहा हूँ? तो ये कारण है। तो अगर आप मुझे बोले मेरा ब्रांड मंत्र क्या है ना पारेख साहब, काउंट ऑन अस डोंट डिस्काउंट ऑन अस, काउंट ऑन अस डोंट डिस्काउंट ऑन अस, मेरे पे भरोसा रखो तो डिस्काउंट मत मांगो, वो नहीं देता हूँ मैं। क्योंकि क्या है मैं आपको बताता हूँ, वो भट्टाचार्य ना बाईपास करता है, वो बहुत अच्छा वो एग्जाम्पल देता है। उसके बाद लोग बाईपास करने जाते हैं ना, चार पाँच एक दिन में करता हो, तो किसी ने उसको जाके डिस्काउंट पूछा, बोला हाँ कितना चाहिए आपको? बोला 30% मिल जाएगा तो अच्छा, बोला हाँ 30% ले लो नो प्रॉब्लम एट ऑल। फिर उसने खाली एक चीज़ बोल दिया कि जब भी मैं डिस्काउंट देता हूँ ऑपरेशन करते समय मेरा हाथ हिलता है। बोला नहीं डिस्काउंट मत देना, मेरा ऑपरेशन कर। डिस्काउंट लेना कस्टमर का हक है, न देना आपका हक है, वो आपको। सो दैट इज द रीजन व्हाई इट इज, जिस दिन वो बंद करेगा ना इट विल बी द मोस्ट प्रॉफिटेबल। आई होप आई हैव आंसर्ड योर क्वेश्चन सर। यस सर, आप इंट्रोड्यूस कराइए ना अपने आप। बाइक दीजिए ना सर। हाँ नहीं, मगर वो माइक तो चल रहा होगा ना सर, ये गले में माइक खाया हुआ है, आपको क्या तकलीफ है, आवाज सुनाई देता है। आपने गुरुजी मेरी बोलती बंद कर दी, अभी मैं क्या बोलूं? बोलो सर। अनिल मेहता, वी आर टू इंजीनियरिंग गुड्स, ओके, वी हैव टू वर्टिकल्स, वन वी आर इनटू रिक्रिएशन प्रोडक्ट लाइक स्लाइड्स एंड स्विंग्स फॉर द चिल्ड्रन एंड अनदर इज इंडस्ट्रियल कन्वेयर्स, सो बोथ आर बेसिकली कैपिटल गुड्स, बी टू सी भी होता है बराबर है, लेकिन क्या होता है कि इट इज नॉट अ नीड बेस्ड प्रोडक्ट। बच्चा बड़ा नहीं होगा अगर मेरे लसर पट्टी पे नहीं खेलेगा, ऐसा नहीं। और कन्वेयर्स में हमारे लगे भी काम होता है, मेरा कन्वेयर है तो काम नहीं होगा, ऐसा भी नहीं। हाउ डू आई क्रिएट ब्रांड एंड हाउ डू आई मार्केट माय प्रोडक्ट सो दैट वी कैन स्केल अप? ऐसा है सर, पहले एक मिनट सर, फर्स्ट व्हेन आई ऑर्डर तो कॉन्ग्रेचुलेट यू सर, टू आवर्स, थैंक यू सर, टू आवर्स पिन ड्रॉप साइलेंस, फर्स्ट टाइम वी हैव एक्सपीरियंस, थैंक यू सर, थैंक यू, थैंक यू जी। नाउ कमिंग टू योर क्वेश्चन, देखिए साहब ऐसा है, और आपने बहुत अच्छी तरह बताया कि माई ब्रांड हैज़ नो नीड, करेक्ट ना, प्रोडक्ट प्रोडक्ट सॉरी प्रोडक्ट हैज़ नो नीड, क्योंकि अगर उसके बिना भी उसका काम चल सकता है, करेक्ट, वेरी वेल पुट। पानी की ज़रूरत क्या थी, मिनरल वाटर की क्या ज़रूरत है? मिनरल वाटर लॉन्च होने से पहले, बिस्लरी बेली एक्वाफिना से पहले लोग पानी पीते थे हज़ारों साल तक, कभी कुछ होता नहीं था, राइट? तो मार्केटिंग में, ब्रांड मार्केटिंग में दो चीज़ होती है, एक ज़रूरत है, देर इज़ अ नीड, यू केटर टू इट, एक ज़रूरत नहीं है, देर इज़ नो नीड, यू क्रिएट इट। अगर बॉल बैट पे आ रहा है, ज़रूरत है तो आप मारो, मगर अगर बॉल बैट पे नहीं आ रहा है तो आप बैट बॉल के पास लेके जाओ ना, अप डाउन द पिच, so you create the need, so in your case you need to create the need, and when you create the need you will get value, you will get price realization, you will get customers. If you are able to understand that your business requires both catering to the need and creating to the need, aapko pesh karna hai jo zarurat hai aur aapko paida karna hai jo zarurat nahi hai, tab jaake not only brand but aapki category banegi. That is my answer to you. And you can scale up tremendously.
अकॉर्डिंग टू मी आई सी ए नीड. आप मेरे को बताइए साहब, आपका वो जो प्रोडक्ट है कन्वेयर का जो है, राइट, आपके हिसाब से, आपकी सोच में से क्या दो फायदे है उसको? इफिशिएंसी बढ़ जाती है, प्रोडक्टिविटी बढ़ जाती है. आई डोंट सेल एज व्हाट ही सेड मैन पावर और रिडक्शन, दो इट डज बिकॉज़ इट क्रिएट अनएम्प्लॉयमेंट, सो आई डोंट प्रमोट दैट. ठीक है, ठीक है. सो इट इज एफिशिएंसी इंप्रूवमेंट, वी सेव पावर, वी वर्क विदाउट पावर. वेरी गुड, वेरी गुड. सो दो बहुत महत्वपूर्ण, दो बहुत सॉलिड फायदे हैं इसका. तो आपने किया विचार और मैंने किया प्रचार, तो सक्सेस हो जाएगा. But the fact is, you will have to educate the customer, you will have to tell them, and it's painstaking. वो क्या होता है ना, बच्चा पैदा होने के भी 9 महीना लगता है, पर थोड़े लोग को ब्रांड 15 दिन में बनाने के, वो नहीं होता है यार. फिर वो बोलता है पुट मोर मनी, बोला नहीं होता है, 9 महीना लगेगा. बोला पुट मोर मैन ऑन द जॉब, फिर भी नहीं होता है. करेक्ट ना? वो जो नेचुरल चीज है वो नेचुरल. सो यहाँ पे पेशेंटली वी विल हैव टू एडुकेट कस्टमर्स, एंड दीज आर वेरी सॉलिड बेनिफिट्स. No power usage, improvement of efficiency, but it will take time to. I had to take time. Sab, jab hi hum log mineral water launch kiya na, and I'm just giving one example. Aise bahut sare categories jo humne create kiya hai. Aap manoge nahi, hamare ko gali kya milta tha? Customer se, distributor se, retailer se. Yeah, pani ka paisa kon dega? Chal. Main abhi aapko batata hu. Main dhoond raha hu koi client. Ye mere idea ka. पानी का पैसा देते हैं लोग, मिनरल वाटर, नेचुरल मिनरल वाटर 20 रुपया, 40, 55. मैं बोलता हूँ ब्रांडेड पैकेज एयर लॉन्च कर सकते हैं. हो गया सर, 100 रुपया, 250 रुपया, और अरविंद केजरीवाल के दिल्ली में बहुत बिकेगा. करेक्ट ना? तो क्या है, पर्स में लेके जा रहा है औरत, वो आई बाहर से धूप से, वॉश किया फेस, फिर 200 ग्राम का निकाला उसने पैक, वो भी नीलगिरी का, माथेरान का, स्विस आल्प्स का, अलग अलग वेराइटी का. ब्रांडेड पैकेज्ड एयर अलास्का का आया और चाइना में बिक गया. नहीं वो तो, मगर मैं क्या बोल रहा हूँ, वहाँ पे अपने को नीड क्रिएट करना पड़ेगा. वो कॉन्सेप्ट नया है, तो ये भी आपका कॉन्सेप्ट. सेकंड क्वेश्चन आपका था, अनदर क्वेश्चन वाज व्हेन यू सेड यू टू क्रिएट द नीड दैट वी अंडरस्टैंड, नाउ क्वेश्चन हाउ. उसके लिए कंसल्टेंसी लेना पड़ेगा. लो आई एम जोकिंग, आई एम जोकिंग. यू फॉलो दीस, आई एम जोकिंग, यू फॉलो दीस सिस्टम्स, इट्स डन. It depends on category by category, customer segment by segment, but the fact of the matter is it can be done. It's not that it cannot be done. There are ways of doing it. देखिए साहब, अगर आप मुझे बोलते ना कि मेरा product का कोई फायदा नहीं है, तो then आपने दो फायदे बताए. One is efficiency and one is no use of power. That's very powerful. That's very, very powerful. And that needs to be created, educated, and there's a whole process. There's a whole process. Part of it is this process. But all the best. Thank you for your question. Haan, sir. My, oh, my, oh, nahi hai kya mic? Otherwise, sunai nahi dega. Cordless mic? Nahi, normal mic de do na. Oh, nahi chal raha hai kya? Normal mic? Aapka, aap use kar rahe the na? Sir, ye book, sari book store mein available, sari book available hogi ke do chari mil. क्या बुक्स जितनी आपकी प्रिंट है सब एडिशन सारे के सारे मिलेंगे? हाँ हाँ, सब मिलेगी. नहीं तो मैं पब्लिशर के नाम दे दूंगा, अमेज़न पे तो मिलती है. हाँ दीजिए. हाँ हाँ, लंबा चाहता है तो साहब को दीजिए. जिनेश, थैंक यू. जिनेश, यू विल हैव टू हेल्प आउट. यहाँ पे थोड़ा आगे भी बात कर पाएंगे, तो थोड़ा सा एक क्वेश्चन के साथ कंटिन्यू करने के लिए. हेलो, या सो आपको सब लोग जानते हैं? थोड़ा कुछ. हाँ, नॉट सब लोग, काफी गेस्ट आए. इंट्रोड्यूस करा. ओके, सी आई एम भावेश गांधी, माय कंपनीज नेम इज एनीथिंग इन एनएक्टिव.com, एंड वी आर इन द बिजनेस ऑफ सीसीटीवी एंड सिक्योरिटी सॉल्यूशंस एंड स्पेशलिटी सीसीटीवी कैमरास नाउअडेज. एंड बिकॉज माय क्वेश्चन इज ऑल्सो बेस्ड ऑन दिस स्पेशलिटी सीसीटीवी कैमरास, बिकॉज आई थिंक 10 years back when we started full fledgedly in CCTV, तभी क्या प्रॉब्लम था कि तभी CCTV कुछ नया था. मींस वो, have you heard of Zycom? Yeah, I launched Zycom. Oh, great. So I understand your category. Yeah. तो तभी ऐसा था कि वो एक्सेसरी था, अभी नेसेसरी हो गया. तो वो टाइम में हम लोग को ईजी था थोड़ा बेचना, क्योंकि वो लोगों के पास काफ़ी कम था.
अभी ऐसा हो गया है कि सीसीटीवी सब लोग करते हैं या सबके पास ऑलरेडी लगे हैं, तो मैं बीएनए मेंबर हूँ, रेफरल मेंबर से भी अभी कम, एकदम कम रेफरल्स आना शुरू हो गए क्योंकि अभी सब जगह पे लगे हुए हैं अभी ऐसी। और उसमें भी हमारी कंपटीशन होती है अनऑर्गेनाइज सेक्टर के साथ, यानी वो लोकल इलेक्ट्रिशियन भी आजकल सीसीटीवी लगा देता है। तो मैंने सोचा कि अभी इसमें से हम लोग कैसे बाहर निकले, देन वी केम आउट विद द प्रोडक्ट। जैसे आपने मुझे बताया कि नीड कैसे जनरेट कर सकते हैं, क्योंकि अभी समझो आपके ऑफिस में भी 5-7 कैमरा लगे हैं बट आप कभी अपने मोबाइल पे देखोगे नहीं, क्योंकि अभी वो 5-7 कैमरा कौन निकाल खोल के देखेगा। तो हम लोग एक सिंगल कैमरा लेके आए जिससे पूरी एक ऑफिस एक ही कैमरा में दिखे और इलेक्ट्रिसिटी भी कंज्यूम कम हो गए और वो एक पूरा एरिया एक ही कैमरा में कवर हो जाए। तो ये हम लोगों को आगे बहुत आगे तक इसको लेके जाना है। फॉर्चुनेटली ये प्रोडक्ट अभी सबके पास नहीं है, तो हमारे पास अभी लेके जाना है। तो हम लोग इसको पूरे मुंबई, आउट ऑफ मुंबई, और कैसे उसको ज़्यादा कम खर्चे में कैसे ज़्यादा लोग। सी बेसिकली यू हैव टू बी एबल टू डू इट फेज वाइज करना। देखिए सब, इंडिया में जरा 8,100 टाउन्स, जरा 6.5 लाख विलेजेस, मेट्रोज ही जो है ना, इट्स नॉट बॉम्बे, दिल्ली, कोलकाता, मद्रास, देर आर 54 मेट्रोज। सो यू हैव टू फेज इट आउट, मतलब एक पूरा रोल आउट प्लान होता है। तो S&D मतलब सेल्स एंड डिस्ट्रीब्यूशन का, एक होता है A&P विच एडवर्टाइजिंग एंड प्रमोशन, एंड दैट कैन बी डन कॉस्ट इफेक्टिवली और वर्चुअली इन मेनी केसेस जीरो कॉस्ट में, देयर इज नो प्रॉब्लम। एंड द अदर पार्ट इज ब्रांड एंड मार्केटिंग, उसकी स्ट्रैटेजी जो है। सो इट्स गुड इफ़ यू हैव अ यूनिक प्रोडक्ट और बिफोर अदर पीपल कम आउट विद इट यू शुड डू, प्लीज रजिस्टर इट, इफ यू नीड हेल्प आई कैन हेल्प यू, विच इज इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट, आपका नया आइडिया आया वगैरह वगैरह। बट वॉट इज मोस्ट इम्पॉर्टेंट इज दैट आपने इतने ज़्यादा कैमराज के बजाय एक ही कैमरा में उसका यूटिलिटी दे दिया, तो कस्टमर को फ़ायदा होगा, करेक्ट, राइट ना। आई विल गिव यू माय ओन एग्जांपल। तो हमारे घर पे पूरा जायकॉम लगा है, हमारे ऑफिस में पूरा जायकॉम, लोग हमारा क्लाइंट था, हमने सबसे पहला कस्टमर मैं उसी का बना के, मतलब तो उसके वी पेड फॉर इट। तो बेसिकली वो जब भी बना तो हमारे बगल में चांदीवली स्टूडियो है, उधर 50 साल से जो देवानंद, राज कपूर, शमी कपूर जो पेड़ के इर्द गिर्द डांस करते हैं ना, गाना गाते हैं, आप लोग देखते हो पुराना हिंदी फिल्म में, वो मेरे ऑफिस के विंडो से दिखता है, पूरा बड़ा चांदीवली नेचुरल स्टूडियो है, राइट। तो उधर आजकल भी शूटिंग चलती है, तारक मेहता की शूटिंग चलती है वगैरह वगैरह। तो वहाँ पे कुछ शहीद भगत सिंह का ये सनी देओल उसके भाई ने कुछ बड़ा सेट लगाया था, सब शूटिंग वूटिंग होने के बाद लास्ट दिन 4 मंजिले का सेट वुड का आग लग गया। हम लोग बगल में, तो हीट के कारण पूरा हमारा वायर वगैरह वगैरह, तो उधर ये बचाया हमारे को, बिकॉज इफ इट इट्स देयर ऑन आर मोबाइल, द सिस्टम इज कन्फिगर्ड ऑन द मोबाइल। सो पता चला वी रश्ड फ्रॉम होम, ड्रोव, रीच्ड इन 5 मिनट्स, शिफ्टेड टू द अदर ऑफिस एंड बच गए ऑलमोस्ट, राइट। देर इज अ नीड, एंड इफ यू आर सेइंग एक ही कैमरा से ये हो सकता है, तो ये पहले समझाना पड़ेगा, बताना पड़ेगा, दिखाना पड़ेगा, एंड देन यू रोल इट आउट। बट यू शुड ट्राई टू डू इट क्विकली फॉर द सिंपल रीजन, कोई और कॉपी नहीं करना चाहिए। And you must protect your intellectual property. It's a good thing. Congratulations if you have got a new innovative product. And thank you very much. And I think, and should I reach directly to the consumer or it should be as... No, you should use... In India, see, directly to the consumer is something which is not practical also and not desirable also. I'll tell you why. Because, see, in Bombay city alone, there are 60,000 housing cooperative societies plus other offices. You can't go to, you will have to use a channel. You will have to use a dealer or distributor channel and a retailer channel and go. You can always use online also. You can use, but it is a multi-channel thing. Ab ye online offline ka jhagda chalta hai na. To mera kya kehna hai, maine register karaya. Offline khali karoge to nahi chalega. To online bhi hona padega. Dmart bhi abhi online deta hai. Acha, khali online karoge to nahi chalega. Wo lenskart.com ke bhi 400 store ho gaye, right? So it is not offline and online. They are only channels. You have to do what I have recommended and registered, in-line marketing, in-line with the customer's expectation. So let him buy from wherever he wants. Let her buy from wherever they want. Usko browse karna hai online aur niche jaake kharidna hai. Niche browse karna hai aur online kharidna hai. Customer ko decide karne do na. To hum log ne kya galti kiya hai ki online offline ko do alag business bana diya. Nahi, wo khali do channel of distribution hai. Aur us dhang se agar karoge, so you should use the omnichannel, and it's a good product. It can be, and there is a need. There is a deep need which is there. We have had situations in our office where other offices or the security guy has come and said, "Madam, uska udhar chori ho gaya hai. To kya hum log aake aapka camera dekh sakte last 3 ghante ka?"
तो और पकड़ा भी है वो लोग ने चोर. वी हैव फाइव कैमरास राइट फ्रॉम द एंट्री टू व्हाटएवर एंड घर पे भी सब कुछ है. इट इज़ अ नीड, इट इज़ अ नीड. बस में भी है, सब जगह है, स्टोर्स में भी है, शॉप्स में भी है. सो इफ़ यू हैव एन इनोवेटिव प्रोडक्ट इट कैन बी रोल्ड आउट. यू कैन डू अ गो टू मार्केट स्ट्रेटजी एंड इट कीप रोल्ड आउट. देयर इज नो प्रॉब्लम एट ऑल. बट कंग्रेचुलेशंस फॉर अ गुड प्रोडक्ट. थैंक यू वेरी मच. एंड Eyeball, I'm 30 years old in this business, in IT business, and Eyeball, he was talking about Sandeep Paramsupuriya. Parsarampuriya. Parsarampuriya, and Rakesh Bhai is a good friend. So right. You are a very good friend. I've seen the journey and really congratulate to them. Thank also you. Because you are the part of them. Thank you, Ji. Thank you. Yes, sir. Jinesh, leke jao. Zycom, aapne kab shuru kara tha usse consultancy? Zycom launch hi humne kiya. Zycom, jab you... See, the person who is from Zycom is basically a person who wasn't first time startup entrepreneur, right? So, unka naam hai Pramod Rao. So, wo unke bhai sahab jo hai, unko ye idea aaya ki hum log kare. So, udhar se phir, right from the strategy, the brand namkaran, the positioning, the distribution, the rollout, ye sab jo hai, from start. In many of these cases, zero se start. 25 saal ho gaye. Haan. Many, many years ago. Do you have the corporate film with you here? No. You must always carry that with you. So I could have given a clip, shown him the clip of... from the initiation, from start. Haan ji? Uske liye feedback deta hoon aapko. Haan, boli sir. Nahin, abhi usne apna business bech diya hai aur franchise kar diya hai. Bahut shuruaat ka batata hoon. Ek vibration hone se koi security camera mein awaaz aati hai. तो अगर कोई दरवाजे में आपका डोर पे कोई चोरी करने आएगा तो उसको तोड़ना पड़ेगा, कुछ करेगा, वो जो हिलेगा ना तो सायरन बज जाएगी. उसको मैग्नेटिक लॉक इंट्रूजन सिस्टम. इंट्रूजन करवाया था 95-96 में मैंने करवाया था. अब वो इंट्रूजन नीचे का लॉक पे हिलने से वो कंस्ट्रक्शन की वजह से फैक्ट्री में लेआउट ऊपर किया वो तो बिगड़ गया. सर सुनिएगा, अचानक उसका आदमी, हमने तो बोला नहीं, टूट गया अपने से, अपनी गलती थी, हमारे आदमी की गलती थी, उसका कोई दोस्त नहीं था. उसका आदमी चेकअप में आया, सर्विस में, हमने बोला भाई साहब ये तो कंस्ट्रक्शन वाले ने, हमारे से आपकी गलती कोई नहीं, हमारा आदमी तोड़ दिया. तो सर हमारा प्रोडक्ट नहीं चलता है ना, हम नया अपने खर्चे से डाल देते हैं, आपको वापस चालू करा के देते हैं. तो उनकी जो थियरी थी स्टार्टअप में कंज्यूमर बंद नहीं होना चाहिए, चालू होना चाहिए. आज भी आपने नाम लिया तो मैं उसका नाम दिमाग में रिस्पेक्ट से ले रहा हूँ. गुड पीपल. अच्छा उदाहरण आपने दिया, वेरी गुड, थैंक यू. बेसिकली क्या होता है कि ये सब कुछ सोच के ऊपर होता है. आपकी सोच कैसे है, और आपकी सोच बढ़िया है ब्रांड बढ़िया बनेगा, बिजनेस बढ़िया. आपकी सोच घटिया है तो फिर सब कुछ घटिया. और एक और चीज़ है, फोकस ऑन द कस्टमर नॉट ऑन द कॉम्पिटिटर. बहुत से लोग ये मेरी थियोरी नहीं मानते, मगर मैं आप दो मिनट बता देता हूँ. फोकस ऑन द कस्टमर नॉट ऑन द कॉम्पिटिटर. कॉम्पिटिटर आपसे पैसा लेके जाता है, कस्टमर आपको पैसा दे के जाता है. ध्यान कस्टमर पे देना चाहिए ना, कॉम्पिटिटर पे नहीं देना चाहिए. आधा टाइम लोग कॉम्पिटिटर पे ध्यान दे रहे, अरे ये कर रहा है, वो कर रहा है, उसने स्कीम दिया मैं भी दे देता हूँ. क्या बकवास. फोकस ऑन द फोकस. हाँ वो गलत है. फोकस ऑन द बॉल नॉट द बॉलर. बॉलर इज द कॉम्पिटिटर. आप बैट के साथ बॉल को कनेक्ट करेंगे, स्कोर करेंगे, रन करेंगे, मगर आप बैट के साथ जाके उसका हड्डी सर तोड़ेंगे बॉलर का तो कुछ रन नहीं मिलने वाला है. So you need to focus on the consumer, the customer needs, create the need, cater to the need. Competitor kya karta hai, usse kya farak padta hai? There it doesn't matter. It really, usne mera consultancy liya, thodi der ke liye, about a year, right? So mere ko bola, mere ko expand karne ka hai. Aur mere ko expand karne ka hai, main number one name hai, mera ye, wo uska beta aaya tha, right? Xerxes, right? Xerxes, I think it was, haan. तो आया था और बोला कि भाई वर्ली में मेरा ऑफिस है, ये है. आई सेड तुम तो बहुत फेमस है, आपकी लाइन में है ना, इंटीरियर डिज़ाइन में, राइट. बोला मगर मैं एक्सपेंड करूँ, ग्रो करना चाहूँ, ग्रो नहीं हो रहा है. और प्लस मेरे को जो पैसा मिल रहा है ना, वो मेरे दिल खुशी का नहीं मिल रहा है सर्विस का, क्योंकि ऑलवेज डर रहता है कि कॉम्पिटिशन अंडर कट कर देगा, वो लोअर कोटेशन दे देगा, तीन जन को बुलाते हैं, और घर का भी जो काम है वो हाउसवाइफ कुछ बोलती है, हस्बैंड कुछ बोलता है. करेक्ट करेक्ट करेक्ट. ओके ठीक है. तो मैंने उसको बोला पहले तो कंपटीशन की तरफ देखना छोड़ दो, सेकेंडली समझो तो कस्टमर को क्या चाहिए, उसको हाउस वाइफ को, बच्चों को क्या चाहिए, उसको उसके घर को, उसके घर आपका दिल होता है, वो क्या चाहिए वो समझो, और फिर उसके हिसाब से उसको पेश करो. ऐसा ही नहीं स्टैंडर्ड डिज़ाइन सबको बता दिया वही सेम चीज़, वो नहीं करो. और तीसरी चीज़ जो है, तुम बोल रहे हो बॉम्बे में बहुत कॉम्पिटिशन, तो बॉम्बे से बाहर जाओ ना.
तो बोलो बॉम्बे से बाहर, वो कोई जानते नहीं मेरे को बॉम्बे से बाहर, आज तो फिर जान पहचान बढ़ाओ। बोला आपके हिसाब से किधर जाना चाहिए, तो मेरे मुंह में से निकला छत्तीसगढ़ में जाओ, अभी अभी स्टेट पैदा हुआ है, ओके, और उधर आप रायपुर में जाओ, ओके, आपको तीन गुना आपको फीस मिलेगा और बड़ा बड़ा कोठी बंगलो बना सकोगे, क्योंकि बॉम्बे में जगह किधर है, उधर बहुत जगह है और आप बढ़िया बनाओ। और तो बोला आप मजाक कर रहे हैं, ऐसा मजाक नहीं कर रहा हूँ, मैं सीरियसली बोल रहा हूँ, क्योंकि बॉम्बे थोड़ी पूरा दुनिया है, दुनिया तो बहुत है, 8100 टाउन्स है, रायपुर में जाओ, रायपुर को कोई ध्यान देता नहीं था, क्यों, मध्य प्रदेश बोला तो भोपाल इंदौर, मगर जब से छत्तीसगढ़ बना है रायपुर का नाम आ गया, यूपी बोला तो लखनऊ कानपुर, जब से उत्तराखंड बना है तो देहरादून का नाम, तो आप उधर जाओ, और ये मेरा सलाह है। थैंक यू सर। सुनिए ना, वो गया, वो गया, उसको चार प्रोजेक्ट मिला रेजिडेंशियल का, चार कोठी बनाया, और फिर वापस आके बोला मेरे को चार गुना फीस मिला, और बिना झिकझिक के, बिना नेगोशिएशन के, बिना डिस्काउंट के। आई सेड तो फिर उधर जाओ ना, जिधर गैप है, तलाती पंतकी के जैसे 20 लोग बॉम्बे में हैं, मगर आपके जैसे कोई नहीं है रायपुर में, तो उधर जाओ और उधर बनाओ। बोला अभी मैं ऐसे ही टाउन्स ढूंढ रहा हूँ, कर रहे गैप गैप गैप। सर, आई एम दुर्गेश कपाड़िया। हाँ सर। वी आर मैन्युफैक्चरिंग एपीआई जो बलड्रग्स बोले जाते हैं और फार्मास्यूटिकल कंपनियों को लगते हैं, जिसमें से दवाई बनती है। अभी मेरा एक स्पेसिफिक क्वेश्चन, आपने जो बताया कि रोकड़े में माल बेचना चाहिए, कैश में माल बेचना, ये मेरा ओपिनियन है, यू कैन यूज एट योर रिस्क, बट दैट इज गुड फॉर जो प्रोडक्ट, जैसा आपने आई बोल कर दिया, जो एक इंडिविजुअल आदमी घर के लिए ले रहा है, इंडिविजुअल जो है कंज्यूमर प्रोडक्ट, हाँ जी, आपका बिजनेस टू बिजनेस, इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट है, लेकिन इंडस्ट्रियल ट्रेंड है 90 डेज 120 डेज का क्रेडिट है। अभी आप कैश में भी माल बेचने के लिए जाते हो तो कैश में माल नहीं जा रहा है, और जाएगा तो भी आपके पास से 20-25% डिस्काउंट पे जाएगा, सो दैट इज आपका ग्रोथ को पीछे लेके जाता है, पैसा हाथ में प्रॉफिटेबिलिटी नहीं आती है। अच्छा, आप मेरे को एक चीज मेरे को बताओ सब, आपका इंडस्ट्री में आपके कॉम्पिटिटर्स कौन है? बहुत सारे कॉम्पिटिटर्स है, लेने वाले भी बहुत है, देने वाले भी है। ठीक है, ओके। दूसरा सवाल जो है, जितना इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स है, क्या आपके नॉलेज में कोई भी ऐसा इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट नहीं है जो एडवांस लेता है? कैपिटल गुड्स में मिलते हैं, ठीक है, इट इज यूज्ड फॉर वन टाइम, एक बार आपने कुछ कैपिटल गुड्स लिया तो सालों साल चलता है। नहीं, आपकी कैटेगरी का बता रहा हूँ, हमारी कैटेगरी में हर महीने में किसी न किसी को यह प्रोडक्ट चाहिए, करेक्ट, तो वो उसका फॉर्मुलेशन बनाएगा, उसका मार्केटिंग भी टीम बेचेगा, तो उसको भी क्रेडिट है आगे, और हमारे पास से भी क्रेडिट है, तो ये सिनेरियो में मैं तो बोल रहा हूँ, खुशी की बात है ना, उसको हर एक महीने चाहिए, अगर हर एक महीने चाहिए तो अगले महीने वापस आएगा आपके पास, बराबर, करेक्ट, तो वो एडवांस देगा तो रेगुलरली आएगा, उसको सप्लाई मिलेगा। साहब, खाली कस्टमर नहीं, वेंडर को भी डेवलप करना पड़ता है ना, किधर अच्छे वेंडर्स मिलते हैं आजकल, और वेंडर किसका काम करता है पहले, जो उसको पैसा देता है। अब आपकी इंडस्ट्री में भी और आपके जैसे इंडस्ट्री में भी दो टाइप के लोग हैं, जो एडवांस लेते हैं और जो क्रेडिट देते हैं, वो चॉइस आपको करना है। और ये ज़रूरी नहीं है कि क्योंकि आप एडवांस लें तो आपको 25-30% डिस्काउंट देना है। क्या आपके प्रोडक्ट में कोई कमी है? प्रोडक्ट तो फार्माकोपिया, मतलब एक उसका स्टेज प्रोसीजर, नहीं नहीं, करेक्ट करेक्ट करेक्ट, मगर उसमें कोई कमी नहीं। हाँ जी, क्वालिटी जो होती है वो तो मैंडेटरी है, एज गुड एज एनीथिंग, तो ब्रांड बनाओ, आपका नाम बनाओ, सामने से खींचे के वो लेना है। अच्छा, आपका जो कस्टमर है कंपनी के अंदर, वो परचेस मैनेजर है ना? एक्सपोर्ट्स होते हैं, तो जो हमारे पास से लेने वाले हैं, हाँ, वो ट्रेडर है, वो ट्रेडर वहाँ के देश के कंज्यूमर को देते हैं। करे करे, तो मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ, ये हरे कृष्णा का ही उदाहरण देता हूँ। तो वो लोग जब ये सक्सेस हो गया, सब एडवांस हो गया, तो फिर सावजी भाई ने बोला कि अरे यार, हमारा एक्सपोर्ट भी बहुत है, लूज डायमंड का एक्सपोर्ट है, ओके, और लूज डायमंड का एक्सपोर्ट है, इसराइल में ज़्यादा जाता है, अमेरिका में ज़्यादा जाता है, तो इधर भी हमारे को धंधे को प्रॉफिटेबल बनाना है। तो आई सेड प्रॉब्लम क्या है? मतलब प्रॉब्लम क्या है, झिक झिक नेगोशिएशन, 20% डिस्काउंट, 10% डिस्काउंट, ये चलते ही रहता है। अभी इसका क्या सोल्यूशन है? हमारे को डर है कि हमने कुछ
टाइट किया तो धंधा बैठ जाएगा, कोई कस्टमर नहीं आएगा। और वैसे भी वो लोग उस टाइम पे किधर बैठे थे, पंचरत्ना बिल्डिंग और प्रसाद चेंबर, जिसमें 400 लोग और बैठे। वो बोला ठीक है मैं दूसरे किसी के पास जाता हूँ। और मैंने उनको बोला एक काम करो, सब जो टर्म्स हैं वो तो ठीक है, मगर दूसरा काम करो, आप फिक्स प्राइस रखो। बोला फिक्स प्राइस तो मेरे को जीरो सेल हो जाएगा। अच्छा मैं आपको बता दूँ ना, फिक्स प्राइस रखो, क्योंकि आपके जैसे उनके भी ट्रेडर खरीद के दूसरे किसी को बेचते थे, राइट ना। तो बोला यार फिक्स प्राइस तो ये फालतू आइडिया है मिस्टर कपूर, ये तो फेल हो जाएगा हम लोग को। ऐसा मैं बता रहा हूँ ना, आप सबको ईमेल भेजो और ईमेल भेज के बोल दो कि भाई अभी ये तारीख से ये फिक्स प्राइस है, बगल में क्वांटिटी लिख दो, और जब आप आएंगे हम आपको दे देंगे। डेढ़ महीने तक कोई ऑर्डर नहीं आया, डेढ़ महीने के बाद एक ईमेल आया, वो भर के फिक्स प्राइस है, उसमें जो जो उसको चाहिए था वो भर के आया। और सात दिन के बाद वो इसराइल का बंदा आया। ऐसे जब वो आएगा अमेरिकन इसराइल लूज डायमंड खरीदने के लिए, बोला यार पागल है तुम, 400 लोग वही बिल्डिंग में है जो डायमंड बेचते हैं वही क्वालिटी का, और बाकी लोग भी बेचते और तुम बोलते हम लोग। ऐसे सुनो तो मेरी बात, वो आ गया, उसको ऑर्डर आ गया। फिर ऐसे जब वो आएगा ना, सुबह बोलता है सुबह 8 बजे आते हैं वो लोग, बोला 8 बजे आते हैं, उसको गाठिया पापड़ी जलेबी फर्स्ट क्लास गुजराती खिलाओ, उसको बताओ कि ये एग्जॉटिक है, उसका वैल्यू बढ़ाओ वगैरह वगैरह। बोला उनको अच्छा लगता है वो अमेरिकन को, इजरायली लोग को, ऐसे वो करो। फिर उसको बोलो ये तेरा ऑर्डर है, तेरा बजट क्या है टोटल। बोला मेरा 100 रुपये का बजट है खरीदने का, ये 2 दिन है मैं इंडिया में। बोला इसमें से हमारा कितना खरीदने का, बोला 40 तेरे लिए रखा है। मतलब उसको मालूम है क्या प्राइस है, तो इसलिए उसके साथ उसने फिक्स प्राइस का 40 रख दिया। बोला अभी बाकी 60 जो है ना, आप बाकी लोग से जाके खरीदो। बोला मगर तुम डिस्काउंट नहीं देंगे, पहले देते थे। बोला नहीं डिस्काउंट नहीं देंगे। फिर उसको पूछो ये डिस्काउंट मांगने का आपका हॉबी है कि प्रोफेशन है, मतलब मज़ा आता है डिस्काउंट मांग के, कि तुम्हारा हॉबी है कि ऐसे ही चलो मस्ती करते डिस्काउंट लेते। बोला नहीं मैं तो धंधे के लिए कर रहा हूँ। बोला हम तो नहीं देंगे, अभी ये 40 का ऑर्डर है। नहीं नहीं मगर अगर आप मेरे को देते तो मैं 100 का ऑर्डर देता। बोला नहीं मैं 40 से खुश हूँ, मगर ये फिक्स प्राइस है, सबको मैंने भेज दिए, और आप जाओ पूरा बिल्डिंग में घूमो सबके पास, और उधर भरपूर नेगोशिएट करो, मन की तमन्ना पूरी करो, और फिर कुछ पैसा बच जाए आ जाना, बाकी ले लेना, आपको मालूम है हमारा प्राइस क्या। वापस आया 15 का और ख़रीदा, तो 40+15 खरीद के गया, 40-55 खरीद के गया शांति से। अभी सब पूरे वर्ल्ड में अमेरिका और इसराइल का वो लोग आते हैं फिक्स प्राइस लेके जाते हैं। सब मार्केट का आदत क्या है वो मेरे को नहीं सुनने का। मैं मार्केट को क्या आदत डालता हूँ जो मार्केट को भी और मेरे को भी फायदा हो सकता है वो सुनने का वो। और मैं नहीं बोलता हूँ आसान है, मगर अगर सोच वैसी है तो वो होगा। और हर एक इंडस्ट्री में थोड़े लोग हैं जो वो स्ट्रेटजी फॉलो करके सक्सेस होते हैं। फिर जैसे पारिक साहब ने क्वेश्चन पूछा कि भाई इतने साल से क्रोवा चल रहा है फिर भी लॉस कर रहा है, तो लॉस कर रहा है क्योंकि उसकी गलती है, वो डिस्काउंट देता है और उसको अच्छा क्या मैंने क्या बोला, विश्वास और आत्मविश्वास। लोगों को क्रोमा पे विश्वास है, बोस पे विश्वास है, मैं क्रोमा को अपने आप पे आत्मविश्वास ली आत्मविश्वास ली तो डिस्काउंट दे रहा है, डिस्काउंट दे रहा है तो लॉस बना रहा है। इसमें कोई फाइनेंशियल जगलरी नहीं है, ये सोच के ऊपर है ना। अब उसको सोच वो डर डर के कर रहा है तो क्या कर सकते। वो हरे कृष्णा ग्रुप में भी जब मीटिंग के लिए आते थे तो मैं बोलता ये करना है तो मोटिवेट होके जाते थे। फिर जब 15 दिन के बाद नेक्स्ट मीटिंग के लिए आते थे, बोला यार मेरा बिरादरी मेरा भाई मेरा ये मेरा दोस्त सब लोग बोल रहे तुम पागल है क्या, तो हम पूरा डिमोटिवेट हो गए। फिर वापस डोज दे वापस मोटिवेट होके जाते। अल्टीमेटली अभी वो लोग देखते नहीं उनको, दे आर दी ओनली वन टू गेट, सो यू कैन ट्राई इट, देयर इज नो प्रॉब्लम विद वन सेगमेंट। यस सर, आपकी मर्जी साहब, देयर लेडी वांट्स टू आस्क हियर आल्सो साहब, आई एम एट योर अवेलेबिलिटी डिस्पोजल, इट इज योर डिसीजन टू टेल मी व्हेन टू शट अप। ठीक है, नहीं बस वो आपके ऊपर है, मैं आई हैव नो प्रॉब्लम एट ऑल। हाय, माय सेल्फ तरुण गांधी। हाँ जी, वी आर इनटू सर्विलांस एंड ऑटोमेशन सॉल्यूशन प्रोवाइडर। माय क्वेश्चन इज द आई मीन मेनी आई हैव अ रिक्वेस्ट, द वंस हु आर वेटिंग सिंस दे आर गोइंग टू रैप अप इन 5 मिनट्स और सो, कैन यू फिल अप द फीडबैक फॉर्म्स प्लीज, आई विल रियली अप्रिशिएट इट। आप अपना फीडबैक भर दीजिए, 3 ही सवाल है, क्या सीखा, क्या अच्छा लगा, क्या सुझाव है, 3 है। और वो फ्लायर आप अपने पास रखिए, कार्ड अपने पास रखिए, अपना कार्ड क्लिप में लगा के दे दीजिए, माय कलीग विल पिक इट अप। या हाँ बोलिए सर, हैव यू गिवन इस बार, हाँ ठीक है, हाँ बोलिए।
काफ़ी बिजनेसेस यहाँ पे ऐसे होंगे जैसे डिस्ट्रीब्यूशन का होता है, ट्रेडिंग का होता है, जो बिजनेसेस में नॉर्मली दूसरे की ब्रांड पे बिजनेस किया जाता है, खुद की खुद का कोई प्रोडक्ट नहीं होता है, खुद की ब्रांड नहीं होती है, दूसरे के ब्रांड का हम लोग डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं, ट्रेडिंग करते हैं, या सॉल्यूशन प्रोवाइडर लाइक अस प्रोवाइड द सॉल्यूशन ऑफ अदर. सो इन दैट केस हाउ ब्रांड बिल्डिंग, आई मीन माय क्वेश्चन इज वेदर ब्रांड बिल्डिंग कैन बी एप्लीकेबल टू दैट. यस सर. एंड इफ एप्लीकेबल देन हाउ, आई मीन ब्रांड बिल्डिंग कैन बी डन एंड हाउ इट कैन बी हेल्पफुल टू स्केल ऑफ द बिजनेस. इट कैन बी एप्लीकेबल एग्जैक्टली द सेम 18 ब्रांड रेस्टोरेंट्स, देयर इज नो चेंज. मगर सेम प्रोसेस है. देखिए साहब, आपका कंपनी का नाम क्या है? उसका ब्रांड बनाओ, उसकी छवि बढ़ाओ ना. मेरे को खरीदना है, 10 से खरीद सकता हूँ, मगर मैं इससे ही खरीदना चाहता हूँ. इसका व्यवहार, इसकी सर्विस, इसकी क्वालिटी, इसका चुनने का, इट कैन ब्रांड कैन बी बिल्ड. यू डोंट हैव टू हैव योर ओन प्रोडक्ट. यू कैन बिल्ड अ ब्रांड इफ यू हैव योर ओन प्रोडक्ट. या यू आर अ सर्विस ब्रांड. आप सर्विस दे रहे, दूसरे का ब्रांड बेच रहे, सो नथिंग रॉन्ग विद दैट. यू कैन विद द सेम प्रोसेस. हाँ जी. Hello, myself Radhika, and it's been a first time here for me, so it was very knowledgeable for me. So my company name is India Forex Advisor, IFA Global. We are into FX and Treasury Management, FX consultancy firm, and we are in this industry since last 15 years. So I have three questions, which is very important for me, is what are the three things which is... So you're in the business like Thomas Cook was, or LKP is, or... into forex, isn't it? No, we are forex advisor, treasury management. Our target audience is complete exporters and importers. Okay, fine. And what are the three things which is required for a professional service corporate firm for branding? And second is, how should we charge premium to our customers? And the third and the last is, what are the activities which is required for a CEO of a company in terms of branding? I'll answer your question in the reverse order. Okay. First, I'll answer about the CEO. Let me answer it very clearly. See, I was the first brand marketing strategy consultant in India. I'm also a professional service, you're a professional service, etc. I had a choice. I had a choice that I could open many branches, I could have many people who would go and service, etc., etc. I made a choice that in every meeting of every client, I will be personally present. Open challenge to any consultancy, ad agency in the world, where the chairman managing director is sitting in every meeting with the client. That was the first thing, your question about CEO. Total personal involvement. I will have less clients, I have no problem, but I will give them the best. You know what is the benefit? Quick decision making. Now, if I am there from their side also, the director or managing director is there. So when we talk about Zycom, the managing director was there. When we talk about Hare Krishna, the director is there. There are others also who are there. So first thing is personal involvement and getting the client also to be personally involved. And then you can make decisions quickly and you can move ahead. Second, you said what are the activities? All these activities, which I mentioned about 18 brand astras. And the third thing is, how do you do brand building? I mean, unfortunate that Thomas Cook had to go through whatever it went through. But the brand building opportunities available in service industry. Like you said, you advise for Forex to exporters. Okay, you advise in foreign exchange. They have to be able to see your expertise as something adding value to their work, to their business. If they see that, they will pay you a premium. If you give a premium service, you get a premium fee. But if you give a common service, then you get a common fee. It's a very open thing. I'll give you an example. There are only three things I do. First thing is, I am there in every meeting. Now, for me to be in every meeting, I can't be traveling everywhere. Saturdays, no consultancy. I'm only in the market, 40 service outlet, product outlet. But Monday to Friday, I'm personally there in every meeting. If I'm not there in that meeting, supposing there is something come up,
We rescheduled the meeting. So what response I get is, I get the topmost guys coming from their side also, from everywhere. It could be from US, it could be from Dubai, they all travel and come. If not, video conferences. Second, I don't take conflict of interest. I don't. So for every client I take, I give up 10 clients. There is sacrifice involved. So the client is like, if I do Navneet publication and Sundaram publication comes to me, and it's a simple thing to answer your question. So I go and cut my hair at that ITC Grand Maratha, whatever hair is left. And that chap who is my barber, Jeetu Bhai, is there for many years. So that day he told me, "Arey, oh, Sundaram ji ka director aaye the, to wo mere ko bole ki bhai hamara mandi hai." Bola, "Don't worry, mera client hai Jagdeep Kapoor, wo aapko consultancy dega." So Sundaram ka director unko bola, "Nahi, wo mere ko nahi lega." Bola, "Kyo?" "Kyunki wo Navneet ka kaam karta hai, wo mera competitor, wo competitor ko nahi leta hai." Even they know, right? So no conflict of interest. So 100% dedication. If Ecole Mondial I do, Singapore International has come, overall international, I said no. So you have to sacrifice something to get that, and it's premium, okay? And the third thing is, the activities which have to be done, these 18 brand astras are there. If you're willing to do all that, you will buy premium, you'll get ultra premium. You will get advance. All my fees come on the first of the month. In fact, most of my clients' fees come on the 30th, 31st of the previous month. We have no thing called outstanding. We don't even follow up. In fact, हमने client को बोल के रखा है कि अगर आपका first तारीख तक fees नहीं आया, हम लोग assume करेंगे कि आपने हमारे को sack कर दिया है. अब दूसरा किसी को ले लेंगे वो category में. किसी का outstanding. You have to give to get. So if you're willing to do that, but you can't be doing 20 people का same category and 30 people का same category. So then तो फिर आप आलू बन गए ना. आप हर एक सब्जी में चले जाओगे. क्योंकि वो बेचारा अगर विश्वास दे रहा है आपके ऊपर तो दीज आर थ्री थिंग्स विच आई आस्क. थैंक यू. हाँ जी. या माय नेम इज सिद्धेश पाई एंड माय फर्म नेम इज सीडी स्टूडियो. आई एम इनटू ज्वेलरी डिजाइनिंग, प्रोडक्ट डिजाइनिंग एंड प्रोटोटाइप. सो माय क्वेश्चन इज, हाउ इज आईपीआर इंपॉर्टेंट फॉर ब्रांड? IPR is important for you because design registration is a very strong thing. And how can you create it as an asset? Like, how can you earn from IPR? First, there's a process. There are different laws. There's a trademark law, where wordmark and device is there. There's a copyright law. There's a patent law. There's a design law. You know, there is a company which makes bags. There's a bag company called, what is that? Wildcraft? No, the other one which is design, high design. High design. So high design का brand का design का copy किया Woodcraft ने, Woodland ने. So their design was registered. Within 15 days they won the case. That's not a problem. And the premiumness you get. Thank you very much, sir. Actually we are running out of time. एक वाके आपने आप ही दिवान हो तो डोड वाकी हो and everybody has taken the maximum many words of this. Thank you. I will request Vaman bhai to please come on the stage and please give some momento from KBC to Jagdeep Kapoor ji. Thank you so much. Thank you very much. Thank you, sir. Thank you. Thank you from whole KBC family.